Very welcome to all of you, sir. This is Shahid Imran from Punjab Higher Education Commission. This is the day two of the week two of the 4-week promotion link training of the associate assistant professors of public sector colleges of Punjab. In a short while, we are going to start our session. Assalamu alaikum, sir. Professor Dr. Asif Rafiq, sir. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Bismillahirrahmanirrahim. Thank you very much for inviting me. This is Shahid Imran, research officer training from Punjab Higher Education Commission. This is the day two of the week two of the promotion link training for the assistant professors of public sector colleges. Today we'll focus on research. Our first session will be on planning and designing a research study. And for the session, we are highly thankful and obliged to Professor Dr. Muhammad Asif Rafiq Saab that he has spared time out of his busy schedule to deliver a session with you. Before I request Professor Dr. Muhammad Asif Rafiq Saab, I would like to briefly introduce him. Professor Dr. Rafiq is currently serving as professor at the Metallurgical and Material Engineering at UIT. He is the head of the Electronic Material and Device Research Group. He is also serving as Director Postgraduate Research Secretary of the MFE Department. He is also serving as Director Punjab Committee as well as the Director Foundries Center. Dr. Rafiq has done his PhD from University of Portugal. He has also done his master's from there. He has over 50 publications, highly respected journal on his credit, and he's got an experience of over 15 years of teaching and research. He is the reviewer of various journals. Now I would like to request Professor Dr. Muhammad Asif Rafiq Saab to kindly take over and start interacting with the people. Before start, I would like you people to kindly mute your microphones and kindly do not turn your cameras on because it interrupts the sessions. So, sir, over to you. Professor Dr. Muhammad Rafiq, sir, over to you. Bismillahirrahmanirrahim. Thank you, Bilal, for such a nice introduction. So, welcome all the attendees to the first session. So, my brief intro has already been done by Bilal. So, we will start with a brief survey. So I just want to know what you know about research or from where should I start. So I'm going to send you in the chat window the link which you are supposed to fill. It may take 10 minutes, or if you are able to do it early, we can start early. So I'm sending you the link. So it's a Google form. Simply click it. The form will open. Answer the questions, as many questions as you wish. और उसके बाद जो आपकी फीडबैक आएगी बेस्ड ऑन दैट वी विल स्टार्ट. सो यू आर अलाउड, यू आर फ्री टू स्टॉप मी एट एनी पॉइंट, टू आस्क एनीथिंग एट एनी पॉइंट. अगर आप कोई क्वेश्चन किसी भी स्टेज पे पूछना चाहेंगे, यू आर मोर देन वेलकम. और अगर आप आखिर पे एट द एंड ऑफ दिस सेशन कोई क्वेश्चन करना चाहेंगे, या कल भी हमारा एक सेशन है उसमें करना चाहेंगे, तो इवन देन यू आर मोर देन वेलकम. आई हैव ऑलरेडी एडेड माई contact email ID in the first slide of the presentation. So even in future, if you want to have something, some collaboration, any question, you are more than welcome to ask. So it's your time now. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes. So again, it's up to you. Yes, sir. During the presentation, you can stop at any time. You can ask question, or at the end, we will have 10 minutes. It's up to you where you want to ask the question. So we will start this presentation with the saying, with a quote of Albert Einstein: if we knew what it was we were doing, it would not be called research, would it? So working with the unknown, working with something in dark, something in blind, is basically research. So that's the first quote, that's the first thing with which we are going to start this presentation. So topic is planning and designing research. So
हम इसमें तीन की पॉइंट हैं, प्लानिंग, डिजाइनिंग एंड रिसर्च. वी विल स्टार्ट विद द रिसर्च एंड आई वुड लाइक टू लेट यू नो द फर्स्ट थिंग अबाउट द डेफिनेशन ऑफ रिसर्च. रिसर्च इज अ सिस्टमैटिक प्रोसेस ऑफ कलेक्टिंग, नंबर टू एनालाइजिंग एंड इंटरप्रेटिंग इंफॉर्मेशन, एंड दैट इंफॉर्मेशन इज कॉल्ड डेटा. एंड व्हाई वी आर डूइंग दैट, why we are collecting, analyzing and interpreting data is in order to increase our understanding of a phenomena about which we are interested or concerned. is definition ko agar main thoda sa aage leke jaau to wo research hi nahi hai which is not going to impact our life, which is not going to ease our life, kyunki ultimately sab kuch hai community ke liye. अगर कोई ऐसी रिसर्च जिसका कम्युनिटी पे, हमारी लाइफ पे, हमारे रहन सहन पे, इफ इट्स नॉट गोइंग टू इम्पैक्ट, दैट्स नॉट अ रिसर्च. एंड आल्सो कीप इन माइंड दिस इज ओनली वन डेफिनेशन ऑफ रिसर्च, नंबर ऑफ अदर डेफिनेशंस आर आल्सो देयर. सो दिस वन आई हैव चूजन, आई विल लेट यू नो अबाउट अदर्स टू, अदर डेफिनेशंस टू. और उसके अलावा एक क्वेश्चन आपके क्वेश्चनियर में भी था कि जो रिसर्च है दैट इज नॉट स्पेसिफिक टू अवर प्रोफेशनल लाइफ, इट्स नॉट समथिंग के जो हमने कभी कभी करनी है, क्योंकि रिसर्च इज समथिंग वी कीप ऑन डूइंग इन अवर डेली लाइफ ऑन रेगुलर बेसिस. और डेली लाइफ में हम रेगुलर बेसिस पे कैसे करते हैं उसकी बेशुमार एग्जाम्पल्स हैं. सम ऑफ द एग्जाम्पल्स आर, जस्ट टू गिव यू एन आइडिया, वी वांट टू बाय. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम सर, मैं माफी चाहता हूँ, अभी जिस सवाल का आप हवाला दे रहे हैं ये मैंने डेली बेसिस पे ही इसको क्लिक किया था, तो मेरा आंसर तो उसने गलत कर दिया. अच्छा, उसने इसलिए गलत कर दिया कि अगर आप देखें तो उसमें आंसर थे कि डेली लाइफ, प्रोफेशनल लाइफ, फिर तीसरी ऑप्शन सी बोथ. जी जी, लेकिन नहीं, गुजारिश ये है तो इसको भी फिर उसूलन गलत तो नहीं होना चाहिए था ना डॉक्टर साहब, जब हम रिसर्च पढ़ लेते हैं और अच्छा इसमें अप्लाई ऊपर अपने ऊपर अप्लाई करते हैं तो हमारा माइंड इस तरह का सेट हो जाता है कि हम अपनी डेली लाइफ को भी साइंटिफिक जो है ना वो प्रिंसिपल्स पे गुजारते हैं. आप इससे एग्री नहीं करते? अच्छा, ये जो सही और गलत वाला जो आपका प्रॉब्लम है ना, ये सही गलत इज नॉट फॉर द नंबरिंग, इसको हम क्लियर करेंगे एट द एंड. हमें थोड़ा सा मुझे मौका दें, फिर हम आगे चलते हैं, उसके बाद हम डिस्कस करेंगे. वो अभी आ गया ना, क्योंकि अभी बात होगी, मैंने इसलिए प्लीज हाँ, ये बात चलती रहेगी. ये बात मैंने आपसे कहा था, जो क्वेश्चनर है बेसिकली हम एट द एंड वी विल बी एबल टू डिस्कस. रिसर्च इज नॉट अबाउट यस एंड नो, रिसर्च इज अबाउट डिस्कशन. योर पॉइंट ऑफ व्यू कैन बी डिफरेंट देन माइन, माइन पॉइंट ऑफ व्यू कैन बी डिफरेंट देन योर्स. द बेस्ट इज कि हम किसी चीज पे एग्री कर जाएं, या जिस पे कम्युनिटी, कम्युनिटी ऑफ रिसर्चर्स एग्री कर जाएं, या कोई बेशुमार थ्योरीज ऐसी हैं जो इस वक्त एक्सेप्टेड भी हैं और जिनके बारे में ये नॉन भी है कि इम्प्रूवमेंट की गुंजाइश है. वी नीड टू इम्प्रूव देम, वी नीड टू चेंज देम, बेशुमार थ्योरीज ऐसी हैं. तो हम चूंकि डिफरेंट बैकग्राउंड से हैं, तो अगर मैं अपनी बैकग्राउंड की स्पेसिफिक एग्जाम्पल दूंगा तो वो शायद समझना मुश्किल हो जाए, लेकिन वी नीड टू कीप इन माइंड कि चीजें ऐसे हैं उसमें. अगर अच्छा, जहां तक आपका ये जो ना स्पेसिफिक क्वेश्चन है उसका भी मैं थोड़ा सा आपको आंसर कर दूं. ये आमतौर पर होता है चूज द बेस्ट आंसर, इट डजंट मीन कि जो आपने आंसर किया वो गलत है. तो एक से ज्यादा पॉसिबिलिटीज होंगी तो बेस्ट. जब हम डिस्कस करेंगे तो एट द एंड अगर हम एग्री कर जाएंगे कि ये बेस्ट आंसर यही था तो ठीक है. तो अदरवाइज इसमें बिल्कुल भी आप सही फरमा रहे हैं कि ये गलत नहीं है, बट वी नीड टू गो फॉर द बेस्ट वन. ठीक है, राइट सर प्लीज. ठीक है. अच्छा, मैं आपको एग्जांपल जो डेली लाइफ की एग्जांपल है, इफ यू आर, इफ इट्स अप टू अस वेदर वी आर गोइंग टू मेक इट अ वन वे ट्रैफिक और टू वे ट्रैफिक. सो डेली लाइफ में इफ यू वुड लाइक टू पुट एन एग्जांपल तो हम उसको भी लेके चल सकते हैं, अदरवाइज आई विल कीप ऑन गिविंग द एग्जांपल और आप उसमें कुछ ऐड करना चाहें तो हम कर सकते हैं. तो डेली लाइफ में इफ वी वांट टू बाय अ कार तो हम उस पर भी रिसर्च करते हैं, कंप्लीट रिसर्च, नोइंगली और अनोइंगली, इंटेंशनली और अनइंटेंशनली. हम उसकी स्पेक्स पे गौर करते हैं कि व्हाट इंजन कैपेसिटी इज देयर, नंबर ऑफ सीट्स कितनी हैं, हमारी फैमिली का साइज क्या है. सो वी कीप ऑन डूइंग दिस रिसर्च.
हमने कितना टोकन टैक्स पे करना है, हाउ मच रोड टैक्स वी आर सपोज टू पे, और उनकी बेसिस पे जब हमें कोई आंसर आ जाता है तो उनकी बेसिस पे हम डिसाइड करते हैं व्हाट वी आर गोइंग टू बाय। इसके अलावा भी बेशुमार एग्जांपल है, वी आर सपोज टू ज्वाइन अ यूनिवर्सिटी, वी आर सपोज टू ज्वाइन अ कॉलेज, तो उसको भी हम कंप्लीट रिसर्च करते हैं, फिर अपने सर्कमस्टांसिस देखते हैं और जो बेस्ट मैच है, जो बेस्ट मैच है उसको हम अचीव कर लेते हैं। सो द ओनली द डिस्टिंक्ट डिफरेंस बिटवीन एवरीडे रिसर्च एंड द कंस्ट्रक्ट ऑफ दिस साइंटिफिक रिसर्च, वो है उसमें जो डिफरेंस है, दैट इज अ फॉर्मलाइज्ड क्यूरियोसिटी। जो अगर हम फॉर्मलाइज्ड क्यूरियस हैं तो देन दैट्स अ साइंटिफिक रिसर्च। तो रिसर्च में भी क्यूरियोसिटी और नॉर्मल लाइफ में भी जो है दैट पुश अस टुवर्ड्स द रिसर्च। और रिसर्च की एक और डेफिनेशन है, द थर्ड डेफिनेशन आई एम गोइंग टू लेट यू नो इज रिसर्च इज पोकिंग एंड प्राइंग विद द पर्पस। साइंटिफिक रिसर्च, इसके कुछ स्पेसिफिक फीचर हैं कि साइंटिफिक रिसर्च डिमांड फॉर्मलाइजेशन, सिस्टमाइजेशन एंड रिगोरस प्रोसेस। फॉर्मलाइज्ड क्यूरियोसिटी इज आल्सो रिक्वायर्ड इन ऑर्डर टू मेक अ न्यू कंट्रीब्यूशन टू द नॉलेज। और रिसर्च का इसीलिए जो हमने पहले भी डिस्कस किया, अगर हम कोई नई चीज ऐड नहीं करते, न्यू नॉलेज ऐड नहीं करते, ultimately that new knowledge is not going to make our life easy, that is not research. Research ki jo definition hai ye bhi thodi si controversial shayad hoti ja rahi hai. Aap keh rahe hain ki agar research ka koi benefit nahi hai, life ke upar impact nahi hai, to fir wo research nahi hai. Sometimes we use a sentence in scientific research for the sake of research. Ye suna hoga aapne. अच्छा, इसका क्या मीनिंग होता है? मतलब बहुत अच्छा, सारी रिसर्च वर्क्स ऐसे हैं जिनका कोई डायरेक्ट इंपैक्ट नहीं है लाइफ के ऊपर किसी भी किस्म का, बट स्टिल पीपल आर डूइंग दैट एंड इनडायरेक्ट। तो काइंडली जरा इस पे थोड़ा सा रोशनी डालिएगा। ठीक है, ठीक, बिल्कुल। मैं इट्स अप टू अस वेदर वी आर गोइंग टू मेक इट अ वन वे ट्रैफिक और टू वे ट्रैफिक, ये हमारे ऊपर है। आपने अभी फरमाया कि उसका डायरेक्ट इफेक्ट नहीं है, एंड व्हाट अबाउट इनडायरेक्ट इफेक्ट? इमीडिएटली उसका कोई इनडायरेक्ट इफेक्ट भी हमें नजर नहीं आ रहा होता। मतलब मैं कुछ फील्ड्स आपको, जैसे जेनेटिक्स में है ना, मोलेकुलर जेनेटिक्स में, आप किसी मोलेकुलर जेनेटिक्स से पूछे ना क्वेश्चन कि आपकी इस रिसर्च का सोसाइटी को एज सच क्या बेनिफिट हो रहा है, तो वो कहेगा कि इसका कोई भी जो है ना वो बेनिफिट आपको नजर नहीं आ रहा, बट दिस इज अ रिसर्च फॉर द सेक ऑफ रिसर्च। जैसे ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट जो है, इस पर बड़ा काम हो रहा है, लेकिन वो कोई डायरेक्ट और इवन इनडायरेक्ट भी आपको नजर नहीं आता उसका। इस तरह स्पेस रिसर्च है बहुत सारी जिसके हवाले से हम बात करते हैं, तो हमें कोई उसका जो है ना इम्पैक्ट लाइफ पे नजर नहीं आता। मेरा हर तो रिसर्च को जो हमने डिफाइन किया, इसको थोड़ा सा कन्फाइन कर दिया, इसको उसमें से निकालें तो शायद ज्यादा बेहतर हो जाएगा। थैंक यू। अच्छा, ठीक हो गया। इसको ना, इसको मेरा सब्जेक्ट सोशियोलॉजी है, ये जो अभी मेरे मोहतरम कुलीग ने फरमाया, इसमें एक इजाफा करना चाहता हूँ। देर आर टू टाइप्स ऑफ रिसर्च, बेसिक एंड अप्लाइड। जो बेसिक रिसर्च है वो फॉर द करेक्शन एंड एडिशन ऑफ नॉलेज हुआ करती है, और जो अप्लाइड रिसर्चेस होती हैं उससे हम जो है ना प्रॉब्लम सॉल्विंग साइड पे चले जाते हैं। तो मेरे ख्याल वो आपको बेसिक रिसर्च के हवाले से पूछ रहे हैं, तो मेरे भाई उसका पर्पज ये है टू एडिशन इन नॉलेज और करेक्ट द एग्जिस्टिंग नॉलेज। थैंक यू। न्यू नॉलेज आएगा ये भाई, तो डायरेक्टली इनडायरेक्टली। जी जी, मैं इनके साथ एग्री करता हूँ, ये बिल्कुल सही कह रहे हैं, मैं इनके साथ एग्री करता हूँ। और मैं यही चाह रहा था कि इसको रिसर्च को जब हम डिफाइन करते हैं तो शुरू में इसको इस तरह मेंशन कर दें। थैंक यू वेरी मच। सर एक्चुअली में अभी ये सब फरमा रहे थे कि ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट की बात कर रहे थे, उसके तो बकायदा पहले से गोल सेट थे कि उन्होंने करना क्या है, और फिर उसका ह्यूमन लाइफ के ऊपर बड़ा इम्पेक्ट है, डिजीजेस को कंट्रोल करने में भी ऐसा जाए। जी बिल्कुल सही कह रहे हैं कि ये कहना कि ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट का कोई इंपैक्ट नहीं है, ये बायोलॉजिस्ट की बात नहीं कर सकता। नहीं नहीं, ये बात मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा। नहीं, आप ना आप क्वेश्चन नहीं अंडरस्टैंड कर रहे और ना ही आप उसको फॉलो कर रहे हैं। ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट का सिर्फ कोई एक आधा एस्पेक्ट नहीं था, उसके गोल्स डेफिनेटली डिसाइडेड थे, लेकिन उसमें बहुत सारी चीजें और भी हैं जो मेरे भाई नहीं जानते, तो आप रहने दें उसको। हम इस पर क्यों बहस कर रहे हैं? मैं सिर्फ डॉक्टर साहब से ये रिक्वेस्ट कर रहा था कि रिसर्च को डिफाइन करते हुए थोड़ा सा ब्रॉड स्पेक्ट्रम यूज कर दें, तो दैट वुड बी आई थिंक बेटर होगा। थैंक यू वेरी मच। अच्छा,
आपका पॉइंट ऑफ व्यू मैंने इसलिए पहले कहा था कि रिसर्च जो है, फर्स्ट अगर आपने कोड देखा हो तो नोइंग अननोन के लिए, अगर हमें अननोन को हम स्टडी कर रहे हैं दैट इज कॉल्ड रिसर्च, इसका इम्पैक्ट। अच्छा, मेरा आपसे एग्री करना जरूरी नहीं और आप भी कुछ जरूरी नहीं कि आप मेरी हर बात से एग्री करें। सो ये पॉइंट ऑफ व्यू भी है, ये डिस्कशन भी है। जो चीज डायरेक्टली इनडायरेक्टली इफेक्ट नहीं करती किसी भी दूसरी चीज को तो वो यूजलेस है। दैट इज नॉट, जो आपने कहा ना रिसर्च फॉर द सेक ऑफ रिसर्च, रिसर्च इज नॉट अ लग्जरी। ये हम लग्जरी या सिर्फ प्रमोशन के लिए सिर्फ नहीं करते रिसर्च फॉर द सेक ऑफ रिसर्च। एक रिसर्च करते हैं उसमें से 20 प्रॉब्लम 20 क्वेश्चन और अराइज होते हैं। इट्स अ वेरी नॉर्मल फॉर द रिसर्च, फॉर द कॉमन सेइंग ऑफ द रिसर्च कि आप रिसर्च में जितने क्वेश्चन सॉल्व करते हैं उससे ज्यादा अराइज होते हैं। तो अल्टीमेटली रिसर्च आपकी किसी ना किसी तरह से इम्पेक्ट करेगी सोसाइटी को, लाइफ को। और मेरा मेन एरिया है मटीरियल साइंस, नैनो टेक्नोलॉजी। तो इस, ये तो डायरेक्ट इम्पेक्ट करती है आपकी लाइफ को। फिर मेरा मेजर रिसर्च एरिया इलेक्ट्रॉनिक रिसर्च, इलेक्ट्रिकल मटेरियल्स के साथ। तो ये तो डे टू डे चीज़ें चेंज कर रही हैं। कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि शायद जिनको आप फोकस नहीं कर रहे। अगर स्पेस स्टडी की आपने एग्जांपल दी थी कि स्टेट्स स्पेस स्टडी कैसे इफेक्ट करेगी, अगर आपको ये पता है कि दुनिया बनी कैसे और दुनिया कैसे एंड होगी, इस अर्थ के अलावा भी कहीं लाइफ एग्जिस्ट कर सकती है नहीं कर सकती, सो शायद इमीडिएट जो रिसर्च चल रही है कि व्हाट इज हैपनिंग इन मून और मार्स, probably it's not directly affecting for us for in the next 1 year or 2 year or 10 years, lekin ultimately ye koi na koi mauka aayega jisme ye cheeze aage hamare liye relevant ho jayengi. So hame bajaye is definition ko, definition jo hoti hai wo journal hi rehti hai, uska end impact maine sirf aapko bataya. If you are looking at this slide, ke research is a systematic process of collecting, analyzing and interpreting information. That information is data. और ये डेटा क्या करता है, ये इंक्रीज करता है और अंडरस्टैंडिंग ऑफ अ फिनोमिना अबाउट विच वी आर इंटरेस्टेड और कंसर्न्ड। इससे आगे डेफिनेशन नहीं है, इससे आगे डिस्कशन है। दिस इज व्हाट आई एम लेटिंग यू नो माय पॉइंट ऑफ व्यू। आप उसको किस हद तक एक्सेप्ट करते हैं या आप उसको आउटराइटली रिजेक्ट करते हैं, ये आपका राइट है। वी कैन हैव अ डिबेट ऑन दैट बट नॉट इन दीज 90 मिनट्स। माई ईमेल आईडी इज देयर, माई ईमेल आईडी इज देयर, my phone number will be there, we will keep in touch, we will keep on discussing these matters, right? Very right, doctor, so please continue. theek hai, to ye definition of research hai. research fir uske baad mukhtalif iski example hai ki research is basically integral part of life. research is undertaken with most professions, har profession mein hai, chahe wo teaching, health, business studies, साइकोलॉजी, काउंसलिंग, डॉक्टर, वट एवर एरिया, वट एवर प्रोफेशन वी आर वर्किंग इन, रिसर्च इज ऑल देयर बिकॉज रिसर्च इज अ वे ऑफ थिंकिंग टू कॉन्ट्रीब्यूट टू द एडवांसमेंट ऑफ अवर प्रैक्टिस एंड प्रोफेशन। तो ये जो डेफिनेशन को जो आप थोड़ा सा ब्रॉड कर रहे थे वो यहाँ और ज्यादा क्लोज हो गई कि रिसर्च इज अ वे ऑफ थिंकिंग टू कॉन्ट्रीब्यूट टू द एडवांसमेंट ऑफ अवर प्रैक्टिस एंड प्रोफेशन। ये कैसे होगा? So this is now my question, how can we do that? Any idea, any feedback from your side? Ke way of thinking bhi hai research aur ye contribute karegi to the advancement of our practice or continue aur ye contribute kaise karegi if we examine critically the various aspects of our day to day professional work. Jab tak hum critically analysis nahi karenge, examine nahi karenge, then we understand. जी डॉक्टर साहब, आप फरमा रहे थे फीडबैक के लिए रिसर्च। मैंने कहा ये जब हम रिसर्च पढ़ते हैं और रिसर्च को समझते हैं तो असल में हमारा जो रवैया है वो साइंटिफिक हो रहा होता है। तो जब हमारा रवैया साइंटिफिक हो जाता है तो यकीनी तौर पे हमारी सोचें, यानी हमारी जो फिक्र है, थिंकिंग हमारी, वो भी साइंटिफिक अप्रोच रखने लगती है और उसके अकॉर्डिंगली फिर हमारा जो उस पर अमल है वो भी साइंटिफिक हो जाता है। तो ये यकीनी तौर पे फिर ये जो रिसर्च है और जो साइंटिफिक अप्रोच के साथ ये है, ये हमारी शख्सियत और फिर शख्सियत के साथ बतौर फर्द के पूरे माशरे को बदलती है। तो यकीनी तौर पे ये हमारे जो आप फरमा रहे थे उसका हिस्सा है, हमारे वे ऑफ थिंकिंग का या हमारे सोचने के अंदाज को तब्दील करता है। और ये कैसे करता है, साइंटिफिक वे का मतलब क्या है? ये मतलब है क्वेश्चनिंग, हैबिट ऑफ क्वेश्चनिंग।
तो अगर आपकी तरफ से कुछ क्वेश्चन आ रहे हैं, इट मींस यू हैव अ हैबिट ऑफ क्वेश्चनिंग, यू आर थिंकिंग साइंटिफिकली. तो ये साइंटिफिकली थिंकिंग के साथ हम क्या करते हैं, हम एग्जामिन करते हैं क्रिटिकली द वेरियस एस्पेक्ट्स ऑफ अवर डे टू डे प्रोफेशनल लाइफ, उसको अंडरस्टैंड करते हैं, फॉर्मलाइज करते हैं. और जब अंडरस्टैंड और फॉर्मलाइज करते हैं इन चीज़ों को, फिर हम डिवेलप करते हैं, टेस्ट करते हैं न्यू थ्योरीज को, और जो न्यू थ्योरीज हैं दैट कॉन्ट्रीब्यूट टू द एडवांसमेंट ऑफ अवर प्रैक्टिस एंड प्रोफेशन. दिस इज वॉट द साइंटिफिक वे इज, क्रिटिकली एग्जामिनिंग, क्रिटिकली एनालाइजिंग, क्लिनिकली एनालाइजिंग. उसकी बेस पे हम आगे चलते हैं, थ्योरीज फॉर्मुलेट करते हैं जो कि कॉन्ट्रीब्यूट करती हैं, और फिर और इसको कहते हैं हैबिट ऑफ क्वेश्चनिंग. अगर हम क्वेश्चन नहीं करेंगे वी विल नॉट लर्न एनीथिंग. तो क्वेश्चनिंग की हैबिट ही बेसिकली रिसर्च को प्रमोट करती है. इसमें कुछ डिसिप्लिन की एग्जाम्पल्स हैं, इन्हीं एक एग्जाम्पल हम करेंगे, सेकेंड थर्ड हम अपने प्रोफेशन पे खुद ही अप्लाई कर लेंगे. एक एग्जाम्पल है कि यू मे बी अ डॉक्टर, नर्स, फ्रंटलाइन सर्विस प्रोवाइडर, एडमिनिस्ट्रेटर, प्लानर, और या पैरामेडिक काम कर रहे हैं. इन एनी ऑफ दीज पोजिशन सम ऑफ द क्वेश्चन मे कम टू योर माइंड और समवन एल्स मे आस्क यू फॉर देयर आंसर्स. तो सम ऑफ द क्वेश्चन जो हैं ये हैं, फॉर एग्जाम्पल अगेन, ये जो क्वेश्चन होंगे ये एक और चीज पे भी डिपेंड करेंगे. ये डिपेंड करेंगे आपका रोल क्या है, आपकी पोजिशन क्या है. इफ यू आर एट अ वेरी जूनियर पोजिशन, और यू आर एट अ इंटरमीडिएट लेवल, और या आप सीनियर पोजिशन पे हैं, तो वो क्वेश्चन की नेचर जो है दैट कैन बी अ लिटल बिट डिफरेंट, बट ओवरऑल क्वेश्चन सेम रहेंगे, उनकी नेचर चेंज होती जाएगी, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी की बेस पे वो क्वेश्चनिंग जो है वो डिफरेंट होती जाएगी. सो सम ऑफ द एग्जाम्पल्स आर, हाउ मैनी पेशेंट डू आई सी एवरी डे. अगर हम इसको अपने टीचिंग प्रोफेशन पे ले आए तो हाउ मैनी स्टूडेंट्स डू आई स्टडी, डू आई टीच, और डू आई सी एवरी डे. वट आर सम ऑफ द मोस्ट कॉमन कंडीशन प्रेवेलेंट अमंग माई पेशेंट्स. तो वट आर द काजेज ऑफ दोज कंडीशंस. इसको हम, इनको सिंपल अगर हम चेंज करते जाएं अपने प्रोफेशन के लिए, तो इनमें से बेशुमार क्वेश्चन हैं जिनको हम अपने प्रोफेशन के लिए भी सेट कर सकते हैं. वाई डू सम पीपल हैव अ पर्टिकुलर कंडीशन वेयर एज अदर्स डोंट हैव. वाई सम स्टूडेंट्स आर गुड इन माई लेक्चर, वाई अदर्स आर नॉट रिस्पॉन्डिंग. वट आर द हेल्थ नीड्स टू द नीड्स ऑफ द कम्युनिटी. वट आर द बेनिफिट्स ऑफ दिस प्रोग्राम टू द कम्युनिटी. हाउ डू आई डेमोन्स्ट्रेट द इफेक्टिवनेस ऑफ माई सर्विस. Why do some people use the service while others do not? What do people think about the service? How satisfied are patients with the service? How effective is the service? How can the service be improved? Critically, हमने सारा analysis के बाद, एक profession के analysis के बाद end point हमारा वही है जो मैंने आपसे पहले कहा था कि scientifically thinking के बाद, क्रिटिकल एनालिसिस के बाद, क्लिनिकल एनालिसिस के बाद, दिस थिंग शुड हेल्प, शुड कॉन्ट्रीब्यूट टू द एडवांसमेंट ऑफ ओवर प्रैक्टिस एंड प्रोफेशन. तो ये क्वेश्चन है जर्नल क्वेश्चन, इनको हम किसी भी प्रोफेशन पे, किसी भी प्रोफेशन पे कर सकते हैं. हम अपने प्रोफेशन के लिए, टीचिंग के लिए, बिजनेस के लिए, सेल्स के लिए, मार्केटिंग के लिए, हम इन्हें चेंज कर सकते हैं एंड इफेक्टिवली इनकी बेसिस पे हम खुद को इम्प्रूव कर सकते हैं. सर मैं एक क्वेश्चन, एनी फीडबैक फ्रॉम योर साइड सर, एक क्वेश्चन था सर, अगर जी सर, रिसर्च के जो ये क्वेश्चंस हैं इनको आंसर करने के लिए क्या जो रिसर्च के हम स्टेप्स हमने पढ़े हैं या पढ़ाते हैं स्टूडेंट्स को, वो सारे स्टेप्स होना जरूरी है, स्टार्टिंग फ्रॉम इंट्रोडक्शन एंड देन लिटरेचर रिव्यू, रिसर्च डिजाइन, रिसर्च मेथोडोलॉजी, या फिर जैसे आपका वो आंसर उसमें है कि इट्स अ साइक्लिकल प्रोसेस, के कोई भी बीच में उसमें हम स्किप भी कर सकते हैं इस साइकिल में से किसी स्टेप को, सर ये जरा क्लियर अगर कर. अच्छा, इससे इस पे आपकी फीडबैक नहीं है, आपका क्वेश्चन जो है जरा आप जी सर स्टार्ट कीजिएगा. जी सर, मेरा क्वेश्चन सर ये था कि जी के जो हम रिसर्च करते हैं, रिसर्च में हम डेफिनेटली कोई क्वेश्चंस के आंसर करना चाहते हैं, उसका एक सिस्टमेटिक वे या प्रोसेस है कि स्टार्टिंग फ्रॉम द फर्स्ट के जी के हम उसका इंट्रोडक्शन
of the problem and what is the objective of the research, and then we go to literature review, then we move on to how we will conduct this research methodology, we define research methodology, then we move on to the next step of discussion of our results, etc. और फाइनली हम कंक्लूड करके इन पॉलिसी रिकमेंडेशंस दे देते हैं. तो मेरा सर क्वेश्चन ये था कि हम जो है ये प्रोसेस है, ये सेवन स्टेप्स का जो प्रोसेस जो आपने अपने उसमें भी दिया हुआ था, इसमें से कोई स्टेप्स जो हैं वो किसी रिसर्च में स्किप भी हो सकते हैं या नहीं? अच्छा, अब ना रादर देन आंसरिंग योर क्वेश्चन आई एम पुटिंग अनदर क्वेश्चन फॉर यू. आप स्पेसिफिकली आप किस स्टेप को स्किप करना चाह रहे हैं? सपोज लिटरेचर रिव्यू सर, अगर मैं ये किसी क्वेश्चन का आंसर करना चाहता हूँ तो क्या लिटरेचर इज नेसेसरी कि लिटरेचर? अच्छा जी, मैं ये ओपन क्वेश्चन है, आई कैन डायरेक्टली आंसर टू योर क्वेश्चन, बट आई एम गोइंग टू मेक इट ओपन क्वेश्चन. एनीवन एल्स वुड लाइक टू आंसर दिस क्वेश्चन? जी डॉक्टर साहब, आई वांट टू ऐड अब्दुल अजीज जी सोशियोलॉजी सब्जेक्ट. जी सर, ये हम कोई भी स्टेप स्किप नहीं कर सकते. उसकी रीज़न ये है कि विदाउट गोइंग थ्रू द लिटरेचर रिव्यू हाउ वी कम टू नो व्हाट हैव बीन डन इन द पास्ट, बिकॉज रिसर्च इज नॉट अ नेम ऑफ रेपिटिशन. रिसर्च बेसिकली इन एडिशन टू द एग्जिस्टिंग नॉलेज है. तो अगर हम रिव्यू को नहीं देखेंगे, हाउ पीपल कंडक्टेड रिसर्च इन द पास्ट, व्हाट वर मेथोडोलॉजीज, व्हाट डाटा कलेक्टेड, व्हाट वाज द मेथोडोलॉजी टू एनालाइज द डाटा, ताकि हम उससे एडवांस जाएं. अगर हम उन्हीं चीज़ों को देखे बगैर, इवन दो आम जिंदगी में भी पहले हम लोगों से पूछते हैं, एक्सपीरियंस करते हैं कि आप लोगों ने क्या किया इस चीज़ के हवाले से, कोई चीज़ खरीदी है क्या उनकी ज़िंदगी में, वो पूछते हैं मुझसे, देन वी गो टू बाय समथिंग. तो हम इसको स्किप कुछ किसी भी स्टेप को हम नहीं कर सकते. हाँ, इट और नेचर जो है ना वो वेरी कर सकती है. एक्सटेंसिव रिव्यू करना है, प्रिलिमिनरी रिव्यू करना है, डिटेल्ड रिव्यू करना है, दैट कैन डिपेंड ऑन द research questions and the nature of the topic as well. Thank you. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. I'm Dr. Zaid Akhtar from SC College Bahawalpur. Aur Dr. Sahab, isme to koi dusri raaye nahi hai ki ye steps jo hai ab isme se hum koi miss nahi kar sakte. Haan, abhi mere colleague ne bilkul sahi kaha ki uski nature change ho sakti hai, isme addition ho sakti hai. Bahut sare hamare aise subjects hain जिनमें हमें उसकी नेचर का मालूम नहीं होता कि हम लिटरेचर रिव्यू कर रहे हैं कि नहीं कर रहे, लेकिन एनी हाउ हम लिटरेचर रिव्यू ही कर रहे होते हैं. तो इसमें से कोई स्टेप मिस नहीं किया जा सकता, नेचर चेंज हो सकती है, एडिशन जरूर हो सकती है. थैंक यू. ठीक है, कोई और साहब? थैंक यू वेरी मच सर. बिल्कुल सर, ये दोनों बातों को हम ऐड अप कर लें और साथ थोड़ा सा आई थिंक इसको और क्लैरिफाई कर दें. ये लिटरेचर रिव्यू क्योंकि जनरलाइज डिस्कशन हो रही है, जनरलाइज रिसर्च के बाद. जी सॉरी, रिव्यू का मतलब किसी चीज को हमने कंपैरेटिव स्टेटमेंट्स लेने हैं. अगर आप कोई मिसाल के तौर पर फ्रूट्स ही खरीद रहे हैं तो आप सोचेंगे यार दो तीन जगहों से और भी हम मालूमात ले लें, ये भी एक फॉर्म ऑफ रिव्यू है. तो कहने का मतलब ये है कि इन टर्म्स ऑफ साइंटिफिक पेपर्स की बात नहीं, जनरलाइज डिस्कशन में हम इन रिव्यू एक्सपीरियंसेस से गुजर रहे हैं. अच्छा, आपकी आवाज कट गई. जी डॉक्टर साहब, मैं कुछ चीज ऐड करूं? जी बिल्कुल, यू आर फ्री टू से एनीथिंग. जी डॉक्टर साहब, मैं डॉक्टर खालिद महमूद हूँ इस्लामिया कॉलेज रेलवे रोड से. मेरा सब्जेक्ट है उर्दू. अब उर्दू और मेरी रिसर्च भी जो थी वो उर्दू नावल और कॉलोनियल पीरियड पे थी. अब मुमकिन है कि जो मेरी रिसर्च है उसमें ना तो लैब का इस्तेमाल होना है और ना ही कई दीगर जो साइंटिफिक अप्रोचेस के मेथड्स हैं उन्होंने अप्लाई होना है. अच्छा, अब स्टेप्स तो आपसे वही रहेंगे. अब सिर्फ ये कि उर्दू वालों या मेरे उन स्टेप्स की वजह से हम उनको ये नहीं कह सकेंगे कि ये कम हो गए या ज़्यादा हो गए. कहीं वो मेरे लिए कारामद है, कहीं वो नहीं है. तो इसलिए साइंस का जो तरीकेकार है वो तो वही रहेगा और उसके जो स्टेप्स हैं वो भी वही रहेंगे.
ठीक है। अच्छा इसको मैं थोड़ा सा ना, थैंक यू वेरी मच फॉर योर फीडबैक। प्रोबेबली शायद आप सब एग्री हैं कि हम किसी स्टेप को स्किप नहीं करेंगे, किसी खास फील्ड में स्ट्रेस किसी खास स्टेप पे ज्यादा हो सकती है कहीं कम हो सकती है। लेकिन मैं इसे थोड़ा सा वन स्टेप बैक जाऊंगा। मेरे जिस भाई ने क्वेश्चन किया था, मेरा उनसे क्वेश्चन है, जस्ट अ क्वेश्चन, उसमें कोई भी ऐड कर सकता है। हाउ कैन वी डिफाइन, व्हाट आर द बेसिस ऑफ डिफाइनिंग अ प्रॉब्लम स्टेटमेंट, या जो क्वेश्चन अराइज है जिसको यानी आइडेंटिफाई करके फिर उसको नैरो डाउन किया जाता है उस क्वेश्चन को, यानी किसी इशू, वो ब्रॉड प्रॉब्लम डेली लाइफ में से हो सकती है, वो ब्रॉड प्रॉब्लम साइंटिफिक एरिया में से हो सकती है, वो ब्रॉड प्रॉब्लम हमें लिटरेचर व्यू में से मिल सकती है, वो ब्रॉड प्रॉब्लम हमें किसी रिव्यू पेपर में से मिल सकती है। फिर हमने जब उसको शॉर्टन डाउन करना है, जब हमने उसको देखना है, तो फिर हम सबसे पहला काम, जब भी आपको पेपर सबमिट करते हैं, जब भी आपको रिसर्च वर्क करते हैं, जब भी आप ग्रांट के लिए अप्लाई करते हैं, जो सबसे मेजर कॉमन क्वेश्चन है वो होता है नोवेलिटी। बिल्कुल ठीक, बिल्कुल। नोवेलिटी का मतलब ये है कि हमने अपने सारे लिटरेचर को, सारे काम को जो हमारे इर्द गिर्द हो रहा है, हमने उसको कितना असेस किया है। अगर किसी ने पहले वो काम किया है तो उसका आउटपुट क्या है, उसका रिजल्ट क्या है, उसकी सक्सेस है फेलियर है, सक्सेस है तो पार्शियल सक्सेस है, फेलियर है तो पार्शियल फेलियर है। कोई जो उन्होंने जो एडवांसमेंट की है उसमें क्या हम ऐसी चेंज कर सकते हैं कि हमने जो ऑब्जेक्टिव अपना सेट करना है, टारगेट सेट करना है, कि हम उसको अटेन कर सकें। तो जब तक हमारा लिटरेचर रिव्यू नहीं होगा, हम बेसिकली प्रॉब्लम स्टेटमेंट भी नहीं बना सकेंगे। बिल्कुल सही सर, थैंक यू सर। क्वेश्चन भी राइज नहीं होगा। जो साइक्लिक का एक कुछ और पर्पस था, मकसद है यहाँ पे। अच्छा, ये जरूरी नहीं, अगेन जैसे मैंने एक डेफिनेशन लिखी है, बाकी सिर्फ मैंने बताई है। देर आर डेफिनेशन, जब भी आप बताते हैं दैट इज बेस्ड ऑन सम कॉमन ट्रेट्स, कॉमन करेक्टरिस्टिक्स को लेकर डेफिनेशन बनाते हैं। द डेफिनेशन विच आई एम लेटिंग यू नो कैन बी वेरी डिफरेंट इफ अगर आप किसी और की कोई बुक पढ़ लें। द सेम वे चीज़ें चेंज हो सकती हैं, लेकिन कॉमन ट्रेट्स जो हैं कॉमन वो सेम रहते हैं। उसमें अपना पॉइंट ऑफ व्यू दे के हर कोई अपना एंगल जरूर दे सकता है। ये जो पॉइंट्स हैं रिसर्च के 7 स्टेप्स हैं, प्रोबेबली अगर आप कल किसी से पढ़ें, नेक्स्ट लेक्चर में कोई करें, तो इट कैन बी 8 स्टेप्स, लेकिन मोर और लेस यही हो सकता है कि इन्हीं स्टेप्स को किसी ने एक को दो हिस्सों में डिवाइड कर दिया हो, किसी ने इसको फेज 1, फेज 2, फेज 3, फेज 4 में इनको डिवाइड करके कर दिया हो, तो लेकिन ब्रॉडली जनरल स्पेक्ट्रम सेम रहता है। तो इसका पर्पस था साइक्लिक का कि जो रिसर्च है वो रिसर्च साइकिल का है। जो स्लाइड अब आपके सामने, इसका एक पर्पस था कि रिसर्च स्टार्ट्स विद अ प्रॉब्लम। प्रॉब्लम क्या है? अनआंसर्ड क्वेश्चन। और अनआंसर्ड क्वेश्चन के लिए आपको लिटरेचर रिव्यू पढ़ना ही पड़ेगा। अगर आपका लिटरेचर रिव्यू नहीं है, इनकम्प्लीट है, आपकी डेटा असेस नहीं है, तो आपकी प्रॉब्लम, यू आर नॉट श्योर वेदर दैट क्वेश्चन इज अनआंसर्ड और यू आर अगेन रिपीटिंग द साइकिल। तो साइकिल रिपीट का ये मतलब था कि ये प्रोसेस जो है ये आइट्रेटिव भी है, और जब आपने इस सारी साइकिल को कंप्लीट किया तो इट डजंट मीन रिसर्च जो है ये, मैंने आपको पहले भी बात डिस्कशन में एक चीज आ गई कि रिसर्च ने कुछ क्वेश्चंस को तो आंसर कर दिया और कुछ नए क्वेश्चंस को जनरेट कर दिया। तो रिसर्च आपको कुछ बेनिफिट देगी, कुछ नए क्वेश्चन होंगे, फिर उन नए क्वेश्चन पे दोबारा से ये प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा। सो इट्स अ साइक्लिक वन, इट्स नॉट अनएंडिंग वन, इट्स नॉट अ वन शॉट कि वी आर गिविंग इट अ वन शॉट एंड ऑल द प्रॉब्लम्स आर सॉल्व। अच्छा सर, अंडरस्टैंड? जी सर, बहुत वेल एक्सप्लेन आपने किया, बहुत शुक्रिया सर। सर ये फिर 7वें स्टेप पे ये रिसर्च का प्रोसेस एंड नहीं होता, इसका मतलब है, क्योंकि आंसर मेरा गलत था। बिल्कुल, रिसर्च का प्रोसेस एंड नहीं होता। 7th पॉइंट है, मैं आपको वन बाय वन भी कर देता हूँ। द फर्स्ट पॉइंट था कि रिसर्च बिगिंस विद अ प्रॉब्लम, एन अनआंसर्ड क्वेश्चन। अनआंसर्ड क्वेश्चन के लिए भी हमें एवरीवेयर वी लुक, जहां कहीं हम देखते हैं, हमें ऐसी चीजें नजर आती हैं जिनके बारे में हम क्वेश्चन पूछना चाहते हैं। लिटरेचर जो है ये जो साइंटिफिक माइंड है बेसिकली, ये हमें फोकस करता है कि हम क्वेश्चन पूछें। और जब ये क्वेश्चन स्टार्ट होते हैं तो वहीं से रिसर्च स्टार्ट है। दैट्स द स्टार्टिंग पॉइंट ऑफ रिसर्च, अनआंसर्ड क्वेश्चन और ओवर माइंड विच इज मेकिंग अस, विच इज पुशिंग अस टू आस्क क्वेश्चंस। और उसके बाद
जब हमने वो क्वेश्चन बना लिया, क्वेश्चन आ गया जिस पे हमने काम करना है, तो देन इट मूव टुवर्ड द सेकंड स्टेप। कि सेकंड स्टेप क्या है, द रिसर्चर क्लियरली एंड स्पेसिफिकली आर्टिकुलेट्स द गोल ऑफ द रिसर्च। फिर उसके बाद नेक्स्ट स्टेप में हम उसके लिए गोल सेट करते हैं, गोल्स को क्लियर स्टेटमेंट ऑफ द प्रॉब्लम होना चाहिए जो कि किसी हमारे ख्याल में क्रिटिकल है। स्टेटमेंट जो है दैट इज एन एक्सरसाइज ऑफ एन इंटेलेक्चुअल ऑनेस्टी। और फिर हम उसके बाद मूव करेंगे, जब हमने स्पेसिफिकली क्लियरली आर्टिकुलेट कर दिया, फिर हम मूव करेंगे टू द थर्ड स्टेप। और थर्ड स्टेप क्या है, ये इंटरेस्टिंग आइटम है जो कि हम अपनी रूटीन लाइफ में भी करते हैं, कि रिसर्चर ऑफ्टन डिवाइड्स द प्रिंसिपल प्रॉब्लम इनटू मोर मैनेजेबल सब प्रॉब्लम। एक सिंपल सा रूल है कि आप एक बड़ी प्रॉब्लम को छोटे छोटे पार्ट्स में डिवाइड कर लें तो वो प्रॉब्लम आसान हो जाती है। जो छोटे छोटे प्रॉब्लम है उनको सॉल्व करने में टाइम कम लगता है, बट दैट्स अ ट्रिकी पार्ट। ट्रिकी पार्ट है कि हमने उसको प्रॉब्लम को समझना है और उसमें से छोटे पार्ट्स निकालने हैं। हम एक बड़ी प्रॉब्लम के, एक पीआईडी स्टूडेंट के काम को हम डिवाइड कर सकते हैं इनटू स्मॉलर प्रॉब्लम्स, एमएससी प्रोजेक्ट्स भी बन सकते हैं उसमें से, और अंडरग्रेड बीएस प्रोजेक्ट्स भी बन सकते हैं। उनके आंसर मिलते जाएंगे, ये चीज़ें जुड़ती जाएंगी, अल्टीमेटली हम सोल्यूशन की तरफ बढ़ जाएंगे फॉर अ बिगर प्रॉब्लम। जब हमने इनको ख़त्म कर लिया, फिर उसके बाद हमने हाइपोथेसिस नंबर 4 पे और अजम्पशंस करनी है, कि अजम्पशन क्या होंगी हमारे और हाइपोथेसिस क्या होंगे। और कीप इन माइंड इट्स नॉट ऑलवेज नेसेसरी कि जो हमारा लास्ट स्टेप है, हमने डाटा को इंटरप्रेट किया है, तो जो हमने अजम्पशन अज्यूम किया है या जो हमारे हाइपोथेसिस हैं वो एग्जैक्टली उनको प्रूव करे हमारी रिसर्च। रिसर्च इज नॉट नोन। समटाइम हमें ऐसा डाटा भी मिल सकता है जो कि हमारी रिसर्च को, हमारे हाइपोथेसिस को डिसप्रूव करता है। देन वी नीड टू लुक फॉर द एक्सप्लेनेशंस, कि व्हाट आर द लॉजिकल एक्सप्लेनेशन, व्हाट आर द पॉसिबल एक्सप्लेनेशन। अगेन लिटरेचर विल हेल्प अस, कि अगर किसी और को वो चीज़ें मिली हैं तो ऑन व्हाट बेसिस दे हैव डिफाइंड इट, ऑन व्हाट बेसिस दे हैव एक्सप्लेन्ड इट। तो हमें इसलिए इन चीज़ों को साथ लेके चलना है। फिर जब हम ये चीजें आइडेंटिफाई, मेन प्रॉब्लम, सब प्रॉब्लम कर लें, हम हाइपोथेसिस कर लें, देन द नेक्स्ट स्टेप, द फिफ्थ स्टेप इज स्पेसिफिक प्लान, सिस्टमैटिक प्लान फॉर एड्रेसिंग द प्रॉब्लम एंड इट्स सब प्रॉब्लम्स। हमें उसको डिजाइन करना है, प्लान करना है उस प्रॉब्लम को। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप में हमें डाटा कलेक्ट करना है, डाटा ऑर्गेनाइज करना है मेन प्रॉब्लम का और सब प्रॉब्लम का। और नंबर सेवन पे है कि रिसर्चर इंटरप्रेट्स द मीनिंग ऑफ द डेटा एज दे रिलेट टू द प्रॉब्लम एंड इट्स सब प्रॉब्लम। और यहाँ पे जाके हमें डिसाइड करना है कि जो हमने अजम्पशन की थी, जो हमारा क्वेश्चन था, वो आंसर हुआ या अन आंसर हुआ, या यहाँ से एक नंबर ऑफ क्वेश्चंस न्यू अराइज हो गए, तो वहाँ से हमारे नए प्रोजेक्ट स्टार्ट हो जाएंगे, नई रिसर्च स्टार्ट हो जाएगी। या अगर हमारी फेलियर हो गई तो फिर हमें आइटरेटिव प्रोसेस है, जाना है, देखना है कि हमारे साथ कहीं पे कोई डेटा में प्रॉब्लम आई, हमारी प्लानिंग में कोई प्रॉब्लम है, हमारा जो क्वेश्चन डेवलपमेंट है, जब हमने क्वेश्चन आर्टिकुलेट किया था वहाँ पे है। तो ये सारा प्रोसेस आइटरेटिव भी है और साइक्लिक भी है। तो इस तरह हम आगे से आगे, एक अच्छा प्रोजेक्ट आपको, एक अच्छी रिसर्च आपको जितने आंसर देगी उससे ज़्यादा क्वेश्चन अराइज करेंगे जो हम फ्यूचर के लिए अपने। फिर हमें ये टाइम बाउंड होना है इस सारे सिलसिले में, तो हम अपने उस टाइम में वो काम करेंगे और बाकी सारे को हम अपनी सजेशंस के साथ, अपनी स्पेसिफिकेशन के साथ फर्दर लेट डाउन आगे कर देंगे कि व्हाट द नेक्स्ट रिसर्चर विल डू। ठीक है, थैंक यू सर। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। मे आई ऐड समथिंग सर? मैं डॉक्टर जावेद गवर्नमेंट कॉलेज टाउनशिप से बात कर रहा हूँ। तो इसमें मैं एक चीज आपकी परमिशन से ऐड करना चाहूंगा, अगर आप अलाउ करें तो। जितना साइकिल यू आर मोर देन वेलकम सर। एक्चुअली मैं इसमें थोड़ा सा शेयर करना चाहूंगा कि ये जो पहला स्टेप है से लेकर सातवां स्टेप और आपके जो ऑप्शंस थे और उसमें साइक्लिक प्रोसेस था, इसके लिए एक बेहतरीन एग्जांपल अगर हम समझना चाहें जो इस पूरे फ्लो डायग्राम को प्रेजेंट करती है, वो एवोल्यूशन ऑफ कंप्यूटर्स है। 1939 सेकेंड वर्ल्ड वॉर में पहले प्रॉब्लम आइडेंटिफाई हुआ कि हिटलर के जो मैसेजेस हैं उनको डीकोड कैसे करना है, एंड एलन ट्यूरिंग वाज हायर्ड, ही आइडेंटिफाइड द प्रॉब्लम कि ये क्या करें हम लोग
किस तरीके से कि हम बहुत मिनिमम टाइम में 15-20 दिनों में ये हम लोग आइडेंटिफाई करें। फिर उसने प्लान बनाया कि ये मैथमेटिशियंस का काम नहीं है, ये किसी और तरीके से होना चाहिए। एंड ही डिज़ाइंड मैथडोलॉजी, रिक्रूटेड पीपल, जिन लोगों ने फिर उस पूरा प्रोजेक्ट उसने डिज़ाइन किया। तो ये सर जितने स्टेप्स हैं वो मशीन बनने तक, और फिर हिटलर के जो मैसेजेस थे उनको डीकोड करने तक, जब वो सारा काम एग्जीक्यूट हो गया तो वो जो मशीन बनी थी जिसे हमने ट्यूरिंग मशीन इनिशियली कहा, और आजकल वो कंप्यूटर्स है। फिर अगले सवाल पैदा हुए कि उसका कीबोर्ड एक पूरी दीवार पे आता था, तो फिर अगले सवाल पैदा हुए कि इसको स्मार्ट फॉर्म में कैसे लाना है, फिर और फील्ड्स में कैसे इस्तेमाल करना है। तो मेरा ख्याल है कि अगर हम वो थोड़ा सा एग्जाम्पल को बीच में रख लें तो ये पूरा साइकिल भी समझ में आ जाता है और वेल इंटरप्रेट भी हो जाता है सर, एवोल्यूशन ऑफ कंप्यूटर्स वाला जो है। जी सर, थैंक यू वेरी मच। अगर आपको याद हो तो फिर उस मूवी का नाम भी बता दें ऑडियंस को। जी सर बिल्कुल, वो इसमें उसकी लाइफ पे मूवी बनी है, इमिटेटिंग गेम्स। वैसे तो चूंकि मेरा फील्ड ऑप्टिमाइजेशन है तो उसमें कंप्यूटर साइंसेज और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे मैंने काम किया हुआ है, तो मैं उसकी पूरी हिस्ट्री लिटरेचर में भी पढ़ी हुई है, तो लिटरेचर की इंपॉर्टेंस भी अपनी जगह पे। अगर मैं लिटरेचर नहीं पढ़ता तो आई नेवर केम टू नो कि ये किसने बनाया, क्यों बनाया, इसका पर्पज क्या था और अब क्या चैलेंजेस हैं। तो ये सारे स्टेप्स सर अगर वो मूवी देख लें दोस्त, उसमें सारा वो प्रोसेस भी है कैसे ये प्रॉब्लम इवॉल्व हुआ और वो कितना बड़ा प्रॉब्लम सॉल्व हुआ और उसने वो सेकंड वर्ल्ड वॉर को ख़त्म करने में बड़ा रोल प्ले किया। तो आज कंप्यूटर्स ने सर हमें कहाँ पहुँचा दिया, सवाल पे सवाल पैदा होते जा रहे हैं। नैनो टेक्नोलॉजी को कैसे हैंडल करना है, ये स्मार्ट साइजिंग में कैसे लेके आना है, ये ट्रांसपोर्टेशन कैसे सप्लाई करनी है और कंप्यूटर का कितना रोल है उसमें। सर 1987 तक बहुत सारे प्रॉब्लम्स अनआंसर्ड थे, तो दैट वर द कंप्यूटर जो इनिशियली एक दीवार की साइज का कीबोर्ड था, अब वो हमारी फिंगर टिप्स और हमारी ये वोकल कॉर्ड के जो सिग्नल्स हैं उन पे सारा आ गया हुआ है। तो ये क्वेश्चन से क्वेश्चन चलते जा रहे हैं और एड्रेस होते जा रहे हैं और न्यू क्वेश्चन बनते जा रहे हैं। इट्स अ ग्रेट एग्जाम्पल ऑफ साइक्लिक रिसर्च प्रोसेस। थैंक यू वेरी मच सर। मैं ऐड करूँगा, जिंदगी जद्दोजहद मुसलसल का नाम है और कुदरत तो खुद कहती है कि कायनात को मुसक्कर करो। आप जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे, नेचर को ऑब्जर्व करेंगे, नई राहें उसमें से निकलती जाएंगी। आप उसको देखेंगे कि ये तो मैंने मुझे पहले पता ही नहीं है, ये तो मुझे पहले पता ही नहीं है, तो ये तो मुसलसल ये प्रोसेस चलता ही रहेगा। थैंक यू। एग्जैक्टली, तो ये कंप्यूटर की एग्जाम्पल के अलावा, अच्छा इसमें थोड़ा सा मैं ऐड कर दूँ, ऐड नहीं है शायद ये इन्फॉर्मेशन है कि जावेद साहब ने एक बात कही कि इस कंप्यूटर ने या डीकोडिंग ऑफ मैसेजिंग बाय ऑफ हिटलर सेकंड वर्ल्ड वॉर ख़त्म की। जितनी भी अब तक चीज़ें जो बनी हैं, जितनी भी न्यू इन्वेंशंस हुई हैं, वो शायद जंगों का ही नतीजा है। जितनी इन्वेंशंस फर्स्ट वार जो हैं, जो जंगें हैं, और इसके अलावा अगर हम थोड़ा सा और भी देखें, जंग जब नहीं भी है, द फंडिंग द मोस्ट द हाईली funding agency to the US universities is Department of Defense. Pakistan mein bhi jo research funding ke liye kaam kar rahe hain, hamari jo Department of Defense hai, it's doing, is putting a lot more money, but not to the universities, unke apne departments hain. To ye cheeze research chalti hai, ye bade capacitor se chote capacitor ki taraf, badi technology se nano technology ki taraf, micro technology ki taraf, ye cheeze chalti jati hain aur iske liye system steps सेम है कि हमने जैसे जैसे करना, और हमारी कॉमन लाइफ में भी जब हम करते हैं, हमने कॉमन लाइफ की एग्जांपल इसलिए दी थी जो कि शायद कंप्यूटर से भी आसान है कि हम अपने लिए कोई चीज़ें सोचते हैं, प्लान करते हैं, उनको आसान उनको कंपेयर करते हैं, लेते हैं, फिर लेने के बाद हमें ये भी एहसास होता है कि इफ़ समथिंग मोर इज़ देयर और वी कैन पुट समथिंग मोर इनसाइड आफ्टर मार्केट, जो चीज़ें जैसे हम गाड़ी में भी डलवाते हैं, तो वो सारी की सारी प्रोसेस उस वक्त भी साइक्लिक चल रहा होता है। वो डिपेंड कर रहा होता है कि वो डूएबल है या नहीं है, ऑन दैट बेसिस वी मूव। लेकिन एनी हाउ दैट्स अ रिसर्च साइकिल जिसके मेन स्टेप्स आर ऑलमोस्ट सिमिलर, और इसमें से जो मेन हमने करना है वो दैट है रिसर्च डिजाइन। एंड रिसर्च डिजाइन इज द बेसिकली स्टेप वेयर वी मूव फ्रॉम क्वेश्चंस और वी ट्राई टू मूव फ्रॉम क्वेश्चंस टू आंसर्स। और यहाँ पे मैंने कोट फिर लिखा है एमा गोल्डमैन का कि मेथड्स एंड मीन्स cannot be separated from the ultimate aim, क्योंकि इसमें आगे जब भी हमने रिसर्च डिजाइन करना है तो हमने मेथड्स को भी यहाँ पे एक्सप्लेन कर देना है। सो मेथड्स एंड मीन्स cannot be separated from the ultimate aim। तो उसको फिर हम मैं अब आपको ये बताऊंगा कि व्हाट इज अ रिसर्च डिजाइन।
और रिसर्च डिजाइन को बताने से पहले ये है कि इफ यू आर क्लियर अबाउट योर रिसर्च प्रॉब्लम, यहाँ पे हमारे हम अपने आप को प्रेज करेंगे कि अगर हमने किसी रिसर्च प्रॉब्लम को डिफाइन कर लिया है तो दैट्स अ फर्स्ट अचीवमेंट, हम इम्पोर्टेंट हर्डल से गुजर आए हैं और उस हर्डल को गुजरने के बाद रिसर्च डिजाइन हमें हेल्प करेगा कि व्हाट प्रोसीजर्स वी विल अडॉप्ट टू ऑब्टेन आंसर टू अवर रिसर्च क्वेश्चन, हाउ विल वी कैरी आउट द टास्क नीडेड टू कंप्लीट द डिफरेंट कंपोनेंट्स ऑफ द रिसर्च प्रोसेस, and what should we do and what should we not do in the process of undertaking the study, aur ye jinke answer hain, ye jo answer hain that is by the research design. Kya research design is a plan, structure and strategy of the investigation so conceived as to obtain answer to the research question on problems. Sir, main jo plan ji jab aap definition bata rahe the sir research ki na aap mohan ji साइंटिफिक रिसर्च की बताई, उसके बाद मुझे डिस्कनेक्ट कर दिया गया था, अभी ये कनेक्शन बहाल हुआ है, तो मुझे प्रिसाइजली आप प्लीज अगर फेवर कर दें एक मिनट में कि इस दौरान क्या हुआ है सर, प्लीज। अच्छा, इसको हम आखिर में सम अप कर लेते हैं। जी जी, इन वन और टू सेंटेंसेस प्लीज। अच्छा, ये तो बड़ा, हमने स्टार्ट किया रिसर्च से और उसके बाद रिसर्च हमारा डेली लाइफ में क्या है, फिर रिसर्च के जो स्टेप्स हैं, कि रिसर्च के स्टेप्स कौन कौन से हैं, सेवन स्टेप्स हैं रिसर्च में, ये आइटरेटिव हैं और साइक्लिक हैं, एंड रिसर्च डजंट मीन वी आर गोइंग टू आंसर ऑल द क्वेश्चंस, अ गुड रिसर्च नॉर्मली क्रिएट मोर क्वेश्चन एज कंपेयर टू द आंसर इट गेव। उसके बाद वो सेवन स्टेप्स के बाद जस्ट हम आए हैं व्हाट इज अ रिसर्च डिजाइन पे, राइट, ठीक है। अच्छा, लेकिन इसके अलावा मैं बता दूं कि मेरा ईमेल आईडी है, फोन नंबर आपसे शेयर होगा, if you have any problem at any point or any stage of your life today tomorrow just simply send me a message or email, we will be in touch. Thank you sir. ठीक, the or your research plan hai, that is basically the complete scheme or program of the research. Or ye sir jo seven steps hain, please ye seven steps mein aap research plan discuss kar rahe hain, ye alag kar rahe hain, ye jo seven steps hain ye research ke steps hain. जी सर, द फर्स्ट स्टेप इज आपने प्रॉब्लम को बताना है, अनआंसर्ड क्वेश्चन, सेकंड में आपने क्वेश्चन आर्टिकुलेट करना है, थर्ड में आपने प्रॉब्लम को, मेजर प्रॉब्लम को यू डिवाइड इट इनटू सब प्रॉब्लम्स, फोर्थ स्टेप है कि आप कोई हाइपोथेसिस या अजम्पशन बिल्ड करते हैं अपने काम के बारे में, फिफ्थ इज आप स्पेसिफिकली प्लान करते हैं, सेवन इज सिक्स इज आप डाटा कलेक्ट करते हैं, डाटा ऑर्गेनाइज करते हैं, उसका एनालिसिस करते हैं, और सेवन में आप इंटरप्रेट करते हैं, और फिर उनकी बेसिस पे आप डिसाइड करते हैं कि आपने, और इन बिटवीन आइटरेटिव प्रोसेस है, इन बिटवीन आप मूव करते हैं फ्रॉम सिक्स टू टू और सिक्स टू थ्री और फाइव टू फोर, तो ये आप मूव भी कर सकते हैं, और सेवन पे जाके आपकी रिसर्च खत्म भी होती है और नए क्वेश्चन भी अराइज होते हैं। इन बिटवीन आपके लिए एक एडवाइस भी थी, एक डॉक्टर जावेद साहब ने एक मूवी का नाम बताया कि इस प्रोसेस को देखने के लिए आपने एक मूवी, ये जो स्लाइड है ये सामने रखने के बाद आपने एक मूवी भी देखनी है। जावेद साहब, विल यू प्लीज गिव मी अ फेवर टू अगेन रिपीट द नेम ऑफ द मूवी? सर, उसका नाम है इमिटेटिंग गेम्स, एक्चुअली वो बनी हुई है एलन ट्यूरिंग जिसने ये कंप्यूटिंग मशीन इवॉल्व की थी, और तो वो उसकी एक लाइफ पे बनी हुई है और स्पेशली फोकस है इस प्रोजेक्ट पे कि उन्होंने किस तरह से ये किया था टू प्रोजेक्ट देयर, और उसका ऑन अ लाइटर नोट जावेद साहब उसका अंजाम भी बता दें कि उसका एंड क्या हुआ था हीरो का। जावेद साहब फाइनली इसको ना चैट बॉक्स में लिख दीजिएगा प्लीज बाद में। मैं सर जरूर कर दूंगा, लेकिन सर वो चूंकि मेरे लिए एक हम समझ लें कि एक अच्छी चीज ये थी, उससे लर्न किया कि हाउ ही कंडक्टेड रिसर्च, हाउ उसने कैसे इवॉल्व किया, वो चूंकि बहुत लुटे पुटे उस वक्त हाल में थे ये ज्यूज थे, तो वो जू था एक्चुअली, तो उसका अंजाम फिर मैं तो चाहता हूँ कि मूवी में देख लें या फिर सर मैं सर नाम उसमें ठीक है जी मैं सर बिल्कुल ठीक हो गया, आप चैट बॉक्स में करें तो योर सर्च है बेसिकली। जी जी, सी सेवन स्टेप्स मुझे आ गए, नेक्स्ट क्या है सर? नेक्स्ट ये है कि नेक्स्ट हमने स्टार्ट किया कि रिसर्च डिजाइन क्या होता है। रिसर्च डिजाइन जो है बेसिकली इज अ प्लान, स्ट्रक्चर एंड स्ट्रेटजी ऑफ द इन्वेस्टिगेशन सो कंसीव्ड एज टू ऑब्टेन आंसर टू द रिसर्च क्वेश्चंस। जो प्लान है रिसर्च डिजाइन है, इसमें जो प्लान इज अ कंप्लीट स्कीम और प्रोग्राम ऑफ द रिसर्च,
और इट इंक्लूड रिसर्च डिजाइन जो है इट इंक्लूड्स एन आउटलाइन ऑफ व्हाट द इन्वेस्टिगेटर विल डू फ्रॉम राइटिंग द हाइपोथेसिस एंड देयर ऑपरेशनल इम्प्लीकेशन टू द फाइनल एनालिसिस ऑफ द डेटा. ये रिसर्च डिजाइन में आएगा. इसकी मोर देन वन डेफिनेशन आर देयर. अदर वन इज और ट्रेडिशनल वन इज ट्रेडिशनल रिसर्च डिजाइन इज अ ब्लूप्रिंट और डिटेल्ड प्लान फॉर हाउ आर रिसर्च स्टडीज टू बी कंप्लीटेड. Operationalizing variables so they can be measured, selecting a sample of interest to study, collecting data to be used as a basis for testing hypotheses and analyzing the result. ये इसकी traditional definition है. इसके अलावा भी है कि research design is a procedural plan that is adopted by the researcher to answer questions validly, objectively, accurately and economically. The stress is रिसर्च डिजाइन का जो मेजर स्ट्रेस है दैट इज ऑन वैलिडली ऑब्जेक्टिवली एक्यूरेटली एंड फॉर अस बीइंग इन द पाकिस्तान द मोर इम्पॉर्टेंट इज इकोनॉमिकली. आई विल लेट यू नो एट द एंड कि हाउ रिसर्च डिजाइन बेसिकली इट्स मूविंग फ्रॉम द क्वेश्चन टू द आंसर एंड फाइंडिंग अ पाथ. आई हैव वन स्लाइड हियर वेयर थ्री इमेजेस आर देयर. इमेज एट द टॉप वेयर इट्स मूविंग वी आर मूविंग फ्रॉम द क्वेश्चन टू द आंसर. इमेज एट द बॉटम एंड इमेज इन द सेंटर. There are certain assumptions in these images. When we move from question to answer, there are certain assumptions. The first assumption is कि ये जो first image है from question to answer represents a common conception of how we move from the question to answer. Assumption is best design, which is not normal. That's not a real life example. Question to answer. Real life is either question जो image है number two or number three. बेस्ट डिजाइन हमें कभी भी ऐसे नहीं मिलता. उनमें अजम्पशन ये है कि देर आर नंबर ऑफ वेज फ्रॉम मूविंग फ्रॉम क्वेश्चन टू द आंसर. पाथ्स आर वेरीड एंड डाइवर्स बट दे ऑल हैव द सेकंड इमेज में दे ऑल हैव द पोटेंशियल टू रीच टू द आंसर. ये अगेन एक आइडियल कंडीशन है कि नंबर ऑफ ऑप्शन आर अवेलेबल एंड दे ऑल कैन लीड अस टू द आंसर. नंबर थर्ड है दैट इज अ रियल लाइफ चॉइस. रियल लाइफ सिचुएशन है. रियल लाइफ सिचुएशन के नंबर ऑफ पाथ्स आर अवेलेबल एंड सम ऑफ देम मे लीड अस टू द आंसर एंड सम ऑफ दैट मे नॉट. तो ये है रियल लाइफ की कंडीशन. जब रियल लाइफ कंडीशन है देन ये ट्रिकी है कि हमने कौन सा पाथ चूज करना है. फिर उसके लिए एक्सपीरियंस भी चाहिए, उसके लिए लिटरेचर रिव्यू भी चाहिए, उसके लिए स्किल भी चाहिए. अदरवाइज वी कैन नॉट कीप ऑन वेस्टिंग ओवर टाइम. इसमें एक हाइजनबर्ग का एक कोट है कि जो शायद यहाँ पे इंटरेस्टिंग है कि इट इज वर्थ रिमेम्बरिंग दैट व्हाट वी ऑब्जर्व इज नॉट नेचर इटसेल्फ बट नेचर एक्सपोज टू अवर मेथड ऑफ क्वेश्चनिंग. कि हम किस तरह से क्वेश्चन कर रहे हैं फ्रॉम रीचिंग फ्रॉम ओवर क्वेश्चन टू द आंसर. तो ये इंपॉर्टेंस है, ये सिग्निफिकेंस है इस सिंपल से मॉडल की. और इस क्वेश्चनिंग के लिए हेल्प करने के लिए जो नेक्स्ट स्लाइड है उसमें एक इमेज है जो कि आपको हेल्प करेगा कि हमने किस असूल को देखना है, किस असूल को हमने अंडर ऑब्जर्वेशन to reach from question to answer. उसके लिए तीन broader question है आपके लिए कि आपने move करना है from outside to inwards. कि आपने जो भी root करना है that should be capable of addressing the question. Number two, आप अंदर move करेंगे उससे next be within your capacity and interest. ये आप second इन तरफ आ जाएंगे. और जो third है inside ये है बी प्रैक्टिकल एंड डूएबल. ये दैट्स अ मोस्ट इंपॉर्टेंट आइटम. सो मूव करना है हमने कि हम वी शुड बी कैपेबल ऑफ एड्रेसिंग द क्वेश्चन. ये आपके स्किल सेट में भी आ रहा हो या आपके स्किल सेट में आ रहा हो या यू आर विलिंग टू लर्न दोज न्यू स्किल्स विच आर रिक्वायर्ड टू एड्रेस द क्वेश्चन. एंड द थर्ड वन इज वो आपके लिए प्रैक्टिकल और डूएबल भी हो. आप कोई ऐसी चीज ना डिमांड कर लें जो आप पूरे पाकिस्तान में अवेलेबल ही ना हो, जो आपके अदारे में भी ना हो, आपकी विद इन कोलैबोरेशन लिमिट्स में भी ना हो और पूरे पाकिस्तान में भी ना हो. तो इसलिए आपने इन चीजों को जहन में रखना है. और ये खाली पाकिस्तान के लिए नहीं है. दीज आर द जनरल स्टेप्स कि आपने अपने क्वेश्चन को भी एड्रेस करना है. वो आपकी स्किल सेट में भी आए, आपकी स्किल और इंटरेस्ट में भी आए. स्किल और इंटरेस्ट से मतलब
इसकी एक अभी हमें एक आसान एग्जांपल मिली कि एक हमारे भाई के लिए यही रिसर्च थी कि मीटिंग चैट में वो चीज़ देखे। तो ये जो लर्निंग है इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि अगर आपको ये नहीं भी पता यू आर यूजिंग दिस माइक्रोसॉफ्ट टीम्स फॉर द फर्स्ट टाइम और माइक्रोसॉफ्ट टीम को हम रिप्लेस कर सकते हैं टू एनी इक्विपमेंट फॉर द फर्स्ट टाइम बट यू आर विलिंग टू लर्न बट कीप इन माइंड कि कुछ इक्विपमेंट ऐसे हैं कुछ सॉफ्टवेयर ऐसे हैं जिसको लर्निंग के लिए आपको नंबर ऑफ मंथ्स नंबर ऑफ ईयर्स आर रिक्वायर्ड। तो आपने ये थोड़ा सा स्किलफुली चूज करना है कि विच सॉफ्टवेयर यू आर गोइंग टू लर्न विच इक्विपमेंट यू आर गोइंग टू लर्न विच टेक्निक यू आर गोइंग टू लर्न उसमें आपके इंटरेस्ट के साथ साथ उसकी इतनी रेंज हो कि आप उस पर काम कर सकें। और अगर आपने उसको चूज कर लिया यू आर विलिंग है तो फिर वो प्रैक्टिकल और डूएबल का मतलब ये है कि वो आपकी असेस में भी हो उसकी प्राइस इतनी ना हो कि वो कहीं पे मिले ही ना। इसकी एक छोटी सी मैं बाय पर्सनल एग्जांपल दूंगा कि आई डिड माय पीएचडी इन 2014 आई कम फिनिश्ड इन 2013 नाउ इज 21 इन द लास्ट 8 इयर्स आई हैव पब्लिश्ड ऑलमोस्ट 40 इंपैक्ट फैक्टर पब्लिकेशंस और उनमें से मेजॉरिटी जो पब्लिकेशन है वो है एक ही इक्विपमेंट के साथ है वन मेजर इक्विपमेंट अवेलेबल जो मैंने एचईसी की फंडिंग से लिया। उसके बाद फॉर द फर्स्ट फ्यू इयर्स उसके बाद हमने कुछ नए प्रोजेक्ट लिखे और हमारे पास अब एक रेंज ऑफ इक्विपमेंट्स है लेकिन टू स्टार्ट विद वी डोंट हैव अ सिंगल इक्विपमेंट रोट अ सिंपल प्रोजेक्ट जो कि इंटरेस्ट में भी था जिसमें डाटा भी है। अगर आप में से कुछ लोग फिजिक्स के हैं या साइंसिस बैकग्राउंड के हैं दे कैन ईजिली अंडरस्टैंड वी हैव इम्पीडेंस एनालाइजर तो हमारे पास एक सॉफ्टवेयर एक इक्विपमेंट है इम्पीडेंस स्पेक्ट्रोस्कोपी टेक्निक का नाम है इम्पीडेंस एनालाइजर एक इक्विपमेंट। अब उसके साथ सिर्फ हमने अटैच की एक फर्नेस हीटिंग फ्रॉम रूम टेम्परेचर टू 500 डिग्री सेंटीग्रेड डाटा सेट जनरेट किया और जो रिसर्च के बाकी रिक्वायर्ड एलिमेंट थे वो साथ चले और एक ही के साथ काम किया तो हमारी को 50% पब्लिकेशन इज ऑन वन इक्विपमेंट। तो उस वन इंस्ट्रूमेंट के साथ फिर हमने ऐड किया वी रोट अनदर प्रोजेक्ट फॉर एचईसी बोट सम न्यू आइटम्स और फिर चीजें डाटा ऐड होता गया। अब हमारे पास एक कंप्लीट लैब है जिसमें स्टार्टिंग फ्रॉम द सिंथेसिस एंड एंडिंग तक के कंप्लीट स्टेप्स एक ही लैब में मौजूद हैं। तो अब हमारे लिए या हमारी लैब में या अगर आप बाहर कहीं पीआईडी करने जाएं तो उस लैब में नंबर ऑफ इन टर्म्स ऑफ नंबर इक्विपमेंट इन वन लैब कुछ ज्यादा डिफरेंस नहीं है। तो इसलिए प्रैक्टिकल और डूएबल और आपकी स्किल दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट। अगर आपने इस चीज पे डिसाइड कर लिया पाथ को तो फिर उसके बाद आसान सी चीज है दैट इज इन द नेक्स्ट स्लाइड वो हमारी नॉर्मल लाइफ में भी है लेकिन उसके लिए अगर आप स्लाइड चेंज कर सकें नेक्स्ट स्लाइड को शेयर कर सकें कि ये करने के बाद आपके डिसाइड करने के बाद इट्स ऑल इन द डिटेल्स और डिटेल का मतलब क्या है यू नीड टू आस्क द फंडामेंटल क्वेश्चन और फंडामेंटल क्वेश्चन होते हैं 5 हु वेयर व्हेन हाउ एंड व्हाट ऑफ योर अप्रोच। फिर आपने इसके बाद आपने पिछली जो इमेज है सिलेक्ट करने के बाद क्वेश्चन एड्रेस योर स्किल सेट एंड फाइनली प्रैक्टिकल एंड डूएबल के बाद आपने इन 5 इन हु वेयर व्हेन हाउ इन फंडामेंटल क्वेश्चंस पे आपने डिसाइड करना है कि हु डू यू वांट टू बी एबल टू स्पीक अबाउट। अगर आपने कोई इक्विपमेंट यूज करना है आपने कोई डाटा कलेक्ट करना है तो उसके लिए आपको फर्स्ट डब्ल्यू पे जाना है हु पे। देन सेकंड इज वेयर व्हाट इज द फिजिकल डोमेन ऑफ योर सैंपल आर सेटिंग्स रेलेवेंट टू द क्रेडिबिलिटी ऑफ योर मेथड। अगर आपने वेयर को भी स्पेसिफाई कर लिया सेटिस्फाई कर लिया देन द थर्ड इज व्हेन हाउ डू योर मेथड फिट इनटू योर टाइम फ्रेम कि आपने 2 साल का प्रोजेक्ट किया साल का किया 3 साल का किया तो उसमें कहाँ पे फिट करेगा एंड देन हाउ विल आई कलेक्ट माय डेटा ये है। और फाइनली व्हाट विल यू लुक फॉर व्हाट विल यू आस्क अगर इन फंडामेंटल क्वेश्चंस को और लास्ट स्लाइड को अगर आपने सेटिस्फाई कर लिया देन यू आर रेडी द नेक्स्ट स्लाइड इज द एंडिंग वन द लास्ट वन वेयर द मैसेज इज देयर कि अगर आपने ये कर लिया इफ यू कैन आंसर दीज क्वेश्चंस यू आर वेल ऑन योर वे टू आर्टिकुलेटिंग अ क्लियरली डिफाइंड रिसर्च डिजाइन। ये बेसिक हैं अगर आपने इनको फॉलो किया एंड कीप इन माइंड बेसिक्स आर ऑलवेज यूजफुल बेसिक्स आर ऑलवेज देयर टू हेल्प यू
अगर आपने इन पैरामीटर्स पे अपनी रिसर्च डिजाइन को वन बाय वन स्टेप बाय स्टेप एवेल्युएट किया देन यू विल बी ऑन योर वे टू आर्टिकुलेट अ क्लियरली डिफाइंड रिसर्च डिजाइन. What of your approach? Please define it, sir. This one or the last one? It's okay, sir. In the end, please see what of your approach. What of your approach? Please define it, sir. Sorry, I'm not able to understand you really well. If you can repeat what you want to know. सर अगर आप इस स्लाइड को देखें इसके आखिर में डॉट के सामने लिखा हुआ है व्हाट ऑफ योर अप्रोच. ये है ओके आई अंडरस्टैंड नाउ व्हाट यू वांट टू नो. ये स्लाइड है इसमें बताया कि अगर आप कंफर्टेबल हैं अपने जनरल प्लान के साथ देन यू नीड टू कम टू द जनरल क्वेश्चंस फंडामेंटल क्वेश्चन. फंडामेंटल क्वेश्चंस आर हु वेयर व्हेन हाउ एंड व्हाट. तो अगर हु इज पार्ट ऑफ योर अप्रोच वेयर इज योर अप्रोच विल लीड यू and then what of your approach. कि अगर आप ये जो आपने approach है research design है तो उसको अगर आपने satisfy कर लिया कि इस what का मतलब है कि what will you look for, what will you ask of your approach. तो अगर ये question आपके evaluate हो गए satisfy हो गए तो आपका research plan is ready. Thank you. ठीक है. Thank you very much. That's enough from my side. Now the last one. Thank you very much for your time and your attention. If you have any question from any of the slide or in general, you are more than welcome to ask. Dr. Saab, बहुत मेहरबानी. आपका lecture बहुत अच्छा रहा sir. Thank you very much. Thank you very much, Dr. Faiz Saab. Sir, मैं एक question थोड़ा सा है मेरे mind में अगर आप allow करें. जी भाई. तो बहुत सारे concepts जो हमने during PhD मतलब देखे भी थे आपकी प्रेजेंटेशन से और डिटेल में हमें ये पक्के हो गए और ये समझ में भी आ गए हैं. बहुत सारी अच्छी चीज़ें नई चीज़ें ऐड हो गई हैं हमारे नॉलेज में. लेकिन सर एक बीइंग अ कॉलेज फैकल्टी हमें एक बहुत सीरियस इशू है हमारे लिए सर. मतलब मेरे अब 26 पब्लिकेशंस है जिनमें से कुछ 12-14 इम्पैक्ट फैक्टर है. अच्छा सर इसमें अब हमें बहुत बड़ी प्रॉब्लम है कि हमारा कोई ऑफिशियल ईमेल एड्रेस नहीं है. हम लोग जो भी ईमेल एड्रेस भेजते हैं वो जीमेल के थ्रू होता है. हम तकरीबन इतने थाउजेंड्स ऑफ जो एम्प्लॉई हैं ये HED के अंदर हैं. तो हमें कोई एक डोमेन तक नहीं PHEC या हमें ऑफिशियल कोई डोमेन नहीं दी गई जिससे हम अपना ईमेल एड्रेस प्रॉपरली बना सके और वो ऑफिशियल कहलाए. तो सर हमारी रिसर्च जो होती है ना वो अनरिकग्नाइज रह जाती है. उसमें फिर वो रिकॉर्ड पे नहीं आ पाती. स्पेशली जब हम गूगल स्कॉलर पे बनाते हैं अकाउंट तो हमारा वो इंस्टीट्यूशनल एड्रेस मांगता है और उसमें हमारे अपलोड नहीं हो पाते. बहुत सारी साइटेशंस होती हैं लेकिन ये नहीं हो पाते. तो सर मेरी आपके तवस्सुस से ये रिक्वेस्ट है PHEC से भी और हमारी HED से भी कि हमें ये जो हम डॉक्टर PhD करके कॉलेज साइड में बैठे हुए हैं. एक तो सर हमें देखें हम पहले भी FSC BS को पढ़ा रहे थे अब भी FSC और BS को पढ़ा रहे हैं. हमारी रिसर्च जो है ना सर वो लाइक वाइज इतनी इफेक्टिव कॉलेज साइड पे हो नहीं पा रही है. तो हमें सर कुछ इस तरह की मसरूफियात दें और हमें ये जो ऑफिशियल ईमेल एड्रेस है ना ये दो चीज़ें हमें जरूरत है. हमें रिसर्च एक्टिविटीज में इन्वॉल्व करें जो डॉक्टर हैं PhD हैं ताकि हम इसको एनहांस कर सकें और वो हमारी कम्युनिटी को कुछ बेनिफिट भी हो सर. तो ये मेरे आपके तवस्सुस से एक रिक्वेस्ट भी है. तो आपसे भी ये रिक्वेस्ट है कि आप सिफारिश भी कर दें और ये सजेशन में भी लिख दें. तो ये दो चीज़ें हैं जो बड़े फील होती हैं सर हमें. थैंक यू वेरी मच सर. जी इस पे जो हमारे रिस्पेक्टेड पार्टिसिपेंट ने ये सवाल किया था PHEC सर इस पे वर्क कर रही है और इंशाल्लाह बहुत जल्द ये तमाम फैकल्टी मेंबर्स कॉलेज एंड यूनिवर्सिटीज को इंडिविजुअल उनके ईमेल्स के साथ और ये एक हमारा इस तरह का एक जनरलाइज्ड का एक प्लेटफॉर्म भी होगा जहाँ पे आप अपनी रिसर्च को एज अ शेयर कर सकेंगे. एज अ काइंड ऑफ अ रिपोजिटरी होगा वो. ये हम इस पे सर काम कर रहे हैं. इंशाल्लाह बहुत जल्दी आपके पास हो गई चीजें. बिल्कुल सर ऐसे ही है. दूसरा सर इसमें एक चीज और है सर प्लीज मुझे एक बात और कह लेने दीजिए उसके बाद मैं ज्यादा टाइम नहीं लूंगा सर. एक चीज ये है कि हम लोग जो रिसर्च अब करते हैं या पब्लिकेशंस करते हैं बाहर इतनी दुनिया बैठी हुई है सर. हमें फंडिंग का भी इशू है. मतलब अगर कहीं कोई पेपर एक्सेप्ट होता है तो उसमें कोई पब्लिकेशन चार्जेस होते हैं. लाइक वाइज है सर हमारी कोई भी रिसर्च जो है
वो हमारा कोई इदारा जो गवर्नमेंट का है उसे ओन नहीं कर रहा और उसका क्रेडिट नहीं ले पा रहा। कॉलेज टीचर्स की जो स्पेशली डॉक्टर्स हैं, जो रिसर्च पब्लिकेशंस हैं, ये यूनिवर्सिटीज तो कैश करवा लेती हैं जब उनका ड्यूरिंग पीएचडी हम लोग उनका एड्रेस देते हैं, बट हमारा जो ऑफिशियल तो सर उसमें हम लोग ये रिक्वेस्ट करेंगे कि ये हमारी रैंकिंग को इम्प्रूव करेगा हमारे एचईडी के बेनिफिट में, अगर हमारी पब्लिकेशन को ये रिकॉग्नाइज कर पाए और ओन कर पाए सर, तो उसमें ये भी चीज सर ऐड कर लें कि प्लीज हमारी जो पब्लिकेशन होती हैं कॉलेज सेक्टर के लोगों की, बड़ी मेहनत से और बड़ा सर ये लिमिटेड रिसोर्सेज में रह के लोग काम करते हैं, यूनिवर्सिटी से दूर बैठ के काम करते हैं और ट्रेवल करना पड़ता है सर बातें, तो उसको कम से कम रिकॉग्निशन तो मिले सर, तो उसको पीएचईसी फेवर करे, उसको ओन करे और उसका बेनिफिट भी ले सर। सर ये एक रिक्वेस्ट है, प्लीज इसको ऐड कर ले सर। सर आपकी रिक्वेस्ट कहानी, योर पॉइंट इज नोटेड और इंशाल्लाह आपकी रिक्वेस्ट इंशाल्लाह जो हमारे जो अथॉरिटीज हैं ये उन तक सेकंड वर्ड में पहुंचाई जाएगी। आपसे रिक्वेस्ट है कि एट द एंड प्रोग्राम आप भी ये काइंडली सजेशंस दैट पीएचडी डीपी कॉलेजेस चेयरमैन पंजाब एचईसी साहब खुद देखते हैं और इस पे वो जो भी नीडफुल एक्शन होता है उसके लिए ऑर्डर करते हैं। बहुत शुक्रिया जी सर, प्लीज स्टार्ट कीजिए। एक्सक्यूज मी सर, इसमें मैंने एक और एडिशन करनी थी, जो कॉलेज सेक्टर पे पीएचडी दोस्त हैं उनको टर्नेट इन सॉफ्टवेयर की भी ऐसे जरूरत है, तो हमारे पास इसकी अवेलेबिलिटी नहीं है, तो फिर हम यूनिवर्सिटी के दोस्तों के ही मरुने मिलत रह जाते हैं, तो काइंडली जो कॉलेज के साथ टर्नेट इन से रिलेटेड सर ये है, पंजाब एचईसी टर्नेट इन के साथ वो जो उनकी चल रही है चीजें, हम इसको जो आपके कॉलेज सेक्टर है उसको भी सर ऑन बोर्ड लेंगे, हमारी चीजें चल रही हैं सर, जो ही फाइनल होती है हम आपको बताते हैं सर। ठीक है, डॉक्टर साहब का कॉन्टेक्ट वाली स्लाइड जरा प्लीज शेयर कर दें, ईमेल जहां पर फोन नंबर उनका है प्लीज। जी ना, ये डाटा आपको बिलाल ईमेल कर देगा, ये डाटा भी और इसमें फर्स्ट स्लाइड में ईमेल एड्रेस भी है जी। ठीक है सर, थैंक यू। ठीक है, थैंक यू वेरी मच। इफ देयर इज नो अदर क्वेश्चन, सो आई थिंक वी शुड, वी आर गोइंग टू कंक्लूड दिस सेशन राइट। सर इसमें ये है कि बिल्कुल ठीक है सेशन, तो सर आपसे हमें गाइडेंस चाहिए होगी, तो होपफुली आप हमें सर असिस्ट करेंगे, आपसे हम कांटेक्ट करेंगे सर इंशाल्लाह पब्लिकेशन। डॉक्टर जावेद साहब आपको ईमेल एड्रेस है एट एनी टाइम, अगर आपको कोई इसके अलावा रिसर्च प्रॉब्लम, रिसर्च कोलैबोरेशन, किसी भी तरह की हेल्प चाहिए होगी ना, तो होपफुली यू विल नॉट बी डिसअपॉइंटेड सर इंशाल्लाह। इंशाल्लाह सर आई विल कांटेक्ट सर, आई विल, थैंक यू वेरी मच। थैंक यू सर, थैंक यू। थैंक यू प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद आफिफ रफीक साहब, बहुत शुक्रिया आपका सेशन, इंतहाई मुफीद, इंतहाई मालूमाती, इंतहाई इसमें बहुत सी रहनुमाई मिली है हमारे साथ इकराम को। मैं खुद पीएचडी का स्टूडेंट हूँ, मैंने बहुत कुछ लर्न किया आपके सेशन से, और इंशाल्लाह हम फ्यूचर में भी सर आपको थोड़ी सी जहमत देंगे ताकि हमें आप अपने जो कीमती इलम है और आपके जो तजर्बा है उससे हमें मुस्तफीद करें। बहुत शुक्रिया सर। और डियर पार्टिसिपेंट्स, इट्स टाइम फॉर अ शॉर्ट ब्रेक, ओनली फॉर 15 मिनट्स, वी विल बी बैक राइट। शाही साहब एक क्वेश्चन है। जी जी सर, प्लीज सर, प्लीज। शाही साहब थैंक्स, जितने हमने अभी तक लेक्चर अटेंड किए हैं सर, अनम्यूट कीजिएगा, अनम्यूट कीजिएगा अपने आप को, फिर बोलिएगा प्लीज। अस्सलाम वालेकुम, शाहिद साहब आपसे क्वेश्चन किया जा सकता है आप? जी जी सर, प्लीज प्लीज प्लीज। अच्छा शाहिद साहब, मुझे सिर्फ एक छोटी सी रहनुमाई चाहिए कि एचईसी जो है वो कॉलेज इत्साजा को पीएचडी जो सुपरवाइजरी लिस्ट है उसमें नहीं डालती है, जबकि यूनिवर्सिटी इत्साजा जो पीएचडी करने के बाद आते हैं उनको फौरन डाल देते हैं। उसका शॉर्टकट लोगों ने ढूंढा हुआ है कि विजिटिंग फैकल्टी का लगा कर चोरों की तरह ले ली जाए, लेकिन ये आपका इस बारे में क्या ख्याल है, इसको एड्रेस होना चाहिए? फिर हमें कुछ देना भी पड़ता है, जैसे हमें फंडिंग चाहिए होती है ना, तो हम फिर मिडल ईस्ट से किसी बंदे को साथ कोलैबोरेशन में मिलाते हैं, चलो भाई पैसे तुम दो,
काम हमारा होगा। बड़ा तो बिल्कुल सही बातें सर कर रहे हैं आप। दूसरी बात, यूनिवर्सिटी वाले जिससे रहनुमाई लेंगे तो वो रहनुमा भी फिर बन जाता है ना, समझ रहे हैं ना आप मेरी बात? यानी काम हमारा होता है, कोई रहनुमा बन जाता है और कोई कहता है कि आई एम गोइंग टू इन्वेस्ट सो इट इज माय राइट टू गिव मी द सेकंड प्लेस इन दैट स्लॉट। ठीक है सर, और हम शोधों की तरह काम खुद करते हैं, हलवा पका के रख देते हैं और गालबन इसमें PHEC का थोड़ा सा अगर वो हमारे साथ हमदर्दी करे और हमें भी उस लिस्ट में किसी के रहमो करम पर ना छोड़े तो हमारे बाकी दोस्तों को फायदा होगा। एक रिक्वेस्ट है, अल्लाह आपको कुछ रखे, आपने सुनी है सुकून से जी। बहुत अच्छा रिक्वेस्ट है सर, बहुत अच्छी बात है सर। इस पे कमेंट करना चाहूंगा कि आपकी सजेशंस बिल्कुल ऐसे ही है और यहाँ पे चूंकि कॉलेज सेक्टर काफी अच्छे से इग्नोर था, अभी थोड़ा सा पंजाब HEC ने इसको फोकस में लेके आए हैं चीजों के लिए, इसके कैपेसिटी बिल्डिंग के लिए और दूसरी चीजों के। आप लोगों से काइंडली रिक्वेस्ट है कि ये आपकी जितनी भी सजेशन है ये बहुत कारामंद है हमारे लिए, ये एक स्केलिंग के एक स्टार्टिंग पॉइंट होगा। आप अगर हमें ये रिटर्न भेज दें इंडिविजुअल भी या कलेक्टिवली भी, जो भी आपकी सजेशन है ये हमें रिटर्न भेजें। इसके अलावा भी हम एट द एंड ऑफ द ट्रेनिंग आपको एक परफॉर्मा देंगे, आपकी जो भी सजेशन होंगी वो सजेशन सर हम एक एक सजेशन को कैटर करते हैं, एक ही सजेशन पे डिस्कस करते हैं। वो हमारी जो अथॉरिटीज हैं हम लोग भी बैठते हैं, अथॉरिटीज हमारी जो हैं HED से पंजाब HEC और इवन दैट के जहाँ पे हमें HEC फेडरल को इन्वॉल्व करने की ज़रूरत होती है वो हम वहाँ पे भी करते हैं। लेकिन एक सर जो थोड़ी सी डोमेन का इशू आ जाता है कि जो क्वालिटी जो पैरामीटर्स डिटर्मन करने होते हैं जो क्वालिटी एजुकेशन के, वो अभी जो प्रेरोगेटिव है वो HEC का है। हमने कुछ एडिशन तो कर सकते हैं लेकिन बेसिक जो चीज़ें हैं वो हम वही HEC की ही फॉलो करते हैं कुछ, क्योंकि अदरवाइज जो फिर वो क्लैश ऑफ अथॉरिटीज आ जाता है, हम उससे भी अवॉइड करते हैं। लेकिन वी आर ट्राइंग कि हम चीज़ों को इम्प्रूव करें। आपसे रिक्वेस्ट है कि ये सारी चीज़ें काइंडली हमें रिटर्न में दीजिएगा एट द एंड ऑफ द ट्रेनिंग, या उससे पहले भी हमें आप हमारे ईमेल्स आपके पास हैं वहाँ पे हमें आप भेज दें ताकि हम इसको प्रॉपरली इसको एक अच्छी तरह से इसको आपके इश्यूज़ को हाईलाइट कर सकें। नो डाउट इश्यूज़ बहुत ज़्यादा हैं और इनको टाइम लगता है हल होने में, लेकिन हमारा काम है कि हम उनको हाईलाइट कर सकते हैं जो इंशाल्लाह हम लोग करेंगे। आप काइंडली आप रिटर्न में भेजें। शायद साहब एक मैं जो क्वेश्चन कर रहा हूँ ना वो ये नहीं कर रहा हूँ कि हमारे लिए पैरामीटर चेंज किया जाए, मैं कह रहा हूँ कि हमारी डोमेन को रिकग्नाइज किया जाए। वो रिकग्नाइज ही नहीं होती वहाँ पर उनके पोर्टल पर कि वो कॉलेज नाम की कोई चीज नहीं है अगर आप अप्लाई करें तो। जी जी वही सर मैं अर्ज कर रहा हूँ कि हम ये चीज़ें HEC के साथ डिस्कस करेंगे, आप हमें रिटर्न भेज दें। जाहिर है कुछ अगर उन्होंने डोमेन अपनी वेबसाइट या इस तरह की चीज़ें जो पॉलिसी अपनी डिफाइन की हुई है, ठीक है, हमें उनके साथ डिस्कस करके उस पॉलिसी को थोड़ा सा चेंज करवाना पड़ेगा, राइट। और हम कोशिश कर रहे हैं, मगर जाहिर है अभी हम स्टेबल हुए हैं पंजाब HEC, तो इंशाल्लाह इन फ्यूचर आप देखेंगे कि बहुत सी चीज़ें जो हैं हम वो पंजाब HEC के प्लेटफॉर्म से चीज़ें आएंगी। और कॉलेज सेक्टर हमारा एक इम्पॉर्टेंट स्टेक होल्डर है हायर एजुकेशन का और पंजाब हायर एजुकेशन कमीशन इसको बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस उसके साथ अटैच करता है। तो इंशाल्लाह कोई भी पॉलिसी जो होगी इस तरह की जब PHEC के प्लेटफॉर्म से हम कॉलेज सेक्टर को भी साथ में लेते हैं, आप कहीं रिटर्न भेजें ताकि हम इसको चीज़ को हाईलाइट कर सकें उनके साथ डिस्कस करें। सर ये क्वेश्चन था जी सर, ये बताएं कि जो हमारा टेस्ट होगा उसमें कोई आप दिन भी देंगे या फॉर उसी दिन लास्ट दिन टेस्ट हो जाएगा? सर लास्ट सेशन जो होगा ट्रेनिंग का, लास्ट सेशन में आपका जो टेस्ट होगा लास्ट सेशन के अंदर, और अगर प्रेजेंटेशंस हैं तो फिर वो प्रेजेंटेशन उससे नेक्स्ट वीक में होंगी अगर प्रेजेंटेशन उसका हिस्सा है तो। आपको इन्फॉर्म कर दिया जाएगा, आपको कोई 4-5 दिन पहले ही इन्फॉर्म कर दिया जाएगा पैटर्न का, आपकी असेसमेंट का पैटर्न और उसका जो भी आपका जो तरीकेकार है। चलें ठीक है सर, बड़ी मेहरबानी। भाई साहब एक रिक्वेस्ट है आपसे। जी जी सर प्लीज। भाई साहब कैन यू हियर मी? जी प्लीज। जी सर बोले, आपकी आवाज आ रही है। जी शाही साहब, तमाम रिसोर्स पर्सन इस बात पे फोकस करते हैं कि सेशन शुड बी इंटरएक्टिव और ये रिजल्ट ओरिएंटेड हुआ करता है, और हमने भी अपनी इस तालीमी फील्ड के अंदर यही चीज सीखी है कि टीचर एंड टॉट का जो डायरेक्ट और पैसिव रिलेशनशिप एक्टिव वाला ये इतना रिजल्ट ओरिएंटेड, PHEC हम सबके माइक बंद कर देती है और 30 मिनट्स टू 1 आवर, तो हम इसी चीज को खुद ही डिनाई कर रहे हैं।
तो मेरा ख्याल है कि हमारे जो दोस्त मुझे अगर कोई डिस्टर्बेंस तो इस ऑप्शन को काइंडली बंद ना कीजिए। हम्बल सजेशन है, यू मे एग्री और डिसएग्री। थैंक यू अब्दुल अजीज साहब। सर बहुत शुक्रिया आपके पॉइंट का। इशू ये होता है कि सर चूंकि ये ऑनलाइन है, यहाँ पे जब फिजिकल ट्रेनिंग्स होती हैं उसमें तो सेशन क्लासरूम कंट्रोल हो जाती है, पार्टिसिपेंट्स कंट्रोल हो जाते हैं। जब ऑनलाइन होती है तो आप तो सवाल कर रहे होते हैं, पीछे से पर्सनल डिस्कशन चल रही होती है, कोई और बंदा माइक खोल के पर्सनल डिस्कशन, और वो मुनासिब नहीं होता कि वो बाकी लोग भी सुने, मजबूरन हमें करना पड़ता है, अदरवाइज हम भी समझते हैं। क्योंकि देखें, एक तो जब आप पर्सनल डिस्कशन होती है, बाद लोगों माइक ऑन होते हैं और वो चीजें कोई ऑफिस की बातें डिस्कस कर रही होती है, को बाद दफा ऐसी होती है, गपशप हो रही होती है, तो वो फिर वो जो रिदम है सेशन का उसको डिस्टर्ब करते हैं, बहुत मजबूर होते हैं। हमें दिल नहीं करता है, क्योंकि आप रिस्पेक्टेड हमारे फैकल्टी मेंबर्स हैं, आप सीनियर लोग हैं, हमें दिल नहीं करता है हम माइक बंद करें, लेकिन मजबूर होते हैं सर। ऑनलाइन स्पेसिस में हम हर बंदे का वो कह लें कि उसको हम इंडिविजुअली इंस्ट्रक्ट नहीं कर सकते हैं, भाई आपका अगर नेम भी करेंगे, नाम भी लेंगे, तो ये भी मुनासिब नहीं है कि हमें सिंगल आउट किया जा रहा है। तो हम फिर कोशिश करते हैं कि एक ओवरऑल जब कोई डिस्टर्बेंस इस तरह की हो तो हम फॉर द टाइमिंग सेशन के रिदम को बरकरार रखने के लिए माइक्स को म्यूट करते हैं। अदरवाइज सर द फोरम इज योर्स, आप लोगों को राइट है, आप बोलें, इंटरेक्टिव सेशन है, ट्रेनिंग है, लेकिन सर कुछ लिमिटेशंस हैं सॉफ्टवेयर की, उनको सर हमें भी अकाउंट फॉर करना होता है सर। जी अस्सलाम वालेकुम सर। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम सर। जी सर, ये कल वाले जो स्लाइड्स हैं वो शेयर नहीं किए हैं आपने, जो कल वाली थी। जी जी सर, मैं आज उसे बिलाल से कहता हूँ कर दूँ। एक्चुअली यहाँ पे हम तीन से चार लोग हैं, पैरेलल तीन ट्रेनिंग चल रही होती हैं और साथ में और भी चीज़ें चल रही होती हैं, तो वो हो सकता है कि कुछ चीज़ें एक ही डिले हो जाएं, लेकिन आज सर आपको कल के वाली भी और आज वाली भी आज इंशाल्लाह अजीज आपको। अच्छा सर, एक सजेशन है छोटी सी। जी जी जरूर जरूर। कि आप ना वो स्लाइड्स अगर पहले ही मेल कर दें जो टीचर पढ़ाने जा रहे हैं हमें, जो भी, तो हम आराम से खोल के बैठ जाएं। इस तरह बाज़ वक़्त ये होता है कि आधी स्लाइड्स वो दिखा पाते हैं, आधी डिस्कशन की नज़र हो जाती हैं, तो अगर वो हमें पहले ही आप सेंड कर दें तो उसमें देखिए ना, हमें हर बंदे ने देखिए लैपटॉप पे बैठे हैं हम, तो हम उसी वक्त स्लाइड वो टीचर साथ साथ बोलते जाएँ कि फलां स्लाइड पर हम हैं, तो हम वो स्लाइड साथ साथ खोलते जाएँ, तो बेशक वो सामने भी हो स्लाइड, तो हमें ये डिफ़िकल्टी नहीं होगी कि कौन सी स्लाइड किधर है। आपकी तजवीज़ है, ये बहुत मुनासिब है, और इंशाल्लाह चूंकि हमारा ये अभी दो बैचेस आपके पैरेलल चल रहे हैं, तो माशाल्लाह सर आप बड़ा अच्छा कंडक्ट करा रहे हैं, हमें ऑनलाइन ट्रेनिंग का बहुत मजा आ रहा है, यकीन करें सर। जी जी थैंक यू जी, बिल्कुल सर, यकीन जी हमें महसूस ही नहीं हो रहा कि हम ऑनलाइन कर रहे हैं, ये सामने बैठ के कर रहे हैं, बहुत अच्छा माहौल है। यू टीच ऑल दिस स्टफ, सो टू मेक अ प्रेजेंटेशन एंड डिस्कस विद दैट इज ऑलवेज अ चैलेंज। So having said that, what I've done is I have reduced it to 1 hour. हम इसको एक घंटे की अपनी discussion करेंगे और उसके मैं अपने ख्यालात का इजहार करूँगा आपके साथ, जो मैंने थोड़ा सा इसको अभी 15 साल में सीखा है, एंड देन what we will do is we will share it with everyone around. So this is the concept. Excuse me sir, please mic mute करवाएं, कोई mic open है जिसकी वजह से बहुत distortion आ रही है। Kindly, everyone mute your mic, please. Thank you. Sir, can you see my slide? Yes, sir. Yes, sir. Your slide is visible. जब हम लिटरेचर रिव्यू की बात करते हैं, तो हमने अपने BSc में, MSc में, अपनी डिग्रीज में, और मैं भी देख रहा था माशाल्लाह बहुत सारे डॉक्टर्स भी हैं यहाँ पे, सो वी हैव बीन डूइंग ऑल दिस इन आवर लाइफ, सो व्हाट इज द पर्पस ऑफ दिस प्रेजेंटेशन देन, बिकॉज वी हैव बीन डूइंग इट। सो इसमें आई विल ट्राई टू ऐड माय एक्सपीरियंसेस, जो हमने मैंने PhD इंग्लैंड से की थी, तो वहाँ पर क्या तासुरात थे लिटरेचर रिव्यू के बारे में, और अब जो मॉडर्न टेक्निक्स लिटरेचर रिव्यू में राइज हो रही हैं उसके बारे में हम बात करेंगे।
तो हम जो फंडामेंटल आइडियाज हैं, जो बुनियादी ख्यालात हैं, उसके बारे में पूछ करूँगा, बात ना करूँ, और हम थोड़ा सा उसको बेहतर जो नए आइडियाज हैं और वो लिटरेचर रिव्यूज जो कि इंटरनेशनली हम पब्लिश कर सकें, फॉर एग्जांपल रिव्यू पेपर्स में जब हम पेपर्स लिखते हैं, या अब हमारे पीएचडी स्टूडेंट्स जो हैं दे आर एक्चुअली गेटिंग वैल्यूएटेड फ्रॉम आउटसाइड, वी हैव टू रिव्यूअर्स जो थीसिस बाहर भेजे जाते हैं, सो दैट इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट कि द लिटरेचर रिव्यूज आर अप टू द मार्क. सो हम इन आइडियाज़ के बारे में थोड़ी सी ब्रीफली बात करेंगे. So these are the learning outcomes. What is the purpose of the literature review, and what it should look like, and what actually is critical thinking, critical reading, and critical writing. So that is the most important part in the literature review. Okay. It has to be critical, and we will discuss in detail. Or मैं आपकी उसमें राय जरूर लेना चाहूँगा कि when we say critical, what actually we mean by that. And then we will talk about the planning and structuring, how we are going to structure our literature review. And then obviously I told already that I want this session to be interactive, unless we are online, but still we will try to make as interactive as possible. So moving forward, what actually is a literature review, and what is the purpose of literature review? So this is the first bit we have. Normally when I do this session live, so we make two groups and pairs, and then each discuss with them, or when we had time I asked the audience to please write down on a piece of paper what you think about the literature review. So having wasted 15 minutes in the technical issues, we will pass this thing. So normally the literature review establishes the context. The context is very important, जिसको हम उर्दू में पस मंज़र या तनाजुर या सियाको सबाक जो हम बचपन में पढ़ते थे, so that actually means by the context. So that is the first important part of it. And then after developing the context, कि जनाब इसका सियाको सबाक क्या है, इसका पस मंज़र क्या है, इसका इसके आगे क्या है, इसके पीछे क्या है, and everything around it. And then what we do is we review the preceding literature. The work has, because today in 2021 you can hardly find a topic that has not been researched or log is duniya mein kaam nahi kar rahe unless it is very very novel. So mostly the ideas are there, people are working on it, and there is a lot of scientific literature published on that. So first of all we have to do a good survey and include it in our study. So that's number one, to identify what has been done already. That's number one. And then important thing is what we need to explore the solved questions and problems. What were the problems already and how they have been solved. So that's important. And then when we come to the criticality, the important part is we need to see what are the relationships between different authors, different research groups, different school of thoughts and different groups in general. I mean, what one group thinks and what another group thinks. I know it's a very learned audience, very diverse audience. So I will not take example from any field. I mean, I'm from engineering and you have very diverse backgrounds. But within your own field, अगर मैं आपसे सवाल पूछूं कि जिन लोगों ने PhDs किए हैं, जो research करते हैं, तो अगर मैं उसे पूछूं कि सर कितने स्कूल ऑफ थॉट्स अवेलेबल हैं आपके अपनी रिसर्च के अंदर, या साइंटिफिकली कितने रिसर्च ग्रुप्स अवेलेबल हैं, सो यू विल बी एबल टू नेम फ्यू इफ नॉट मेनी. सो व्हाट दे थिंक अबाउट ईच अदर एंड व्हाट इज देयर रिलेशनशिप, और वो उनकी आपस में जो उनके ख्यालात में जो इख्तलाफ है, जिसको हम डिफरेंस ऑफ ओपिनियन कहते हैं, जो कि बहुत अच्छी चीज़ है, होनी चाहिए एकेडमिक्स के अंदर और सोसाइटी के अंदर. So उसकी reasons क्या हैं and what solution they bring in. So that comes into the criticality part, जिसको हम बाद में touch करेंगे. And then moving on, we need to identify the gaps and inadequacies के research के अंदर. We need to identify the gap, खास तौर पर PhD के अंदर. When you're doing a PhD or even you're writing a paper, we need to identify a gap. वो हमें वो सुराख, वो रोशनी के लिए कुछ रास्ता तलाश करना होता है, जहाँ पर पहले काम नहीं हुआ. सो दैट गैप इज बेसिकली द वन वेयर वी आर गोइंग टू फिल दैट गैप
bridge that gap and then establish our own on research. And then all this brings into what we call a scholarly rigor or a scholarly done literature review. So this is basically the outline. So moving on, it is actually the critical analysis تنقیدی جائزہ ہے یہ اویلیبل ریسرچ کا جو لوگوں نے آج تک کام کیا ہوا ہے دیٹس نمبر ون اینڈ سیکنڈلی وی نیڈ ٹو آئیڈینٹیفائی دا اسٹرینتھس اینڈ ویکنیسز دیر آر مینی تھیوریز دیٹ ور ٹرو 100 ایئرس اگو اینڈ دے آر ناٹ ٹرو دیز ڈیز دیر ور مینی تھیوریز دیٹ ور کنسیڈرڈ ناٹ ٹرو 100 ایئرس اگو اینڈ ناؤ دے آر بینگ ایکسیپٹڈ اینڈ ان ریسرچ تھنگز آر آلویز چینجنگ سو واٹ ور دا اسٹرینتھس اینڈ ویکنیسز آف the existing work. So that is primarily the question. So again, if I ask you, if we had the liberty of mics open, so if I ask you, is it an outcome, the literature review, or is it in process, right? So is it an outcome or is it a process to reach an outcome? Kya ye asaan zuban mein, humari qaumi zuban mein, kya ye literature review rasta hai ya manzil hai? So what are normally aap logon se raaye leta hu but slightly moving fast time zaya ho chuka hamara it's a process and it's basically the both as well I mean it could be rasta aur kuch logon ki manzil jo hai wo rasta hi hoti so it depends how you look at it but important thing is it's an outcome as well as it's a process as well because as a result of it you finally hum kya achieve karna cha rahe literature review se hum wo gap identify karna cha rahe theek hai aur ye gap jo identify karenge iske background mein bahut sari research hogi bahut sari reading hogi bahut sari discussions hogi different conferences mein aapki attendance hogi and eventually aap usko fir kagaz ke upar draft karenge and that drafting is actually done in a very particular manner in a very academic manner in a very formal manner and then eventually at the end hum identify karenge wo gap wo area jahan par research ki zarurat hai ya uski aaj ke tanazur mein zyada zarurat ban chuki hai shayad 20 saal pehle na ho I mean there are many topics that were not relevant 20 years ago but they are very relevant today for example COVID was not I mean viral diseases and all that were no issue 2 years back but now it's a problem isolation was no issue 2 years back but now it's a problem people are getting isolated people are having different phases of life and states of thinking and psychology and all that that was not really an issue 3 years ago but now all the research has gone into that when you're in isolation when you can't meet when you can't shake hands what sort of psychological impact they are having on the people so there are new ideas as the world proceeds so it's not really the scientific advancements it's also the nature of changing world that is almost changing after like every 5-10 years the new solutions bring new problems so we have to address them so that's the crux of literature review in one line okay eventually it should be able to identify gap اور اس گیپ کو آئیڈینٹیفائی کرنے کا جو سارا پروسیس ہے دیٹ واٹ وی کال ایز ا لٹریچر ریویو ان ون وے سو دا موسٹ امپورٹنٹ پارٹ ان دس ون دا لٹریچر ریویو ہیز ٹو بی کریٹیکل آئی ول بی رائٹنگ مائی فیڈ بیک آن ٹوڈیز سیشن ان فیوچر اٹ شوڈ بی کریٹیکل لٹریچر ریویو یا رائٹنگ کریٹیکل لٹریچر بیکاز critical ka because I heard some of you speaking as well so I think you have the liberty to speak when you say critical what actually we mean with that if someone can answer this jo hum critical ka word istemal karte hain to usse hamari kya murad hai na kidana strength and weaknesses of any subject it doesn't mean simply identification of weakness analyzing logically it includes positive things as well I think that's what exactly analyzing logically assumption it is a darshak ye nakidana nukta nazar hai nakidana nukta nazar bilkul theek so I request to mute your mics very good
So I heard Nakidana word. Someone said कुछ लोगों ने कहा strength weaknesses. So again इसको आपके जवाब बिल्कुल ठीक हैं. So critical thinking, जब हम critical writing की बात करते हैं तो before critical writing we have to think critically as well. So we have to think as a critic and critic when you say critique या critical, it's not always negative. It's on both ways, right? But when we say this, unfortunately, in our like day-to-day communication in our society, what my feeling is, when you say he criticizes a lot, so that is almost always coming as a negative connotation. कि जनाब वो साहब तनकीद बहुत करते हैं. तो जब हम आम ज़बान में तनकीद का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं तो हमारा ये मतलब होती है कि वो शख्स अक्सर खामियाँ ही तलाश करता है. लेकिन एकेडमिया के अंदर और रिसर्च के अंदर और पढ़ने पढ़ाने के मामला के अंदर जो तनकीद है, फॉर एग्जाम्पल अगर कोई इसमें लिटरेचर के लोग यहाँ हमारे साथ हों तो वो जो शोरा पे तनकीद होती है वो दोनों तरफ होती है. ठीक है, वो उनको डिस्कस करते हैं कि जनाब इस दौर में इस तरह की शायरी करने वाले कितने लोग थे और उसका उस शायर से उस दूसरे शायर से क्या ताल्लुक है. कहीं ना कहीं हम लोग लिटरेचर अपनी कौमी जबान में पढ़ते हैं. सो दैट्स ऑल क्रिटिकल. सो दैट्स वन एस्पेक्ट. Now I will just focus on like what sort of critical thinking we are actually expecting at undergraduate level, because हम सब उस्ताद भी हैं और हमें भी students को भी educate करना है. So undergraduate level पे हमें what we need to do is we need to back up our point with appropriate authoritative sources. So that's enough. I mean that could be the bottom line. I mean the lowest we can say criteria. That student has his whatever ideas is coming in have actually being referenced and they are actually coming from proper sources that are actually accepted globally. So that's at undergraduate level. At master level, what we normally expect is the student understands how knowledge is created, right? At undergraduate level, we are not expecting BSc level pe. जिस भी फील्ड में आप बी एस सी करवा रहे हैं, हम स्टूडेंट से ये एक्सपेक्ट नहीं करते कि वो कुछ क्रिएट करें, कोई नया नॉलेज क्रिएट करें. रादर हम उसको ये ट्रेनिंग कम से कम अगर देते हैं कि देश वट एवर दे आर सेइंग और वट एवर दे आर डूइंग हैज़ एक्चुअली बीइंग कमिंग फ्रॉम अ प्रॉपर सोर्स. क्योंकि सोर्स इज वेरी इंपॉर्टेंट. आई मीन व्हेन वी रेफरेंस एंड व्हेन वी साइट डिफरेंट पेपर्स एंड ऑल दैट, सो दैट सोर्स इज वेरी इंपॉर्टेंट. दैट्स नंबर वन. At master's level, what we expect is that student somehow understands how knowledge is going to be created. वो path, वो रास्ता, वो कुछ ideas के बारे में बात करेगा, जो कि identify करेंगे कि where new knowledge is going to be created. At PhD level, definitely we have to show that we have to create new and original knowledge, and that's something what we expect in that. And obviously, the foundation of these three degrees. Whatever thesis जो हम जिसको हम फाइनली प्रोजेक्ट कहते हैं UET के अंदर, आप लोग थीसिस कहते होंगे या उसके डिफरेंट नाम हैं, लेकिन इवेंचुअली स्टूडेंट हैज़ टू सबमिट अ प्रोजेक्ट जिसको उसकी डिग्री कंप्लीशन की रिक्वायरमेंट होती है, अंडर ग्रेजुएट में, मास्टर्स में और PhD में. सो उसका भी एक इंटीग्रल पार्ट होता है लिटरेचर. एंड देन क्योंकि हमें पेपर्स पब्लिश करने होते हैं, तो प्रोफेशनल एकेडमिक राइटिंग के अंदर जिसमें रिसर्च पेपर, रिपोर्ट्स या डिफरेंट डॉक्यूमेंट्स आते हैं, उसमें हमें क्या करना होता है कि हमें पीयर रिव्यू करना होता है. वी हैव टू लाइक रिव्यू एग्जिस्टिंग वर्क एंड प्रोड्यूस अ डॉक्यूमेंट दैट इज अ कोहेरेंट बॉडी ऑफ योर वर्क एंड यू आर एक्चुअली असेसिंग एंड अश्योरिंग अदर्स वर्क एज वेल बाय साइटिंग देम. सो ये थोड़ा सा डिफरेंस हमें इन टर्म्स ऑफ लिटरेचर रिव्यू एंड क्रिटिकल थिंकिंग एंड नॉलेज क्रिएशन हम बात करते हैं. And again, I hope you have seen this Bloom taxonomy elsewhere as well. Kafi popular hai ya aajkal, aur ye honi bhi chahiye because really important. So normally at lower thinking order, I mean we remember some things, but analyze, apply and understand our middle thinking orders, and upper one is the create and evaluate, where we actually evaluate the existing knowledge, and that's where literature review comes in, the fifth level. And then based on that we identify gaps and then we create new knowledge. Now is pe discussion aap logon ki raaye mukhtalif ho sakti hai ki kya gaps ko identify karna jo hai wo knowledge creation hai ya nahi. Is pe hamari do raaye ho sakti hain. Mere khayal mein shayad
गैप्स को आइडेंटिफाई करना जो है वो इवेलुएट करने के तनाजुर में आता है कि दैट्स ओनली इवेलुएशन बेस्ड ऑन एग्जिस्टिंग वर्क व्हाट वी आर इवेलुएटिंग कि जनाब वेयर इज द गैप एंड देन व्हेन वी फिल दैट गैप विद आवर ओन नॉलेज विद आवर ओन रिसर्च विद आवर ओन सॉल्यूशंस एंड आइडियाज दैट्स द क्रिएशन सो इन टर्म्स ऑफ ब्लूम टैक्सोनॉमी व्हाट वी एक्सपेक्ट इज इवेलुएट डिस्कस भी कर चुके हैं और इसमें ये डिफरेंट लेवल्स हैं एंड द लास्ट लेवल इज एक्चुअली द सिंथेसिस एंड क्रिएशन कि व्हेन वी एक्चुअली क्रिएट द नॉलेज एंड देन इट बिकम्स बैक एंड बिकम्स नॉलेज एज वेल व्हेन वी क्रिएट समथिंग इट बिकम्स वेरी बेसिक थिंग मिसाल के तौर पर चीज़ें हम आज बिल्कुल अपने स्कूल में पढ़ाते हैं वो किसी टाइम पर बड़े बड़े साइंटिस्ट ने उनको डिस्कवर किया था फॉर एग्जाम्पल ग्रेविटी के बारे में न्यूटन लॉज के बारे में बायोलॉजी के बारे में जो चीज़ें हमारे 9th और 10th ग्रेड में पढ़ी जाती हैं वो एक वक्त में उस दौर के बड़े साइंटिस्ट ने उनको डिस्कवर किया था और उस पर उनको काफ़ी एक्नॉलेजमेंट दुनिया से मिली थी बट ग्रेजुअली व्हाट हैपेंस कि दैट सेंसेस एंड क्रिएशन बिकम्स अ कॉमन नॉलेज एंड दैट्स द साइकिल दैट वी ऑलवेज फॉलो बट एट एनी सर्टन पॉइंट ऑफ टाइम द आइडियाज प्रेजेंटेड फॉर एग्जाम्पल अबाउट ग्रेविटी अबाउट लॉज ऑफ मोशन अबाउट बायोलॉजी about economy, about sociology, about history, that is creation. So that cycle is also a continuous cycle in the academic circles. And then when we say thinking critically, what we need to talk about is reading critically as well. That when we read something, these are the few questions that we can have. Okay, what are the research questions? What is the aim? What is the methodology? The model is strong or weak and what can you take from it like what we can learn from it what things need to be avoided and most importantly ye sara jo context develop hua hai ek certain book ya paper mein how you can do these things differently because when you try different things and that's where also the knowledge and creation comes in so again coming back to the critical thinking understanding Understanding research on its own terms, like testing its viability, is it viable or not? That's one. Understanding research in relation to other arguments, this might be your argument or this might be the argument of your favorite research group or school of thought. But what are the other arguments as well? And then bringing these two into critique, where we say we are having the critical analysis. We are comparing one ideas. One school of thought, one way of thinking with another way of thinking, and then bringing up facts and try to come to a conclusion. So, where to start from? The literature review. The best way to start is to identify the key players in that particular field. हमें उन बड़े नामों को तलाश करना होता है कि जिन्होंने उसपे extensive काम किया हो. So that's really important. आजकल जब बहुत ज़्यादा फ्लडेड है इंफॉर्मेशन रिसर्च बहुत ज़्यादा हो रही है पब्लिकेशन बहुत सारा हो गई है उसमें किसी हद तक पैसा भी इन्वॉल्व हो गया है पब्लिश करने के भी पैसे मिलते हैं और कभी कभी पैसे दे के भी लोग पब्लिश कर रहे हैं तो दोनों तरफ आपको गेम नज़र आ रही है सो इन दैट एंटायर केओस व्हाट वी नीड टू आइडेंटिफाई द मेजर प्लेयर्स Who are the big names? Who are the big research groups? And which are the big universities that are actually working in that field? Sorry. So that's one. Secondly, what are the bigger ideas and debates in my field? For example, if we had time, मैं आपका research group पूछता, आपका research area पूछता, या आपकी field पूछता, economic, finance, sociology, history, engineering. And then I could have asked you, sir, what is the biggest debate in your field right now? So there will be few debates happening. Okay, sir, this is the better way of doing it, and this is not the better way of doing it. Or this is one major challenge in our field that if agar hum solve kar lete hain usko, to usse bahut sare masail hal honge. We can all list major debates and ideas in whatever field you are actually working or you graduated from. And then how these ideas have changed over time कि आपकी फील्ड के अंदर आइडियाज किस तरह चेंज हुए हैं पिछले
50 साल में 30 साल फॉर एग्जांपल अगर इंजीनियरिंग की मैं अपनी मिसाल दूँ तो इंजन्स वर आई मीन इंटरनल कम्बशन इंजन जो पेट्रोल डीजल इंजन थे वो लोगों ने सोचा कि सर ये तो कहीं नहीं जा रहे हैं दे आर गोइंग टू स्टे बट नाउ थिंग्स आर चेंज और इलेक्ट्रिक व्हीकल्स और बैटरीज और मोटर्स ने उनको रिप्लेस करना शुरू कर दिया ठीक है सो इस तरह के बहुत सारे प्रॉब्लम्स हैं और किस तरह मेथोडोलॉजी चेंज हुई है कि अगेन इंजीनियरिंग के अंदर पहले एक रिसर्च व्यू था कि वी हैव टू डू एक्सपेरिमेंट्स पर अब सिमुलेशन न्यूमेरिकल एनालिसिस सॉफ्टवेयर आ गए और इक्वेशन के जरिए हम उनको सॉल्व करें तो ये बैकग्राउंड जब आप डेवलप करते हैं तो दैट्स एक्चुअली ब्रिंगिंग इन ऑल द बॉडी ऑफ नॉलेज जो कि आपको गैप आइडेंटिफाई करने में मदद देगा बिकॉज अभी हम आखिर में कुछ मिस्टेक्स के बारे में बात करेंगे एंड देन ऑब्वियसली things have been done aur aap usko mukhtalif kaise kar rahe hain that's also important and then what research I mean key players ki thodi zyada baat karunga what research and theory is there on my topic what are the key sources like books and articles what are the main theorists and researchers in my area and what how has the topic problem been investigated over time I mean if agar koi isme hamare paas yahan pe cosmology ya space science ke जो लोग हैं तो अगर वो कहते जी मैंने कभी स्टीफन हॉकिंस का नाम नहीं सुना देन देयर इज अ क्वेश्चन मार्क के जनाब उन्होंने कहाँ से कॉस्मोलॉजी या स्पेस साइंस के बारे में पढ़ा है बिकॉज इतने बड़े नाम अगर आप नहीं जानते इट मींस कि यू हैव नॉट रेड प्रॉपर इसी तरह हर फील्ड में आपके पास बड़े बड़े नाम होंगे या अगर आप इकोनॉमिक्स की बात करें या कैपिटलिज्म की बात करें तो आपने कार्ल मार्क्स का नाम अगर नहीं सुना हुआ सो इट मींस देयर इज अ क्वेश्चन यू हैव नॉट बीन रीडिंग योर वर्क प्रॉपरली So we need to identify the bigger picture and who have actually contributed into that knowledge. वो शायद आज theories गलत भी साबित हो चुकी हूँ लेकिन उस time पे वो एक major development थी. That's also a background we need to bring in. और हमें ये ideas अपने students को भी transmit इसी angle से करने चाहिए because that's where the breeding ground is. अगर students अच्छे educated होंगे कल को अच्छे वो researcher और अच्छे academics या society में markets में industries में काम करेंगे. Again थोड़ा सा we have scholar X and then we have scholar Y. So it is always possible that scholar X and Y do not agree with each other, right? On different topics. मैंने खुद ये problem face की जब when I started doing my PhD. So I thought that in my field there is only one way of thinking जिसके जरिए वो काम हो सकती है. एक ही रास्ता तो काम करने का. But then I realized that there are two big research groups in my field, in mechanical engineering, जिस field में मैं काम कर रहा था उसमें एक Chinese group था और एक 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 Japanese group था ठीक है Chinese group में 20-25 उनके PhDs थे और Japanese के भी इस तरह 20-25 PhDs थे उनकी यूनिवर्सिटीज के अंदर वो काम कर रहा था और वो आपस में एक दूसरे को साइट नहीं करते थे यानी कि चाइनीज ने कभी जैपनीज का काम तो साइट करते थे लेकिन जैपनीज जो थे वो कभी भी उन चाइनीज का काम साइट नहीं करते थे मैंने शुरू में समझा कि ये नेशनलिज्म है उनके आपस में कोई मसाइल होंगे पॉलिटिकल दैट्स व्हाई बट देन रियलाइज कि कुछ दूसरे रिसर्च एरियाज में बहुत सारे जापानीज चाइनीज को साइट कर रहे हैं तो उसमें कोई ऐसा मसला नहीं है देन आई केम टू नो कि दे आर एक्चुअली नॉट एग्रीइंग ऑन सर्टेन बिगर क्वेश्चन और वो कुछ लोग उनके डेटा क्वेश्चन भी कर रहे थे चाइनीज के सो दिस सॉर्ट ऑफ थिंग्स कैन ऑल्सो कम इन टू प्ले एज वेल जहाँ पर एक बड़ा रिसर्च ग्रुप दूसरे बड़े रिसर्च ग्रुप के काम को कभी एक्नॉलेज ही नहीं करता ठीक है लाइक वराजन सेइंग कि वो गलत हैं हम वो लोग उनको साइट नहीं करते तो इस तरह की चीज़ें भी आपको जब आप अपने एरिया के अंदर काम करेंगे मिलेंगे और वो उससे काफ़ी आपको इन्फॉर्मेशन मिलती है कि उनके डिफरेंसेस कहाँ पर हैं राइट एंड वट हो सकता है कि दूसरा ग्रुप कुछ गलत भी कर रहा हो बट वी नीड टू ब्रिंग इन द फैक्ट्स सो दे माइट हैव रिजर्वेशंस और दे माइट हैव लैक ऑफ ट्रस्ट सो दैट वन स्कॉलर or one research group do not cite the other research group and that's very common as well in different areas so again ye sawal main pehle pooch chuka hu ke what are the strength and weaknesses what evidence is lacking because sometimes there is one very important factor jo entire study mein ignore kar diya gaya hota hai and that means if that factor is not being accounted for just ko consider nahi kar rahe so then what happens is ke uske jo conclusions hain wo it relevant nahi ठीक है और इस और देन इवेंचुअली जो गैप आइडेंटिफाई की बात कर रहे थे कि इस एग्जिस्टिंग नॉलेज के अंदर हम क्या ऐड करेंगे राइट सो अब हम इस ब्रॉडर पिक्चर को ड्रॉ करने के बाद व्हाट वी आर ट्राइंग टू डू इज कि वी आर ट्राइंग टू एक्चुअली
come to a point ki humne literature review ko likhna kaise, how we are actually going to write. It's 8:30. So the best way to do it is actually keep it simple and plain. So aam taur pe hamari ye koshish hoti hai, khas taur pe jitna bhi literature likha ja raha hai wo sara angrezi mein hai aur angrezi hamari madri zuban nahi hai, the second language. So we sometimes have a feeling to try to make it complex, right? Like find complex words and write long sentences or syntax is tarah ka use kare it might not be very understandable. But in academics, that's the rule of thumb. The first rule is to keep it simple. I mean, no matter how complex ideas are, we need to break it down into simple, meaningful, easy to understand sentences, and that's really important. So I mean, again, Einstein said, if you can't explain it simply, it means you do not understand it well enough, right? अगर आप उसको आसान जबान में समझा नहीं सकते, इसका मतलब है कि आपको उस मसले की, उस प्रॉब्लम की, उस रिसर्च एरिया की, उस रिसर्च गैप की, उस सॉल्यूशन की सही तरह खुद ही समझ नहीं आई. अगर आप उसको कॉम्प्लेक्स बता रहे हैं, कॉम्प्लेक्स लिख रहे हैं, इट मीन्स कि यू नो हैव नॉट एक्चुअली ब्रोकन इट डाउन इनटू सिंपल पीसेस एंड मेक इट ईजी टू अंडरस्टैंड. एंड अगेन ही सेड कि जीनियस इज मेकिंग कॉम्प्लेक्स आइडियाज सिंपल, नॉट मेकिंग सिंपल आइडियाज कॉम्प्लेक्स. आमतौर पे दिस इज अ नेगेटिव ट्रेंड. आई मीन इट्स अ वेरी सिंपल आइडिया, इट्स नॉट कॉम्प्लेक्स, बट द वे रिसर्चर्स राइट इट, दे मेक इट साउंड वेरी कॉम्प्लेक्स. जनाब ये तो बहुत मुश्किल एक आइडिया है जिसको समझना और जिस पे रिसर्च करना बड़ा मुश्किल है, बट इफ यू यूज सम कॉमन सेंस यू विल कम टू नो इज इट नॉट दैट कॉम्प्लेक्स, बिकॉज दे आर एक्चुअली मेकिंग इट अप, मेकिंग इट कॉम्प्लेक्स, बट एक्चुअली इट इज नॉट. So what the intelligence is, the genius is, the idea could be very complex, but the way you write it in a literature review, that becomes very easy. And that's the best part of it. A complex idea is to hum simple explain kare. So usme language jo hai, that is very important. Chhota sa quiz karte hain. I know that there is one quiz for you at the end as well. Lekin hum thoda sa active rehne ke liye. If you read this sentence, if anyone can understand. Sorry. आपका सवाल था कोई? नहीं सर, ये किसी का माइक आई थिंक ओपन रह गया, काइंडली प्लीज कंटिन्यू. ठीक है. अब आई विल रिक्वेस्ट यू टू ओपन द माइक आफ्टर दिस क्वेश्चन. सो वी हैव दिस क्वेश्चन, व्हाट नथिंग ऑफ ग्रेट सिग्निफिकेंस इज अचीव्ड बाय बिकमिंग लैक्रिमोस ओवर प्रेसिपिटेटली डिपार्टेड डेक्टोस फ्लूइड. इसका क्या मतलब है? मुझे उर्दू में समझा दें या अंग्रेजी में समझा दें. मतलब मैंने थोड़ा सा मुश्किल जबान इस्तेमाल करने की कोशिश की है ताकि मैं आपको अपनी अंग्रेजी से इम्प्रेस कर सकूँ, लेकिन क्या आपको समझ आई है इसकी? मिसाल दी थी उसी की, ये दलील है आइंस्टाइन की कि जब हम इसको एक बात को खुद ही नहीं समझ पा रहे तो हम आगे इसको कैसे कन्वे कर सकते हैं. नहीं मुझे समझ आ चुकी है, मैंने इसका मतलब ढूंढ लिया था. मैं तो अपनी बात कर रहा हूँ ना, मैं अपनी बात कर रहा हूँ, इसलिए थोड़ा सा इस पर तरद्दुद मैं करूँगा कि आमतौर पर हम बड़े आसान चीज़ों को पेचीदा करने की कोशिश करते हैं और उस कॉम्प्लेक्सिटी के अंदर वी ट्राई टू शो कि जनाब वी आर वेरी लर्नड एंड वेल नोन. लाइक अगर आप मुझे इजाजत दें तो मैं एक छोटी सी मिसाल दूं आपके इस क्वेश्चन से मुताल्लिक जो उर्दू में है. जी हमारे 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 यहाँ दारुल तराजम मौजूद हैं जो आम जो चीज़ें हैं उनके तर्जमे करने की कोशिश करते हैं, जैसे कि लाइटर है. लाइटर आप हम सब इस्तेमाल करते हैं, मुआशरे में मौजूद है लाइटर, आग जलाने के लिए हम इस्तेमाल करते हैं. तो उसका तर्जमा किया गया आलाए फरोगे आतिश. अब वो उससे ज़्यादा मुश्किल हो गया. इसी तरह जो स्पीकर है उसको आलाए सौतुल मुकब्बर उसका तर्जमा किया गया. तो हाथ जोड़ने पड़ गए कि जनाब इससे बेहतर है कि ये स्पीकर ही रहे. जी कंप्यूटर का भी उन्होंने उर्दू में किया था, उसका पांच छह अल्फाज मिला के आलाए आई डोंट नो इट वाज वेरी लॉन्ग, बड़ा लंबा सा उसका नाम था.
कंप्यूटर का, तो उसको कंप्यूटर कह लेना आसान है। तो ये तो आप बात करें तराजुम के अंदर, बिल्कुल आपकी बात ठीक है, मैं अग्री करता हूँ इसे कि जब तर्जुमा एक एक जुबान से दूसरी जुबान में करना होता है तो वो अल्फाज नहीं होते तो फिर वो बारी आती है, तो वो तो एक अलग डॉक्टर साहब अगर गलत हो तो मैं कुछ कहूँ। जी जी सर, जी जैसे सर हमारी बायोलॉजी में कैपिलरी होती है तो इसको उर्दू तर्जुमा किया जाता है अरूके शेरिया। अब अरूके शेरिया का जो किसी को समझ नहीं आती, कैपिलरी कहेंगे तो सबको समझ आ जाती है। बिल्कुल ठीक है, आपकी बात बिल्कुल ठीक है। या आप दोनों की राय मुकदम है और ठीक भी है, लेकिन ये लिंक कर रही है ट्रांसलेशन के अंदर। सर मैं काइंडली इसको कंप्लीट कर रहा हूँ। जो हम तर्जुमा करते हैं, हम अभी फिलहाल इस कॉन्टेक्स्ट में वी आर नॉट टॉकिंग अबाउट ट्रांसलेशन। हम उर्दू से अंग्रेजी या अंग्रेजी से उर्दू या पंजाबी या दूसरी हमारी जो इलाकाई ज़बानें हैं उसमें तराजम की बात नहीं कर रहे, क्योंकि आपकी बात अपनी हद तक ठीक है, तर्जुमे में मसाइल आते हैं हमारे। वैसे उसका हल आसान ये है कि उसको उस लफ्ज़ को वैसे ही इस्तेमाल कर लिया जाए, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, हर जबान चेंज हो रही है और अंग्रेज़ी के अंदर हर साल नए अल्फाज का इजाफा होता है। जो ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी होती है उसमें आप हर साल देखें तो नए लफ्ज़ उसमें ऐड होते हैं, ठीक है, तो वो एक अलग कहानी है। लेकिन व्हाट आई एम सेइंग राइट नाउ इज कि इवन राइटिंग इन इंग्लिश वी ट्राई टू राइट इन अ वेरी कॉम्प्लेक्स वे, ठीक है, क्योंकि मैंने आपके सामने क्विज रखा था और माशाल्लाह सब पढ़े लिखे हैं, मैंने भी जब पहली बार पढ़ा मुझे समझ नहीं आई, मैंने इसका तर्जुमा ढूंढा। सो दिस इज माई पॉइंट। सो मूविंग ऑन एंड देन ट्राई टू फाइंड टाइम ताकि हम बाद में डिस्कशन इकट्ठी कर लें। सर इसका सिंपल अगर मैं कहूँ, इट इज यूजलेस टू क्राई ओवर स्पिल्ड मिल्क, जो आपने मुहावरा सब ने सुना होगा, या उर्दू में जो है वो आप पछताए क्या हो जब चिड़ियाँ चुकी खेत वाली बात है। सो प्रॉब्लम इज के बिकमिंग लैक्रिमोस बिकम्स क्राइंग, ये बिकमिंग सैड एंड प्रेसिपिटेटली डिपार्टेड लैक्टोस फ्लूइड मींस स्पिल्ड मिल्क। लैक्टोस फ्लूइड जो है वो उसको बायोलॉजी में लैक्टोस फ्लूइड जो है वो दूध को कहते हैं। सो यू कैन मेक कॉम्प्लेक्स sentences, you can use complex words, लेकिन असल बात असल मुद्दा जो है वो बड़ा आसान है। it is used to drive or spread milk. तो research के अंदर भी जब हम लिख रहे होते हैं तो कोशिश ये करनी चाहिए कि हमें आसान जबान का इस्तेमाल करना चाहिए, और ये उर्दू में भी और अंग्रेजी में। आमतौर पर उर्दू में भी इम्प्रेस करना हो तो हम चीदा चीदा फारसी के और दूसरे अल्फाज डाल के बयान करने की कोशिश करते हैं, लेकिन अगर शायरी में आप जाएँ तो ज़्यादा शायर वो मशहूर हुए जिन्होंने आसान जबान इस्तेमाल की थी, गालिब और बाकी जो जदीद भी शायर हैं हमारे पास, क्योंकि हम बंदा उसको पूछ सकते हैं। चलें एक और क्विज करते हैं सर, इसका को मतलब तो आप समझ जाएंगे। सिंटिलेट डिमिनिटिव सेलेशियल बॉडी, अब आसानी होगी थोड़ी सी आपके लिए। जी एनीवन नाउ यू कैन रीड माय माइंड। सो आमतौर पे अगर हम बच्चों से कहें सिंटिलेट डिमिनिटिव सेलेशियल बॉडी तो हमें दुश्वारी होगी, बट फॉर दिस सिंपल इज सो वी ऑलवेज नीड टू सी इट इज यूजलेस टू क्राई ओवर स्पिल्ड मिल्क एंड वी ऑलवेज नीड टू से ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार, सिंपल लैंग्वेज, प्लेन लैंग्वेज, सो दैट आइडिया इज ट्रांसमिटेड, नॉट द कमांड ओवर लैंग्वेज पे हम जो है वो ज़्यादा फख्र कर रहे हैं। सो एक ये भी क्वेश्चन आमतौर पर आता है किसा, जब हम लिटरेचर रिव्यू करें तो अपने आइडियाज को हम किस तरह फ्लो करें, उसका एक तरीका ये है कि वी डू इट इन क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर, मींस के जब आपकी उस रिसर्च एरिया में या उस फील्ड में पहली मेजर डिस्कवरी हुई थी 1905 में, 1860s में, 17वीं सदी में, उससे पहले बहुत पहले, हम वहाँ से स्टार्ट करते हैं और हम ईयर वाइज उस रिसर्च की, उन प्रॉब्लम्स की, उन सॉल्यूशंस की, एवोल्यूशन के बारे में बात करते हैं। तो दैट्स क्रोनोलॉजिकल, वो भी ठीक है, डिपेंड्स ऑन योर स्टाइल एज वेल, बट देन उसकी थीम्स जो हैं उसमें ऐड होती है, उसके बारे में हम बात कर सकते हैं, उसमें डिफरेंट ट्रेंड्स और अप्रोचेस की हम बात कर सकते हैं तो हम उसको ले सकते हैं, उसमें मेजर डिबेट्स एंड कॉन्ट्रोवर्सीज के बारे में हम बात कर सकते हैं कि एक कॉन्ट्रोवर्सी ये थी और दूसरी कॉन्ट्रोवर्सी ये थी और उसके बारे में किस तरह हुआ, एंड देन वी कैन हैव प्रॉपरली द कम्बिनेशन ऑफ ऑल ऑफ दीज एज वेल। इसके बारे में कोई हमारे पास हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, कोई मुकदम ओपिनियन नहीं है कि हम इसमें से कौन सा मेथड यूज़ करें, इट ऑल डिपेंड्स ऑन यू कि उस रिसर्च एरिया में द वे यू लाइक इट, द वे यू थिंक इट विल बी मोर क्लियर टू द ऑडियंस, आप उसको यूज़ कर सकते हैं। लेकिन अंडर ग्रेजुएट लेवल पे आसान ये होता है कि हम उसको स्टूडेंट के कहें, स्टूडेंट डियर स्टूडेंट यू कैन डू इट इन क्रोनोलॉजिकल, कि आप 1857 या व्हेनेवर दैट रिसर्च
major discovery hui thi wahan se aap aap usko le and then gradually move until 2021 that's good for students but at a higher level it's primarily up to you and mostly jo log us pe baat karte hain they focus on major debates and discoveries ke usme jo major ideas jo develop hue hain uske bare mein wo zyada baat karte hain so this is more important at create level where we discussing sorry mujhe aapki samajh nahi aayi you can mic agar aap band kar le okay and again this is also important hum jab apni likhi hui cheez jo hai wo hamesha bahut kyunki wo aapki takhleeq hoti hai that's your creation we tend to like it if not love it so we it is difficult for us sometime to improve it ya usme hum galti talash kare thodi si dushwari aati hai to usme behtar ye hota hai ki we get seminars related jab humne PhD ki thi so what best opinion we used to get ke write a chapter and give it to one a friend sitting next to your table so that he can read it as a third person and then he can identify a lot of mistakes so the best way is ke either show it to your mentor jo aapke ustad hain if someone is senior to you give ke sir kindly if you can read for 30 minutes and give me the feedback or you can ask your peer as well apne colleague ko kehte hain sir if you can kindly read it if that is what I'm writing is making sense or not because you have everything in your mind and with the when you are reading it that's pretty clear to you but to a third person to a new person to a different audience it might not be very clear so it is good to get another pair of eyes on it another hands to work on it so that when like they will be reading as a reviewer maybe as a fresh reader aur uske wo behtar comment aapko de sakte so that's very good to get someone else to read it at least for some time at least once or twice editing proofreading we all know we always need to edit and then we can have the final check as what we called proofreading for removing any errors so that's always used ab ek thoda sa hum references ke bare mein hamesha baat karte hain ki what sort of references we are using ab ispe agar hum isko padhe UVTIS is one of the major causes of blindness in United States reference main first wale ko padh raha hu اس پہ تھوڑا سا میں ٹائم اسپینڈ کرنا چاہوں گا یہ بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے رائٹ سو ریفرنس از ہیئر ہینری اینڈ اکونر اکاؤنٹنگ فار 10% آف لیگل بلائنڈنس ان ینگ اینڈ مڈل ایج انڈیویجولس ریفرنسز دیٹس سو دس از ون وے آف گیونگ دا ریفرنسز ویئر وی رائٹ دا آتھر اینڈ نیم اینڈ دا ایئر رائٹ سیکنڈ بیٹر وے از UVTIS is one of major causes of blindness in United States, a reference accounting for 10% of legal blindness in young and middle-aged individuals. So, agar to, if you have binding to use IEEE, APA or other referencing sources, so that is good. But try to avoid, ye jo tarika hai, I mean, name and year ka, isko modern context mein इतना लाइक नहीं किया जाता बिकॉज वन द सेंटेंस बिकम्स लॉन्गर आई एम नॉट रियली इंटरेस्टेड के हु सेड इट एट द मोमेंट बट इफ देर इज एन इंटरेस्ट आई विल गो डाउन टू रेफरेंस लिस्ट नंबर 16 एंड रीड द एंटायर टेक्स्ट सो आई डोंट नो टू रीड दिस सेकेंडली इट डिस्टर्ब्स द फ्लो जो पढ़ने का मजा है वो रेफरेंसेज बार बार अगर उसमें आ रहे हो तो वो टेस्ट थोड़ा सा खराब हो जाता है और इवन बेटर मोर मॉडर्न इज कि जनाब वी हैव इट इन सुपर स्क्रिप्ट्स सो रादर देन राइटिंग इन नॉर्मल टेक्स्ट सो वी कैन जस्ट राइट इट सो दैट यू कैन सी कि दिस कंज्यूम्स लेस स्पेस आई मीन फॉर्मेटिंग वी ऑल नो बट फॉर्मेटिंग इज इम्पॉर्टेंट बिकॉज एट लीस्ट व्हाट वी आर रीडिंग शुड बी विजुअली वेरी अपीलिंग इन अ वे वी हैव मोर वाइट स्पेस इन दैट जितना वो भरा होगा ब्लैक टेक्स्ट से उतना उसको पढ़ना मुश्किल होगा खासतौर पर IT में जब हमें स्क्रीन देखने की आदत है तो अब वो पेपर से पढ़ना थोड़ा सा मुश्किल होता जा रहा है इफ दैट इज वेरी क्लोजली डन सो बेटर वे टू डू इट इज यूज अ स्टाइल दैट एनी स्टाइल यू वॉन्ट बट ट्राई टू यूज नंबर एटलीस्ट डोंट यूज दिस और डोंट रिकमेंड योर स्टूडेंट्स इन देयर रिपोर्ट्स
कि वो यू कैन सी कि दीज थ्री रेफरेंसेज आर ऑलमोस्ट टेकिंग द 50% ऑफ द स्पेस और रदर द मैसेज इज वेरी क्लियर कि दिस डिजीज इज एक्चुअली कॉज ऑफ ब्लाइंडनेस इन यूएस एंड रेफरेंसेज आर देयर इफ आई वांट टू रीड आई विल गो डाउन टू द लिस्ट एंड रीड इट सो दिस मेथड अनलेस योर जर्नल या जो आपकी बॉडी है जहाँ आप रिसर्च कर रहे हैं वो आपको बाइंड ना करे so you should not use it if they are binding it so that's their ignorance so they should stick to theirs but in your own domain among students what we normally prefer is that we use these numbers either this one or this one so that's better aur usse space bhi bachti hai aur usse aapke paas impact bhi behtar aata hai ab thodi si critical baat kar lete hain ke citation and writer's voice sometime what we are saying what we are writing the way we are write is obviously uske bahut sare tarike ho sakte hain likhne ke lekin kabhi kabhi hum sirf jo writer for example jo humne paper padha hai hum sirf usko bayan kar rahe hote hain ki sir is paper mein ye hai aur kabhi kabhi hame ye karna chahiye ki hum us paper ke bare mein apni raaye dein bajaye iske ki hum ye kahe ki Bree said the moon is made of cheese. Let's assume there's a hypothetical research. Aajkal har cheez pe research ho rahi hai. Someone did a research and said that let's assume that moon is actually made of cheese. And there are five different ways of saying it. Which one you should prefer? Main isko number kar deta hu. One. First one. One. Doctor. Pehle wala. Number one. Fifth. Sir, ye. आप टाइप भी कर सकते हैं अगर आप डॉक्टर साहब बेहतर तो ये है कि सिर्फ डॉक्टर तो ये है कि सिर्फ नंबर शुमार हो सिर्फ नंबर शुमार हो यहाँ पर राइटर या सन की हमें जरूरत नहीं है सिर्फ नंबर शुमार हो 1, 2, 3, 4 और इसका जो है हमने आगे जो साइटेशन देनी है चैप्टर के आखिर में या जहां भी आपने देनी है वहां पर इसका मुकम्मल हवाला हो जी शुक्रिया ठीक है वो अभी हम ऑल्दो कि वी कैन अवॉइड ब्री द ऑथर बट वी कैन से कि वी कैन सर फोर्थ ना ठीक है मतलब यू कैन हैव ऑल योर ओपिनियंस वो बिल्कुल ठीक है कि हम नंबर वन भी लिख सकते हैं नंबर टू भी लिख सकते हैं लेकिन अगर आप थोड़ा सा इसको तनकीदी इस पर नज़र डालें तो आप ये देख सकते हैं कि नंबर वन और फाइव में थोड़ा सा फ़र्क है मैं उस फ़र्क को आइडेंटिफाई करना चाह रहा अच्छा डॉक्टर साहब चूँकि ये हाइपोथेटिकल बात आप कर रहे हैं तो इसमें तो कोई भी ऑप्शन मेरे ख्याल में नहीं बनता नहीं let's assume के हम इस कहते हैं कि there is water on moon for example या there is water on Mars maybe ठीक है वो तो मिसाल तो हम कोई भी ले सकते हैं ना ठीक है so किसी planet के बारे में बात हो रही है ना तो ये थोड़ा students को बताने के लिए but what is the difference between number one and number five तो ये नहीं है कि concrete example ज़्यादा बेहतर है तो concrete ये है कि there is water on Mars ठीक है वो कंक्रीट हो जाएगी ठीक है ये पांचवे नंबर पर जो है वो यहाँ पर और जो रिसर्चर है वो अपना वो ये आर्ग्यू करता है लेकिन मेरे मुताबिक इसके अल्टर भी कोई ऑप्शन मौजूद है ये भी हो सकता है बिल्कुल ठीक बात की आपने वेरी वेरी गुड पॉइंट थैंक यू फॉर योर आंसर अगर हम नंबर वन की बात कर रहे हैं तो नंबर वन में ये है कि बिकॉज ब्री सेड there is I mean moon is made of cheese so I also agree with Brie that the moon is made of cheese why because someone said it in 1999 Brie argues that moon is made of cheese however there could be different arguments right so important ye hai ki literature review ke andar kiski voice dominant hai kya aap sirf logon ki sari raaye ko jama karke literature review keh rahe hain या आप लोगों की राय को उसी तरह बयान करके उस पर अपना नुक्ता नज़र बयान कर रहे हैं राइट इन दोनों में फ़र्क है ठीक है आमतौर पर स्टूडेंट लेवल पे हम स्टूडेंट से ये कहते हैं कि डियर स्टूडेंट यू कैन
list what others have said, right? But at a higher level, research level, ya PhD level, ya associate level, and assistant level, what we say ke, it's good to have other people work, but then you should have your own opinion, right? So usse sirf farak ye hai. Excuse me, sir. Whose voice is dominant? Ji ji. सर मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि लिटरेचर रिव्यू में जब आप दूसरों का पॉइंट ऑफ व्यू देंगे, आप देते आएंगे उस सब्जेक्ट पे जिसने कहा है, तो अल्टीमेटली आपको ये तो लिखना है ना कि आप किस तरह दूसरों से डिफरेंट होंगे। वो जो गैप की बात आपने की थी उस पे फोकस होगा ना सर। बिल्कुल बिल्कुल, वो बिल्कुल ये इस पॉइंट को अभी जो आपने बात की इसको यहीं पर लॉक कर लें। दो तीन स्लाइड्स के बाद हम इस पॉइंट पर दोबारा मैं अभी वो पॉइंट यहाँ पर मेंशन नहीं करना चाहना, बात कहीं और चली जाए। एनीवे आई जस्ट वांटेड टू गिव यू एन आइडिया कि जो वॉइस है डॉक्टर साहब, यहाँ पे मैं पॉइंट ऐड करना चाहूँगा। जी सर। अगर व्यू जो है वो थीमेटिकली या थ्योरेटिकली या कॉन्सेप्चुअली करेक्ट नहीं है और उसमें कुछ गैप्स हैं, तो मेरा ख्याल है उसको तो रिव्यू के हवाले से कंसीडर ही नहीं करना चाहिए रिसर्च के अंदर, क्योंकि रिसर्च के अंदर तो उसी चीज़ को लेना चाहिए जिसकी साइंटिफिकेबिलिटी और वेरीफाइबिलिटी बड़ी अच्छी हो। थैंक यू जी। अगर आप मेरी इसी एग्जांपल के बारे में बात करें तो आई एक्सेप्ट दैट, आई जस्ट यूज दिस एग्जांपल बिकॉज इट वाज स्लाइटली फनी, लेकिन बिल्कुल रिसर्च में उसी चीज़ को कंसिडर करना चाहिए जो वेरीफाई भी हो, जो ऑथेंटिक भी हो, जो रिप्रोड्यूसिबल भी हो, बट स्टिल देर आर आर्ग्यूमेंट्स ऑन इट। ठीक है, क्योंकि पीपल आर आपके पॉइंट ऑफ व्यू के मुताबिक इट इज़ वेरीफाइबल, इट इज़ ऑथेंटिक, इट इज़ रिपीटेबल, इट इज़ ऑथेंटिक, लेकिन मे बी डिफरेंट सर्च ग्रुप्स के नज़र में कुछ फैक्टर्स जो हैं वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं जिसको आपने इग्नोर किया हुआ, तो दे विल क्वेश्चन ऑन यू, बट यू विल क्लेम या योर रिसर्च ग्रुप विल क्लेम कि दिस इज़ वेरी गुड। देयर इज़ ऑलवेज सम डिफरेंस ऑफ ओपिनियन एंड वी हैव टू रिस्पेक्ट दैट एंड इट इज़ प्रीटी मच फाइन। ओके, अब हम व्हाट इम्पॉर्टेंट इज व्हेन वी आर, जो अभी गैप की बात हुई थी कि वी नीड टू डिस्कस एंड ऑल दैट एंड देन वी नीड टू ब्रिंग इन द गैप, तो उस जो हम गैप आइडेंटिफाई कर रहे हैं वो व्हाट वी नीड टू डू इज इम्पॉर्टेंट थिंग इज के डज इट एड्रेस एन इम्पॉर्टेंट प्रॉब्लम। जो आप गैप आइडेंटिफाई कर रहे हैं इट इज इम्पॉर्टेंट, एंड देन वी ऑल्सो नीड टू सी द प्रॉब्लम इज इम्पॉर्टेंट, बट देन एज अ रिजल्ट ऑफ दैट जो हमने गैप आइडेंटिफाई किया है, जो हम आइडिया क्रिएट कर रहे हैं, विल इट बी एडिंग समथिंग टू द साइंटिफिक नॉलेज, बिकॉज वी ऑल नो that the boundaries of science and boundaries of knowledge are being pushed daily. ठीक है, रोज कुछ ना कुछ नई discoveries होती हैं दुनिया में जो हमारी boundaries को push कर रही हैं। हम जो आज जानते हैं आज से 50 साल पहले नहीं जानते थे, हम जो आज जानते हैं वो 100 साल पहले नहीं जानते थे, जो हम आज जानते हैं वो हम एक साल पहले नहीं जानते थे। कोविड के बारे में जो इन्फॉर्मेशन एक दो साल में आई है कुछ ऐसे पहले हमारे पास नहीं थी, और डेली बेसिस पे हम नई से नई इन्फॉर्मेशन आ रही हैं। सो ऑब्वियसली साइंटिफिक नॉलेज इज गोइंग टू be obviously expanded, and then is it important thing is ke uska impact, okay, the impact is really important. So jo hum gap ko identify kare, so gap is good for the scientific community pushing the knowledge, but always mention what sort of impact is going to have on the society or on the common man, on different aspects of the way things are done. तो उस इम्पैक्ट के बारे में बात करने बहुत ज़रूरी है, बिकॉज अगर आप ये साबित करने में कामयाब हो जाते हैं कि व्हाट यू आर डूइंग इज रेलेवेंट, इज लॉजिकली करेक्ट, इज साइंटिफिकली एंड वट एवर एंगल्स यू हैव टू इट इज करेक्ट, एंड देन इवेंचुअली इट हैज़ अ सर्टेन इम्पैक्ट एज वेल, सो दैट रिसर्च बिकम्स अलाइव एंड दैट रिसर्च इज गेटिंग पॉपुलर एज वेल, बिकॉज यू आर सेइंग कि सर दिस इज गोइंग टू हैव एन इम्पैक्ट, so that's important. So it should be significant, that it should be innovative, and it should be understandable. Again, bringing back to that twinkle twinkle little star, where we are saying whatever you're going to do is should be understandable, kyunki aisi baat karne ka fayda nahi hai jo kisi ki baat jo samajh na aaye, right? So aur aisi research karne ka fayda nahi hai jo kisi ki samajh mein na aaye, so it has to be done in a way and written in a way and explained in a way that it is understandable. So this is actually a good idea. I mean, it is significant, innovative, and understandable. So learning is always there. We should always remain students of new things. So best way to do is ke sir, you need to look at relevant good theses in your field. Theek hai,
I mean, we can spend like few minutes on getting your own field, but aap jis bhi field se hain, there are a lot of research into that. Usme koi dusri raaye nahi ho sakti. बट हमें उसके बारे में अच्छी रिसर्च या गुड रिसर्च थीसिस में पढ़नी चाहिए. दूसरी बात, हमें अच्छे जर्नल्स Q1 कैटेगरी के, हायर इम्पैक्ट फैक्टर्स के, या जो भी आपकी आपकी फील्ड में फैक्टर्स हैं, उसमें आप उसको रेगुलरली पढ़ें, ठीक है. और उसमें आप रिव्यू पेपर्स को जरूर पढ़ें, बिकॉज वी ऑल नो कि कुछ पेपर्स आपके पास साइंटिफिक ओरिजिनल पेपर, रिसर्च पेपर होते हैं जिसमें अपनी रिसर्च को पब्लिश करते हैं, और कुछ उस फील्ड के एस्टेब्लिश लोग, ऐसे ऐसे लोग जिन्होंने उस फील्ड में 30-40 साल काम किया होता है, और उसके बाद वो एक रिव्यू पेपर लिखते हैं, ठीक है. वो रिव्यू पेपर जो है वो बेसिकली वो क्रक्स होता है, दैट इज अ समरी ऑफ व्हाट हैज बीन डन इन लास्ट 30-40 ईयर्स. और वो पढ़ के मजा आ जाता है, बिकॉज वो स्टोरी को इस तरह एक्सप्लेन करते हैं फ्रॉम 50 ईयर्स बैक अंटिल नाउ, और उसमें कुछ 150-200-250 रेफरेंसेज भी होते हैं. सो दैट वन 10-20 पेज डॉक्यूमेंट बिकम्स अ वेरी गुड सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन फॉर यू, बिकॉज इट इज कमिंग फ्रॉम ऑथेंटिक पर्सन जिसने उस फील्ड में 30 साल काम किया, 15 साल काम किया, एंड देन ही इज साइटिंग ऑल दोज बिगर नेम्स इन टू दैट, एंड दैट बिकम वेरी गुड. दैट्स वन वे. सेकेंड, वी नीड टू फाइंड गुड थीसिस, गुड PhD थीसिस. डू यू हैव एनी, किसी को ऐसे रिसोर्स का पता है जहाँ से हमें, मैं अगर सच में अगर पूछूँ तो यू ऑल नो एल्सवेयर. You have all methods to find your required research papers, so that is fine. Lekin PhD thesis hume kahan se milenge? Anyone having any idea? Sir, research repository hoti hain mukhtalif countries ki, jis tarah hamari yahan par bhi maujood hai, jo HEC mein bhi research repositories hoti hain, wahan se mil jate hain, aur mukhtalif universities ki jo repositories hain wahan se mil jate hain. किसी नेशनल लेवल की रिपोजिटरी का आपको आइडिया है, तो यू कैन, मे बी यू कैन मैसेज सो दैट एवरीवन कैन लर्न इफ यू हैव, कौन कौन सी रिपोजिटरीज इंटरनेशनली अवेलेबल है. लोकली तो हमें पता है HEC में थीसिस वगैरह जो है वो अवेलेबल है, बट इंटरनेशनली इज देयर एनी सर्टन रिपोजिटरी? अगर है तो काइंडली आई रिक्वेस्ट एवरीवन टू प्लीज मैसेज, सेंड मैसेजेस इन द, ताकि वो रिकॉर्ड भी रहे और बजाय बोलने में गलती हो सकती है नाम में, सो यू कैन टाइप इन, राइट. एक इसकी बहुत अच्छी रिपोजिटरी जो मैं अक्सर यूज करता हूँ, वो मैं आपसे शेयर कर देता हूँ, दैट इज ईथॉस. ये ब्रिटिश लाइब्रेरी UK का जी जे स्टोर है, बट दैट्स आई थिंक यू नीड टू पे फॉर जे स्टोर आई थिंक. जो मेरे पास आपके लिए है, दैट इज ईथॉस .bl.uk. ये इतनी अच्छी एक वेबसाइट है ब्रिटिश लाइब्रेरी. नहीं डॉक्टर साहब, काइंडली दोबारा बताएंगे, आप दोबारा बताएंगे जरा, इसको दोबारा बताइए प्लीज. मैं जो लिख रहा हूँ वो आप पढ़ सकते हैं रेड कलर में आप? कैन यू टच? जी ठीक है, ठीक है. मैं सर मैसेज भी कर देता हूँ. ये बड़ा अच्छा रिसोर्स है. आई ऑलवेज टेल टू माई स्टूडेंट्स, इसको आप एक्सेस करें और ये फ्री है. You just need to make an account there, और आपकी फील्ड के आखिर में अगर वहाँ पर टाइम हुआ तो मैं थोड़ा सा आपको सर्वे दूंगा इसमें. ethos.bl britishlibrary.uk मैंने मैसेज भी आपको सेंड कर दिया, ठीक है. इसको आप सर्च करें अपनी फील्ड, लेकिन अब अगर टाइम है हमारे पास, वी विल गो बैक एंड रिव्यू. मैं आपको थोड़ा इसको डेमो दूंगा 2 मिनट का, बहुत ज़बरदस्त चीज़ है. ओके, एंड अगेन इट इज ऑलवेज एन इवॉल्विंग लिटरेचर रिव्यू. The literature review that you have done today will be better in next 6 months, and then it will be better in next 6 months. So literature review is a continuous process, or it eventually builds the base of your research. Aap kaise likh rahe hain jab, so it builds that base as well. So taki hum discussion ke liye time bacha sake, to main quickly move karunga. हम आइडियाज के बारे में बात करते हैं, तो वापस नोट्स भी आते हैं. सर काइंडली स्पेलिंग जरा दोहरा दें, मैं नहीं पढ़ पा रहा स्पेलिंग उसके. ethos की ई. सर दोबारा बताइएगा मुझे आपकी बात. स्पेलिंग काइंडली बता दें, वजह आप रिपोजिटरी के बता रहे हैं ethos से क्या स्पेलिंग है, मैं पढ़ नहीं पा रहा. सर मैंने मैसेज कर दिया ग्रुप. सर मैं नहीं पा रहा, मैं सॉरी डॉक्टर साहब, वो पढ़ नहीं सकते डॉक्टर साहब. ओके, बसारत का मामला है. आर आइडियाज आर नॉट एक्चुअली इनोवेटिव, सम टाइम दे आर सुपरफिशियल और वेरी बेसिक. So we should avoid that. So that's one mistake what we do.
when we come in the gap, जो gap identification की बात करते हैं, बड़ी वो common sense की बात होती है, लेकिन हम उसको काफी ज़्यादा highlight करते हैं. So that's mistake what we normally, what students normally do as well, and sometimes academics do it as well. Sometimes the idea is there, but it is no longer a timely idea because it has been done a while ago. For example, we are trying to make wheel from the rocks while people are moving in the cars. So your idea is uninteresting and it's no longer required. So that's something what we do as well. And sometimes the investigator or the student of that particular topic has no knowledge of that particular literature. Just main aapko example deke, hum jis bhi area mein kaam kar rahe hain, hame usme bade namon ka pata hona chahiye jinko duniya manti hai, jinhone usko contribute kiya hai, books likhi hain, papers likhe hain, kaam kiya hai. So we should know their names and we should have read their work as well. Ye badi important slide hai, isko maine janbujh ke thoda later part mein rakha tha. So आम तौर पर लिटरेचर व्यू स्टार्ट्स वेरी ब्रॉडली, जो मैंने अपने प्रेजेंटेशन के शुरू में कॉन्टेक्स्ट की है, तनाजुर की बात की, सो वी नीड टू स्टार्ट वेरी ब्रॉडली एंड देन वी नैरो इट डाउन टू दैट गैप जिसको हमने रिसर्च फाइंडिंग की बात की थी. तो हम वी बिकॉज व्हाट आई से टू माय स्टूडेंट्स इज दैट देयर इज वन होल हियर इज अ गैप एंड देन So we start very broad and then we come to a very specific point जिसको हम research gap कहते हैं, और उसके बाद हम उसके impact को extrapolate करते हैं कि सर okay this is the broader context, हमने उसको narrow down किया एक एक gap में, हमने narrow down किया उसको एक research gap में, और फिर हम उसके impacts को बता रहे हैं कि सर this is the problem, but once this problem is solved it is going to have this much impact. So it starts broad, narrows to a single point while discussing a lot of authors, and then we widens out into say ki what this research will mean and what sort of impact it will be having. So this is a perfect literature review that starts broad, come to a point, and then broadens in terms of impact. So this is something that we should have in mind, and we should educate the students as well ki beta this sort of the triangle diagram should be there in terms of literature review, aur us pe likhe ke sir this is the gap now aur ye uske impacts hain aur ye main broader context mein shuru kiya hai. Theek hai, ek baat maine student se kaha tha ki iski is tarah ki badi si print it on a A3 page and then write in it, and then mujhe gap yahan par chahiye aur fir uske impacts yahan par chahiye. So literally us ek diagram bana ke laya tha A3 पे प्रिंट करके. इट वॉज वेरी ब्यूटिफुल थिंग, आई विश आई हैड दैट इट्स पिक्चर. ओके जी, समटाइम जो हम स्टडीज कह रहे हैं वो सिर्फ ऑब्जर्वेशनल है, वी आर जस्ट ऑब्जर्विंग द नेचर. समटाइम इट इज डेटा कलेक्टिंग एक्सरसाइज के वी आर जस्ट कलेक्टिंग डेटा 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 एंड इट इज मीनिंगलेस. एंड समटाइम इट इज अ फिशिंग एक्सपीडिशन के जनाब आई विल गो वी विल डू रिसर्च एंड सी व्हाट वी फाइंड. चले आपको आप ये वेबसाइट नजर आ रही है जी एथोस, कैन एवरीवन सी इट? क्योंकि हम हमेशा कहते हैं कि ट्रेनिंग तो हुई है, लेकिन हमने इसे व्हाट वी आर टेकिंग होम. सो आई जस्ट वांटेड टू गिव यू समथिंग टेंजिबल पार्ट फ्रॉम जो मैं आप आइडियाज में बता रहा था, ताकि आप इसको एंजॉय करें. सर ये सिंपल सी वेबसाइट है ब्रिटिश लाइब्रेरी की, इसके अंदर आप अपना अकाउंट बना सकते हैं, फ्री है, इस पर कोई प्रॉब्लम नहीं है. सर कैन एनी वन टेल मी the research area, koi bhi? Yes sir, I'm working in the optimization sir. optimization kis cheez ki optimization sir? Ji sir, mechanical design engineering optimization karna sir. Aap to meri field se sir. Post colonialism hum pehle kar lete hain. Chale, social sciences are more important. Post controversial topic बता रहे हैं आप, post colonialism. चलें, so I just typed in post colonialism और उसमें हमारे पास 1200 records आए हैं. some might not be very relevant, लेकिन some will be very relevant. ठीक है,
इसको थोड़ा सा अगर मैं ज्यादा स्पेसिफिक करूँ ना अपने शौक के मुताबिक, इसको मैं ब्रिटिश पोस्ट कॉलोनियलिज्म करके देख सकता हूँ, क्योंकि कॉलोनियलिज्म की डिफरेंट टाइप्स भी आमतौर पर एग्जिस्ट करती हैं। ठीक है, ओके, इससे सॉरी स्पेलिंग जो है वो गलत है ब्रिटिश के। पोस्ट कॉलोनियल ही रहेगा, पोस्ट कॉलोनियल ही रहने, ठीक है, कोई कंट्रोवर्शियल नहीं है। नहीं, ये इटसेल्फ कंट्रोवर्सी। चले जी, सो वी कैन, मैंने जैसे वो टाइप किया है उसमें जो आपने मुझे वर्ड बताया, एंड देन वी कैन सी द टाइटल, द ऑथर, द अवॉर्डिंग बॉडी एंड द ईयर। ठीक है, एंड वी कैन, मैं कोई आसान, ये आई थिंक ये दिस इज अ वेरी गुड टॉपिक टू बी ऑनेस्ट। ठीक है, वी कैन सी दिस इज डन बाय दिस सोएस, अ वेरी गुड स्कूल इन यूके, एंड इट वाज डन इन दिस वन। सो ब्रिटिश मेडिकल एंड हेल्थ पॉलिसीज इन वेस्ट अफ्रीका, और हम इसको एक्सेस कर सकते हैं इधर थ्रू इंस्टीट्यूट और इधर थ्रू दिस। सो वी कैन सी द एब्स्ट्रैक्ट, वी कैन सी द पर्सन हु डिड इट। अब स्वेस, क्योंकि उनकी अपनी रिपोजिटरी होती है, तो कभी कभी ब्रिटिश लाइब्रेरी जो है वो स्वेस पे, स्कूल ऑफ ओरिएंटल एंड अफ्रीकन साइंस जो है वहाँ पर लिंक कर देगी। इन द मीन टाइम वी कैन, सो वी कैन सी ऑल दीज थीसिस एंड वी कैन डाउनलोड देम विद अ सिंगल क्लिक। मोस्टली थीसिस हैं वो आपके पास जिसपे आपको ये अनलॉक नज़र आ रहा होगा, वी कैन डाउनलोड इट। दीज वन जो है उस पर कभी कभी उन्होंने लिमिटेशन लगाई होती हैं, क्योंकि यूके में ये लॉ है कि यू कैन कीप योर थीसिस अंडर एम्बार्गो फॉर लाइक 5 years or समथिंग। अगर कुछ ऐसी रिसर्च है जो आप पब्लिश करना चाहते हैं, जो कमर्शियल करना चाहते हैं, तो दैट्स अप टू यू। बट सम टाइम पीपल लाइक आई मीन लुक एट दिस टॉपिक, जिन्होंने भी सजेस्ट किया था, आई थिंक दिस इज जावेद हसन ने, इसको लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स ने 2012 में, और आप टॉपिक पढ़ें कितना इंटरेस्टेड है, इंटरेस्टिंग है, और ये आज भी रेलेवेंट है, एंड वी कैन जस्ट डाउनलोड इट विद अ सिंगल क्लिक। सो यू एग्री टू दिस वन, यू सिलेक्ट दिस वन एंड यू डाउनलोड। सो आई एम नॉट सेइंग कि दिस इज द एंड, बट इस रिसोर्स के जरिए यू कैन सी इट इज गेटिंग डाउनलोडेड एंड यू कैन, सो इसी तरह आप इंजीनियरिंग, सोशल साइंसेज, वट एवर यू नेम इट, सो इस पर आप अकाउंट बनाइए और आप उसको यू कैन सेलेक्ट एंड यू कैन रीड थीसिस। तो यहाँ पर आपको बड़ा अच्छा लिटरेचर व्यू लोगों का हुआ हुआ, एंड यू कैन सी के दिस इज द टॉपिक, द क्लास पावर एंड पैटर्नेज द लैंडेड एलीट इन पॉलिटिक्स इन पाकिस्तानी पंजाब, हसन जावेद, यू कैन रीड and this is a complete thesis on this topic, and you can see, so let's see, aap dekh sakte hain ye to bilkul hi hamare local scenarios pe PhD inhone ki. so mera sirf maqsad ye tha ki aapko main ethos ke bare mein bata dun, because everyone knows how to get the research papers, lekin ethos ke bare mein itni agahi nahi hoti. So this brings me to the end of the talk. Now we can take your comments and ये lecture माशाल्लाह बड़ा informative था, लेकिन मुझे ये सारी बातें bookish क्यों मालूम हो रही हैं, क्योंकि हमारी universities में बच्चों को और researchers को कभी भी उसका supervisor इस तरह guide नहीं करता, topic देकर लावारस छोड़ देते हैं कि design भी खुद तैयार करो, literature review भी तैयार करो, even जो key points आपने बताए हैं ये कभी किसी ने गाइड नहीं की। मैं बड़ी बड़ी जो हर रैंकिंग वाली यूनिवर्सिटीज हमारी पाकिस्तान की है, मैं उनकी बात कर रहा हूँ सर। सर मैं अगेन, मैंने अपनी बात आज की प्रेजेंटेशन का आगाज यहीं से किया था कि जितना भी टॉपिक जितना बुनियादी हो जाता है ना टॉपिक, उतना उसके बारे में एक लर्नेड कम्युनिटी से बात करना उतना मुश्किल हो जाता है, टू बी ऑनेस्ट। मतलब आप मुझे बहुत सारे डॉक्टर नज़र आ रहे हैं, और बहुत सारे जो नहीं है वो हम शोर के डॉक्टर बन जाएंगे, या आप नहीं भी डॉक्टर बनते या पीएचडी करते, हम सब लोग पढ़ते हैं, हमारा किताब से ताल्लुक है, तो जो जिनका ताल्लुक किताब से हो उनसे बात करना भी उतना मुश्किल होता है। तो मैं अक्सर बड़ा केयरफुली टॉपिक्स पर मुझे आते हैं तो मैं सिलेक्ट करता हूँ इस ट्रेनिंग्स के अंदर, ताकि हम सब लोग उस्ताद हैं, तो मतलब ये नहीं है कि मैं ज़्यादा पढ़ा लिखा हूँ आप लोगों से, खुदा ना खास्ता, ऐसा नहीं है। सिर्फ अपनी मुझे, मैं फाइंडिंग्स के बारे में बात करता हूँ कि मैं किस तरीके से जो मैंने सीखा है पिछले 15 साल में वो मैं शेयर करने की कोशिश करता हूँ,
ना कि मैं किताबों से पढ़ के दोबारा उस तरह सुना दूं। तो मेरा नहीं नहीं सर, नहीं अगर शायद मैं पॉइंट ऑफ व्यू पेश नहीं कर सका। मैं आपकी बात समझ चुका हूं, शुक्रिया आपके कॉम्प्लीमेंट का कि आप ये कह रहे हैं कि ये बातें आपके लिए नई थी। तो मैं हमेशा वही बात करने की कोशिश करता हूँ कि जो बात नई हो थोड़ी सी, जो कि आम जगहों पे बात शायद। हसन साहब, डॉक्टर हसन साहब, मैं ये पूछना चाहूँगा कि लिटरेचर रिव्यू को अगर आप दो लफ्जों में उर्दू में इसको करें तो इसके लिए आप क्या मुतरादिफ इस्तेमाल करना पसंद करें? सर मैं वैसे इस चीज़ का कायल हूँ कि जो चीज़ अंग्रेज ने दी है ना उसको उसी में ले लिया जाए, उसी लफ्ज को इस्तेमाल किया जाए। अंग्रेज भी हमारे लफ्ज इस्तेमाल कर लेते हैं बहुत सारे, बाजार इस तरह के और बहुत सारे लफ्ज हैं उसने हमारे से ले लिए। तो इसलिए जो अंग्रेज से चीज़ आई है ना वो अंग्रेजी में ले लें, उसको उर्दू में करने की। इस तरकीब के लिए आपके जहन में कोई लफ्ज आता है? कभी सोचा आपने इस पे कि इस पे क्या, इसके लिए मुतबादिल क्या होना चाहिए? लिटरेचर का आप रिव्यू का मतलब तो जायजा भी हो सकता है, तनकीद भी हो सकता है। मैंने कभी सोचा नहीं, वैसे मैंने हमेशा लिटरेचर रिव्यू कहता रहा हूँ इसको, लेकिन आपने मुझे कोशिश में डाला था। आई थिंक जायजा जो है वो बेहतर इसमें होगा। नहीं, मवाद का जायजा इस मवाद कह सकते हैं, या मवाद का जायजा या जायजा मवाद कह सकते हैं? जी सर, मवादी जायजा कह सकते हैं। नहीं नहीं, मवादी तो ना कहें, मवाद का जायजा। ठीक है, ठीक। मैं फसादी सर जेल में आ चुका हूं। डॉक्टर साहब, मेरा सवाल है। जी सर, मुझे थोड़ा सा ये बताइएगा कि मैं भी ज़ाहिर पीएचडी का मैं स्टूडेंट ही हूँ और लर्न करना रहता हूँ, जो हमारे रिसोर्स पर्सन हैं उनके सेशन से, उनके उनके इलम से इस्तेफादा करता रहता हूँ। मुझे छोटा सा बताइए, आपने बहुत अच्छा बता दिया कि ये लिटरेचर रिव्यू इसमें इस तरह से होना चाहिए कि हमें पहले जो बिग प्लेयर्स होते हैं, फिर बिग आइडियाज़ होते हैं, फिर उसके बाद वो जो मेन उनके जो कनेक्शन होते हैं उनको हमने वीकनेसेस और जो स्ट्रेंथ्स होती हैं वो उनको फाइंड करना था। मुझे बताइएगा कि ये जो हम लिटरेचर रिव्यू लिखते हैं, ये तो समझ आ गई कि ये चीज़ें लिखनी है, अभी जब बताइए कि हम क्यों कितने हिस्सों में लिखें? क्या इंट्रोडक्शन होना चाहिए, कोई मिडल होना चाहिए, कोई लास्ट होना चाहिए, कोई सेंसेस, कोई इस तरह की चीज़ें? सर इसका कोई स्पेसिफिक मेथड नहीं है। मैं दोबारा अपनी स्लाइड्स पे जाता हूँ। मैंने एक स्लाइड शो की थी आपके पास, जिसमें मैंने डिफरेंट वो दिखाया था कि क्या क्रोनोलॉजी इसका। सर वो कुछ नहीं है, हेडिंग्स वगैरह इसमें कुछ नहीं है। आमतौर जो आप ईथोस थीसिस डाउनलोड करेंगे ना अपनी फील्ड के अंदर, तो आप देखेंगे कोई हेडिंग्स नहीं है उसमें, लेकिन उसमें सेक्शन इस तरह बने होते हैं कि कभी मेथोडोलॉजी की बेस पे डिवाइड किया होता है उसको, कभी उसको उसके मतलब इरा के साथ के 20वीं सदी से लेके आज तक के बारे में जिस तरह लोगों ने काम किया है। ये सर आपकी मर्जी है इसमें, या आपके सुपरवाइजर आपको बेहतर गाइड कर सकते हैं, या अगर वो आप सब जैसे लोग कह रहे थे वो गाइड नहीं कर रहे तो देन इट्स अप टू यू। तो फिर आप लोगों का काम पढ़ लें, वहाँ से आपको आइडिया हो जाएगा कि उन्होंने किस तरीके से उसको ऑर्गेनाइज किया। डॉक्टर हसन साहब, मेरा आपसे ये सवाल है कि क्या लिटरेचर रिव्यू पर पीएचडी की जा सकती है? नहीं सर, इसका वन लाइनर जवाब ये है कि नहीं की जा सकती। नहीं, लिटरेचर रिव्यू के अंदर आप सिर्फ एग्जिस्टिंग काम को पढ़ के उसमें गैप आइडेंटिफाई करते हैं, फिर पीएचडी आपको दूसरा सवाल मेरा ये है फिल करने पर मिलती है। दूसरा सवाल मेरा ये है कि बीएस प्रोग्राम जो शुरू किया गया है उस पर पूरा एक सेमेस्टर जो है वो सारा का सारा रिसर्च मेथडोलॉजी और ये तमाम जो हम ट्रेनिंग में सीख रहे हैं वो पूरा सेमेस्टर ही उसके ऊपर होना चाहिए, ताकि जब वो स्टूडेंट हमारे बीएस कर लें और डायरेक्ट पीएचडी में जाएं तो उन्हें ये पहले से ये सारी बातें मालूम हो, क्योंकि जब वो पीएचडी के लिए डायरेक्ट जाएँगे तो उन्हें तो ये बातों से वो लाइलम होंगे। तो मेरा ये मशवरा है कि बीएस में लास्ट सेमेस्टर ख़ास तौर पर रिसर्च मेथडोलॉजी और उससे एसोसिएटेड जितने भी टॉपिक्स हैं या सब्जेक्ट्स हैं या डिसिप्लिन्स हैं उन पर मुश्तमिल होना चाहिए। थैंक यू वेरी मच। ये गालिबन है आखिरी दो सेमेस्टर इसी के हैं। सर ये हैं आमतौर पे, ये अगेन ये थोड़ा पॉलिसी का भी है और ये आप जिस फील्ड के अंदर काम कर रहे हैं उस आई मीन जो आपके कॉलेज या इदारा पढ़ाता है उस पर भी डिपेंड करता है। इंजीनियरिंग के अंदर हम ये है वहाँ पर है आखिर पे हमने जो तौर पर ट्रीट होता है और वो पूरा साल बचे उसको उस प्रोजेक्ट को पढ़ते हैं। जी बिल्कुल ऐसे ही है डॉक्टर, ऐसे ही है।
आखिर में उन्होंने वो करना है अपना थीसिस भी, और उससे पहले रिसर्च मेथोडोलॉजी पढ़ाई जाएगी। लेकिन जहाँ पर आप है, अगर नहीं है तो आपको एफर्ट करने की है कि आप पॉलिसी में चेंज करें, और करिकुलम की चेंजेस थोड़ी सी मुश्किल होती है लेकिन हो जाती है एक दो साल अगर आप उसको केस सही डिफेंड करें अपनी जो भी एक्रेडिटेशन या स्टैट्यूटरी बॉडीज होती है। डॉक्टर साहब अब्दुल अजीज, मेरा सब्जेक्ट सोशियोलॉजी है। जी सर। ये हमने जो अपने टीचर से पढ़ा है उसमें एक मेरे साथी ने सवाल किया, उसके हवाले से मैं ये ऐड करना चाहूँगा। किसी भी रिसर्च को अगर आप लिटरेचर रिव्यू के हवाले से रीड कर रहे हैं तो उसकी चार चीज़ों को ज़रूर जो है ना वो नोट कीजिए। नंबर वन, व्हाट वाज द टॉपिक और ऑब्जेक्टिव ऑफ द स्टडी, द मेथड दे हैव यूज्ड, एंड व्हाट वाज द कंक्लूजन। तो ये तीन और ये चार चीज़ें जो हैं इनको जो है वो ज़रूर नोट करके उसके अंदर इनकॉर्पोरेट करना चाहिए। और ये रिसर्च की है सारी। आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, मोहम्मद एजाज फ्रॉम एमयो कॉलेज। सर एक क्वेश्चन पूछना था। आवाज आ रही है? माइक म्यूट कर लें बाकी लोग अपने। थैंक यू। जी सर, क्वेश्चन ये था कि साइटिंग या रेफरेंसिंग के लिए जो सॉफ्टवेयर्स हैं उनमें आप सर कौन सा यानी रेकमेंड करेंगे, एंड नोट या कोई इस तरह से यानी साइटेशन के लिए? माजरत, मैं भूल गया इसके बारे में बात करना। एंड नोट भी अच्छा है, एक नया सॉफ्टवेयर है मेंडले के नाम से, मैं यहाँ पर टाइप कर देता हूँ आपके लिए, वो मुझे बड़ा अच्छा लगा, मैं खुद भी उसको यूज़ करता हूँ, फ्री भी है वो, और वो बड़ी ज़बरदस्त चीज़ है। मैं देखता हूँ अगर अवेलेबल है अभी मेरे पास लैपटॉप में तो। सर नाम, सर नाम ज़रा बता। मैं सर मैं लिख नहीं पा रहा, पता नहीं क्यों, आई डोंट नो सर। टीम्स के अंदर कुछ टेक्निकल ग्लिचेस हैं जिसकी वजह से सर बार दफा होता है कि जो चैट बॉक्स है वो इनएक्टिव हो जाता है, हम नहीं लिख पा रहे होते। मेरा भी अभी इनएक्टिव ही हो रहा है सर। स्पेलिंग बता दें सर। एम ई एन डी एल ई वाई। एम ई एन डी एल ई वाई। ठीक है सर, मैं आपको अपनी स्क्रीन शेयर करता हूं, मैं दिखा देता हूं। जी सर, जी सर, थैंक यू। लेकिन सर हार्ड एंड फास्ट टूल तो नहीं हो सकता ना, क्योंकि जनरल कहते हैं कि आप इसमें करें और फिर हमें उसको मुताबिक चेंज करना पड़ता है। तो एंड नोट में एडवांटेज ये है कि आप उसे इजीली ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं। सर ये मेंडले का फायदा ये है कि आप उसको एक बार डाउनलोड कर लें और आपकी जिंदगी आसान हो जाएगी, रेफरेंसिंग करना बिल्कुल आपके लिए इजी हो जाएगा। क्या आप मेरी स्क्रीन देख सकते हैं? कैन यू सी दिस? जी सर। सर ये मेंडले का डेस्कटॉप है, इसके अंदर आप अपने सारे पेपर्स के पीडीएफ भी ऐड कर सकते हैं, और उसके बाद आप इसकी जब वर्ड ओपन करेंगे वर्ड फाइल तो वहाँ पर उसका आइकॉन भी आ जाएगा, तो आप इसको अपने वर्ड से ऑटोमेटिकली कनेक्ट हो जाता है ये, और आपके पास इसके डिफरेंट फोल्डर होते हैं। थोड़े से ट्यूटोरियल जो आप अटेंड कर लें यूट्यूब पर तो यू विल लव इट। एक्चुअली मेंडले बहुत अच्छी चीज है, रेफरेंसिंग इससे बिल्कुल इजी हो जाती है, प्रॉब्लम ही खत्म हो जाती है मैनुअल। और मैं एक चीज बताना भूल गया माधुर के साथ कि कभी भी रेफरेंसिंग आपने मैनुअली नहीं करनी, कभी भी नहीं करनी, हमेशा आपने मेंडले यूज करें, एंड नोट यूज करें, या वर्ड की अपनी जो है उसको यूज करें। मैनुअली एमएलए भी जो है इसमें है मेंडले में? सर मेंडले में सब कुछ है, you name it, it has everything. आपने कभी भी जो है referencing वो manually नहीं करनी, ये इसको आप लिख लें, एक दो दिन इस सॉफ्टवेयर को सीखने पर लगा दें, एक दो दिन YouTube से ट्रेनिंग ले लें, अपने स्टूडेंट को साथ बिठा लें कि बेटा आप भी सीखें मैं भी सीखता हूँ, कोई मसला नहीं है, स्पेंड अ वीक ऑन इट, मैक्सिमम एक वीक लगेगा, आपकी रिमेनिंग एकेडेमिक लाइफ आसान हो जाएगी बिकॉज आपकी सारी ऑटोमेशन होगी इसके। आपने जो भी रेफरेंस देना है आप सिंपल क्लिक करेंगे, वो आप डॉक्यूमेंट पढ़ भी सकते हैं अगर उसका पीडीएफ अवेलेबल है, अदरवाइज आप उसको वर्ड के अंदर आप ऑलरेडी उसका वो आ जाएगा, उसमें टैब आ जाएगी मेंडले। मेरा थोड़ा सा वर्ड स्लो हुआ है, अदरवाइज आई वुड हैव शोन यू द एग्जीक्यूशन ऑफ मेंडले। मेंडले इज ब्यूटीफुल। बहुत अच्छा लेक्चर, वेरी बहुत शुक्रिया। और सर फॉर इनवाइटिंग मी, आई नीड टू कंफर्म, कैन यू हियर माय वॉइस? Yes sir, it's loud and clear sir. Okay, yes, can sir. You see my screen? Sure sir, right, sir. Okay sir, thank you so sure. much.
So audience, I formally welcome to all for joining this wonderful training session on data collection tools and techniques. So my name is Dr. Abnawaz Lodhi, and I'm associated with the University of Central Punjab as associate professor. I'm also visiting research scholar at the MoMA College of Business, University of South Florida, United States of America. And I have vast teaching, training, and research experience in Pakistan, Malaysia, Indonesia, Philippines, Turkey, Kazakhstan, Netherlands, Saudi Arabia, and United States of America. So my area of interest is information system and electronic business. I have expertise on different quantitative and qualitative data analytical techniques. For example, NVivo software, MaxQDA, and Atlas TI for the qualitative data analysis, and SPSS, Smart PLS, AMOS, M+ for the quantitative data analysis, particularly the structure equation modeling technique. So I have expertise in all these kinds of software and quantitative and qualitative data analytical techniques. I'm also certified trainer of NVivo software in Asia-Pacific regions. There are only four people in Pakistan who are the certified trainer of NVivo software. I'm one of them. So this is the reason that more than 50 universities invited me in different countries where I trained thousands of doctors, professors, PhD scholars, PhD students, and other professional researchers, principal investigators. For example, in 2019, University of South Florida, USA, United States of America, they invited me. I went there and I trained the professors from different states of America. So it was very wonderful training session on qualitative research and data analytical techniques. So similarly, in the same year, 2019, Başakşehir University, Turkey, they invited me. And it was the pre-conference workshop, and people from 23 different countries, they attended my training sessions on qualitative research and data analytical techniques. Similarly, King Abdulaziz University, Saudi Arabia, they invited me on the Harvard University USA funded project. And I went there and I performed Umrah. And it was very wonderful training session and very wonderful tour. In 2017. Similarly, UUM University Utara Malaysia, they invited me for the series of training workshops and for the quantitative and qualitative data analytical techniques. So people from 35 different countries, they attended my different training workshops. Before COVID-19 in 2020, UIB, University of International Business, Almaty, Kazakhstan, they invited me, and I trained the professors from different universities of Kazakhstan and Russia. So Kazakh and Russian professors attended my training sessions. So now, audience, come to the point. Today we are going to discuss the data collection methods in both quantitative and qualitative research. So we start from the observation. When we talk about observation, ऑब्जर्वेशन का मतलब है कि आपने कोई चीज़ ऑब्जर्व करनी है, देखनी है. अल्लाह ताला ने डेटा कलेक्शन का जो टूल लगाया, आपकी जो आंखें हैं, उससे बहुत सारी इंफॉर्मेशन जाती है हमारे ब्रेन में, जहाँ एनालिसिस होता है, जहाँ बहुत सारे सॉफ्टवेयर तो कुछ भी नहीं है. ये जो ब्रेन है, इन्होंने ये सॉफ्टवेयर डिज़ाइन किए हैं, प्रोग्राम किए हैं, और वो उस जो माइंड आपका होता है उसके अंदर इतना ही टाइप का एनालिसिस होता है, क्वान्टिटेटिव, क्वालिटेटिव, और फिर हम कोई डिसीजन मेकिंग करते हैं, रिजल्ट्स की तरफ मूव करते हैं. सो ऑब्जर्वेशन हम करते हैं, देखते हैं, चीज़ों को ऑब्जर्व करते हैं, सराउंडिंग्स को ऑब्जर्व करते हैं, और जो चीज़ें नज़र आ रही होती हैं उसको उस एनालिसिस करते हैं और किसी एक रियलिटी पे आप पहुंचते हैं. सो व्हेन वी टॉक अबाउट ऑब्जर्वेशन, देयर आर डिफरेंट मेथड्स ऑफ कंडक्टिंग ऑब्जर्वेशन. जब आप ऑब्जर्व करते हैं सराउंडिंग्स को, चीज़ों को देखते हैं, जो कुछ आपने देखा होता है उसको पेपर पर लिख लेते हैं, और जो जिस पेपर पर लिखते हैं उस पेपर को हम कहते हैं फील्ड नोट्स. ऑब्जर्वेशन नॉर्मली हम क्वालिटेटिव रिसर्च में अप्लाई करते हैं. रिसर्च की टू टाइप्स हैं, क्वांटिटेटिव रिसर्च एंड क्वालिटेटिव रिसर्च.
क्वांटिटेटिव रिसर्च में हम क्या करते हैं, थ्योरी को टेस्ट करते हैं, जो प्रिंसिपल्स हैं जनरलाइजेबल एक्सेप्टेड प्रिंसिपल्स उनको टेस्ट करते हैं। कोई भी आपकी फील्ड है, आप पर्टिकुलरली अगर हम बात करें सोशल साइंसेज की, जिसमें इकोनॉमिक्स है, मैनेजमेंट साइंसेज है, सोशियोलॉजी है, बहुत सारे डिसिप्लिन हैं, उसमें ऑब्जर्वेशंस का एक बड़ा इम्पॉर्टेंट रोल है। इवन दो अगर हम बात करें नेचुरल साइंसेज की, तो उसमें भी ऑब्जर्वेशंस, आप एक्सपेरिमेंट्स करते हैं, आप डिफरेंट केमिकल्स डालते हैं और उसके बाद माइक्रोस्कोप से या जो भी आपको, जो भी आप यूज़ करते हैं डिवाइस, उस पर ऑब्जर्व करते हैं, डिफरेंट आपकी ऑब्जर्वेशन आती हैं कि अच्छा ये केमिकल हमने मिक्स किया या ये पर्टिकुलर वायरस है, इस पर हमने ये चीज़ डाली है, तो उसके आउटकम्स क्या निकले हैं। तो आप सारा डाटा थ्रू ऑब्जर्वेशन कलेक्ट कर रहे होते हैं और जो चीज़ ऑब्जर्व कर रहे होते हैं उसको आप फिर रिकॉर्ड करते हैं और उस पर टेस्ट लगाते हैं डिफरेंट टाइप्स के, और उसके बाद आप फिर किसी कंक्लूजन की तरफ, किसी रियलिटी की तरफ मूव करते हैं। सो व्हेन वी टॉक अबाउट ऑब्जर्वेशन, दिस इज़ वेरी फेमस इन बोथ नेचुरल एंड सोशल साइंसेज डिसिप्लिन। सो इसको कैसे कंडक्ट किया जाता है, इसके लिए हम एक एक्टिविटी करेंगे ऑब्जर्वेशन के लिए। आई वॉन्ट टू शो यू सम स्लाइड्स। सो उस पर आपने डिफरेंट पिक्चर्स हैं, आपने उन पिक्चर्स को ऑब्जर्व करना है और उसके बाद जो कुछ आप ऑब्जर्व करेंगे उसको पेपर पे आपने लिख लेना। सो दिस इज द एक्टिविटी, आई एम गोइंग टू स्टार्ट दिस एक्टिविटी। सो देर आर डिफरेंट स्टेप्स ऑफ कंडक्टिंग दिस ऑब्जर्वेशनल एक्टिविटी। सो द फर्स्ट स्टेप इज टू ऑब्जर्व दिस पिक्चर। पहले स्टेप में इस पिक्चर को आपने ऑब्जर्व करना है, इसको देखना है। जो भी पिक्चर आपके सामने, लेट्स सपोज कि ये फर्स्ट पिक्चर है, इसको आपने देखना, और उसके बाद सेकंड स्टेप में वट एवर यू हैव ऑब्जर्व फ्रॉम दिस पिक्चर, जो कुछ भी आप इस पर ऑब्जर्व करेंगे उसको आपने लिखना है पेपर पे, डॉक्यूमेंट पे लिखना है। यू कैन राइट सम पोइट्री, शेर व शायरी लिख सकते हैं, आप कोई कोटेशन लिख सकते हैं, आप किसी का कॉल लिख सकते हैं, और या आप जो कुछ आपको नज़र आ रहा है इस पिक्चर में आप उसको भी लिख सकते हैं, या इसके पीछे क्या स्टोरी है या इसके हिडन मीनिंग्स क्या हैं इस पिक्चर के पीछे, मतलब कि वो जिसको हम कहते हैं ना बिहाइंड दिस पिक्चर क्या स्टोरी है, उसको भी आप लिख सकते हैं। इट डिपेंड्स अपॉन यू, सो दिस इज़ योर ओन चॉइस। नाउ आप वन बाय वन आई विल बी मूविंग टुवर्ड द नेक्स्ट स्लाइड्स आफ्टर द फर्स्ट स्लाइड। सो डेफिनेटली यू विल बी गिवन सम टाइम टू ऑब्जर्व दिस पिक्चर एंड यू नीड टू राइट द थिंग्स वट एवर यू ऑब्जर्व फ्रॉम दिस पिक्चर यू नीड टू डॉक्यूमेंट, आपने उसको डॉक्यूमेंट करना है, उसको लिखना है पेपर के ऊपर। सो योर टाइम इज स्टार्टेड नाउ, दिस इज द फर्स्ट पिक्चर एंड यू हैव ओनली 20 seconds, सो प्लीज काइंडली ऑब्जर्व दिस पिक्चर, एक्सट्रैक्ट डिफरेंट थीम्स एंड राइट द थिंग्स, द स्टोरी, द फ्रेज, द सेंटेंस ऑन द पेपर। Okay, now I'm moving toward the next slide, please. You need to observe this picture, extract different themes, and write the story on the paper. So I'm moving toward the next slide, please.
Okay, moving towards the next slide. Quickly observe this picture, extract different themes, and write the story on the paper. So, may I have the last slide, please? This is very wonderful, amazing, unbelievable. So, what you need to do, you need to observe this picture, extract different themes, and write the story on the paper. Quickly, last 20 seconds. Okay, audience, now I'm coming toward the first slide, please. And now this is your time. House is open for all. You need to, in a very respectful manner. Assalamu alaikum, sir. Walaikum assalam. Walaikum, sir. Walaikum assalam. Khaliq ur Rahman is a professor. Government has been in the college. Jee, jee, sir. Pehla jo sir, wo सर्चिंग डेस्टिनी दीदी फर्स्ट पिक्चर के बारे में बताइएगा जी दोबारा बोलिए सर्चिंग डेस्टिनी सर्चिंग डेस्टिनी मंजिले मकसूद की तलाश मंजिले मकसूद की तलाश वंडरफुल सर थैंक यू सो मच जी एनीवन सर मैं सर मैं आई ऐड समथिंग दीदी सर सर द फर्स्ट पिक्चर इज अबाउट अ फैक्ट्री व्हिच इज डंपिंग केमिकल्स इनटू द नियर बाय कैनाल That's great, it's sir. About pollution. So, okay, there is a factory which is dumping wastage and also creating or spreading the pollution in the environment. Yes. Thank you so much, yes. sir. Yes. Yes. Yeah. May yes. I tell you, sir? Please, sir, please show. It shows factory area, river, okay. and garden looking around. Oh, that's great. Aapko, sir, you are very sir, positive. Written, aapko, sir. Factory. और गार्डन भी नजर आया अच्छा सर सर जदीद इकोनॉमिक तरक्की और नेचर जदीद तरक्की और नेचर दैट्स ग्रेट सर थैंक यू सो मच सर आई वुड लाइक सर सर डिस्कशन के दौरान साथ-साथ वो पिक्चर शेयर करते जाएं दोबारा सर हां जी फिर वो मुझे बंदे नहीं नजर आएंगे चले ठीक है नो प्रॉब्लम I can share this. जी जी डॉक्टर साहब मैं बोल सकता हूँ सर ये जी जी सर बोलिएगा जी जी मैं डॉक्टर खालिद महमूद इस्लामिया कॉलेज से जी जी सर असल में ना लोधी साहब गुजारिश ये है कि जो तस्वीर है ना वो एक तो ये है उसका पर्सपेक्टिव हम सब देख रहे हैं अपने अपने एंगल से फैक्ट्री नजर आ रही है उसके साथ वो जो ड्रेन है वो भी नजर आ रही है लेकिन जो फोटोग्राफर होता है उसने जिस चीज़ को फोकस किया है वो गुलाबी फूल है और ये आगे उसके झाड़ियां हैं जो उसकी है वो कांटे हैं वांटे सारा कुछ तो असल में तो वो इसको इसकी इसको इस हालत को वो दिखाना चाह रहा है ना तो फोकस में ये चीज़ें हैं तो हम ये देख सकते हैं उसके बिहाइंड में डेफिनेटली एक स्टोरी है ये फैक्ट्री की और सब कुछ की लेकिन उसके आगे आप देख सकते हैं कि ना उसने जो दिखाना चाहा है वो फूल खिले हुए हैं ऐसी हालत सर वंडरफुल सर यू आर वेरी ब्यूटीफुल ये चाह रहा है एनवायरमेंटल पोल्यूशन इज पोल्यूटिंग टू द ब्यूटीफुल एनवायरमेंट बिल्कुल ठीक है यू आर एब्सोल्युटली राइट कि एनवायरमेंट इफेक्ट सर एक्टिव का इफेक्ट आ रहा है एनवायरमेंट पे बिल्कुल ठीक है एक इसका दो किस्म का ऑब्जर्वेशन एनालिसिस है एक इसका थीमेटिक है और एक इसका कंटेंट है इस पिक्चर में ये बात दिखाई गई है कि सिटी रूम्ड आफ्टर डिस्ट्रक्शन पीपल आर
managing the crisis. Lindell Hotel is to be seen here, which means it's a big city and the situation is of after destruction. Okay, people are managing the crisis. People are managing the crisis after destruction. Landsliding, sir, or flooding, or after flooding, the house distorted. Landsliding after flooding. Oh, that's great, sir. You are absolutely right. Thank you so much. Bridge construct कर रहे हैं, bridge भी कर रहे हैं। जी, bridge construct कर रहे हैं। You are absolutely right, sir. So kindly दूसरों को भी मौका दीजिएगा। जी, what about this particular picture? ये जनाब एक गांव है जो के सैलाब के जद में आया हुआ है, हर तरफ सैलाब का पानी पानी है। बिल्कुल ठीक है, सैलाब का पानी है, फ्लड है। लाइफ कैन फ्लोरिश विद द डिजास्टर बिल्डिंग। जी, थैंक यू सो मच। अच्छा सर, इसमें एक्सक्यूज मी सर, एक्सक्यूज मी सर, जी जी सर बोलिए। सर, इसमें एक बहुत अच्छा मैसेज ये मिल रहा है कि यहाँ पे जो ट्री प्लांटेशन है ना, उसने जो हमारा मखसूस एरिया उसको प्रोटेक्ट किया हुआ है। इर्द गिर्द नो डाउट पानी पानी है, लेकिन जो आगे अगला जो एरिया है वो उसने इसको ब्लॉक किया हुआ है ट्री बेल्ट ने। बिल्कुल ठीक है, जो ट्री बेल्ट है उसने प्रोटेक्ट किया हुआ है लाइफ को, लोगों को, बिल्कुल सेंटर में। यू आर एब्सोल्युटली राइट सर, थैंक यू सो मच। जी, एनीवन एल्स? इम्पोर्टेंस ऑफ फॉरेस्ट इन आवर डेली लाइफ। अगर जंगलात जितने ज्यादा होंगे, जितने ज्यादा जंगलात होंगे तो हम फ्लड वगैरह या किसी और इस किस्म के क्राइसिस से निपट सकते हैं। वंडरफुल सर, थैंक यू सो मच सर। जी, व्हाट अबाउट दिस पर्टिकुलर पिक्चर? जी, काइंडली दूसरों को भी मौका दीजिएगा। जी, क्रिएटिविटी कैन क्रिएट वंडर, इट इज शोइंग वन लाइफ बैडली अफेक्टेड बाय वंडरफुल पोल्यूशन। अमेजिंग। जी प्लीज। जी जी सर, सर क्रिएटिविटी कैन क्रिएट वंडर्स, क्रिएटिविटी कैन क्रिएट वंडर्स, ओके दैट्स फाइन। जी ओके, माइक्स को म्यूट कर लीजिएगा। जी, पीछे से आवाजें आ रही। ओके, व्हाट अबाउट दिस पर्टिकुलर पिक्चर? क्यू ऑफ डक्स, डक्स मूविंग, नेचर टीचेस डक्स। Great sir, wonderful. जी, anyone else? So leadership ability and following in a queue to leadership. इसमें सर अभी previous अगर natural leading sir, इसमें previous slide mind में रखें तो उसमें हमने ये देखा कि ये water floods ने जहाँ पे life को disturb किया है वहाँ दूसरी species के लिए वही flood जो है वो एक life की हैसियत भी रखता है और उसमें वो ये flourish कर रही है दूसरी species। बिल्कुल ठीक है, जिस तरह कोविड है उसमें बहुत सारे लोगों ने बिजनेस किया, पैसे कमाए, तो एक के लिए डिजास्टर है, थ्रेट है, दूसरे के लिए अपॉर्चुनिटी है। वंडरफुल सर। जी, दैट्स मूविंग एंड फॉलोइंग इन अ क्यू टू द शोर, यू आर एब्सोल्युटली राइट सर, वंडरफुल, अमेजिंग। जी प्लीज, नेचर लाइक डिसिप्लिन, नेचर लाइक डिसिप्लिन, अमेजिंग सर। जी ओके ऑडियंस, नाउ वी आर मूविंग टुवर्ड द लास्ट पिक्चर। जी, कुछ पिछले बारे में बात करना चाह रहे हैं आप? ओके, लास्ट पिक्चर पे बात करते हैं। जी, नाउ दिस इज योर टाइम, यू कैन आस्क। टेक्नोलॉजी कैन प्रोवाइड सॉल्यूशंस, ओनली टेक्नोलॉजी कैन प्रोवाइड सॉल्यूशंस। ओके, ओनली, दिस इज सर योर आर्गुमेंट, यू कैन से ओनली टेक्नोलॉजी कैन प्रोवाइड सॉल्यूशंस। ओके, दैट्स फाइन। जी, एनीवन एल्स? सर, इसमें आ रहा है कि वक्त की बचत, एक ही वक्त में साथ साथ ठंडा भी हो रहा है। बेस्ट यूज ऑफ टाइम, जरूरत इजाद की माँ है, नेसेसिटी इज द मदर ऑफ इन्वेंशन। वाओ, क्या बात है, नेसेसिटी इज द बेस्ट यूज ऑफ टेक्नोलॉजी, यूजिंग, ओके, यूजिंग टेक्नोलॉजी। सर, क्या मैं बात कर सकता प्रॉब्लम? जी जी सर, बात कीजिएगा। सर, मैंने जो ऑब्जर्व
ऑब्जर्वेशन की है इस तमाम एक्सरसाइज में, तीन चीजें मुझे नजर आई हैं। एक तो व्यूअर जो है अपने एंगल के मुताबिक चीजों को इंटरप्रेट करता है और हर एक की ऑब्जर्वेशन चेंज हो रही है तमाम की विद द चेंज ऑफ बैकग्राउंड एंड पर्सपेक्टिव। और अकॉर्डिंग टू द मेथड जो यूज कर रहे हैं, कोई कैमरे की मदद से देख रहा है या कोई उसे ब्यूटी की नजर से देख रहा है, तो इंटरप्रिटेशन वाइडली चेंज हो रही है, मेरी ऑब्जर्वेशन ही है। बिल्कुल ठीक है सर, यू आर राइट। ऑब्जर्व कोई भी टेक्निक जो होती है परफेक्ट नहीं होती। एक डाटा कलेक्शन टेक्निक के अगर एडवांटेजेस हैं, दूसरे उसके डिसएडवांटेजेस भी हैं। डेफिनेटली आप सम टाइम रिसर्च में भी बायस्ड होते हैं, आपका एक्सपीरियंस, आपका नॉलेज, वो सारी चीज़ें आपको किसी रियलिटी की तरफ जो है वो लीड करता है और आप सम टाइम बायस्ड डिसीजन करते हैं। तो जिसका जितना नॉलेज है, जिसकी जितनी अक्ल है, वो चीज़ उस चीज़ की इंटरप्रिटेशन भी वो वैसे ही करता है। आप एक पिक्चर एक शख्स को दिखाएं, डिफरेंट एज के लोगों को दिखाएं, हर बंदा आपको डिफरेंट स्टोरी बताएगा। इवन के जेंडर वाइज आप ऑब्जर्वेशन बदल जाती है। तो ये रियलिटी वेरी करती है डेमोग्राफिक वाइज भी, एरिया वाइज भी, और आपके जेंडर वाइज भी, और सिनेरियो वाइज भी, कॉन्टेक्स्ट वाइज भी, ये सारी चीज़ें बदल जाती हैं। ऑब्जर्वेशन के अंदर बहुत सारी लिमिटेशन होती हैं। सो थैंक यू सो मच फॉर दिस वंडरफुल एक्सरसाइज। यूज टेक्नोलॉजी इज प्रॉब्लम इन डिफरेंट पर्सपेक्टिव। यू आर राइट सर, यूज ऑफ टेक्नोलॉजी कैन ईज द प्रॉब्लम्स, टू सॉल्व द प्रॉब्लम्स इन डिफरेंट पर्सपेक्टिव। यू आर वंडरफुल सर, थैंक यू सो मच। यू पीपल आर वेरी अमेजिंग पीपल एंड आई एम वेरी हैप्पी आफ्टर दिस पर्टिकुलर एक्टिविटी, सो थैंक यू सो मच। सो दिस इज़ द ऑब्जर्वेशन एक्टिविटी। अब जो चीज़ आप ऑब्जर्व करते हैं ना, उसको पेपर पर लिख लेते हैं, ठीक है ना। वट एवर यू हैव ऑब्जर्व, आप जब उस पर जाते हैं, मैं अभी ना स्क्रीन को स्टॉप कर रहा हूँ शेयरिंग को, तो काइंडली आप परेशान ना हो जाइएगा। मैं एक चीज़ आपको शेयर करना चाह रहा हूँ एंड विच इज़ रिलेटिंग टू एथनोग्राफिकल रिसर्च। जो लोग एंथ्रोपोलॉजिस्ट होते हैं, एथनोग्राफिकल रिसर्च करते हैं, वो इस टेक्निक को बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं, ठीक है, ऑब्जर्वेशन को बहुत यूज़ करते हैं। इस एथनोग्राफी में ना मेरी पूरी वर्कशॉप अवेलेबल है, यूनिवर्सिटी ऑफ साउथ फ्लोरिडा ने करवाई थी, और उसकी जो पूरी वीडियो है वो अवेलेबल है। अच्छा, एथनोग्राफिकल जो रिसर्च है उसमें आप क्या करते हैं कि एक पार्टिकुलर कल्चर में जाते हैं और उसमें जाके आप उस कल्चर का हिस्सा बनते हैं। जिस तरह जिस पोजीशन में वो लोग बैठे हुए हैं, तो ये जो रिसर्चर है सेंटर में, ये भी उसी पोजीशन में बैठा हुआ है। जो कुछ उन्होंने पकड़ा हुआ है वो वैसे ही उसी पोजीशन में है। तो डिफरेंस क्या है कि आपको नज़र आ रहा है कि वो उनकी शक्लों से पता लग रहा है कि वो उस कल्चर के लोग हैं। आपने नेशनल ज्योग्राफिक चैनल पे ये स्टडीज़ देखी होंगी, एथनोग्राफिकल के कैमरा लेके जाते हैं, आप उधर स्टे करते हैं, उनके साथ इंटरेक्ट करते हैं, और वो पर्टिकुलर कल्चर जो है उससे आप थ्योरी निकालते हैं, उनके उनका बिहेवियर, उनकी लैंग्वेज, उनकी कम्युनिकेशन, उनका एटीट्यूड, ये सारी चीज़ें आप मेजर करते हैं और एक नई थ्योरी, कल्चरल थ्योरी जो है वो डेवलप करते हैं। क्वालिटेटिव रिसर्च में एथनोग्राफी की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। अब तो एथनोग्राफी भी डिजिटल आ गई है, जिसको हम डिजिटल एथनोग्राफी कहते हैं या इसको हम नेटनोग्राफी कहते हैं। इंटरनेट पे जो एथनोग्राफिकल स्टडी होती है, डिजिटल ग्रुप्स के अंदर रिसर्चर जाता है, उस ग्रुप के अंदर ऑब्जर्वेशन करता है, उन लोगों के कल्चर में रास्बास जाता है, और फिर उसके बाद एक नई थ्योरी, एक नई रियलिटी वो लेके निकलता है उससे। तो ये देखें, ये बड़ी एक इंटरेस्टिंग स्टडी होती है जिसको हम एथनोग्राफी कहते हैं। जिस तरह ये देखें, आपको पिक्चर में एक रिसर्चर नज़र आ रही है, सो शी इज़ सिटिंग और बाकी सारे स्टैंडिंग पोजिशन में हैं ये लोग, और ये देखें उनके बर्तन और वो सारी चीज़ें, और जो कुछ वो ऑब्जर्व कर रही है एक डॉक्यूमेंट पर लिखती जा रही है। तो ये जो डॉक्यूमेंट है उसके पास, ये क्या है, फील्ड नोट्स हैं। तो जब आप ऑब्जर्व करते हैं तो अपनी ऑब्जर्वेशन को आप लिखते जाते हैं। तो इसी तरह देखें, पंजाब का कल्चर है, आप कल्चरल स्टडीज़ करें, एथनोग्राफिकल स्टडीज़ करें, तो आपको लाहौर का अपना कल्चर है, तो आई एम लाहौरी, तो मुझे बड़ा पसंद है लाहौर, कहते हैं ना लाहौर लाहौर है, तो वाकई वो लाहौर लाहौर है। उसका कल्चर, उसकी बातें, उसके लोगों का स्टाइल, उनका एक्सेंट, उनकी गुफ्तगु, जिंदा दिलाने लाहौर जब हम बात करते हैं ना, तो कब्र तक साथ निभाते हैं लाहौरी लोग जो हैं। इनकी एक अपनी फ़िलासफ़ी है, इवन के कब्र के बाद भी सूरह फातिहा पढ़ के ना वैसाले सवाब करते रहते हैं, वो आपकी जान नहीं छोड़ते, तो ऐसे लोग होते हैं, ठीक है। अब तो इनकी अपनी एक फ़िलासफ़ी है, कल्चर है, तो ये कल्चरल स्टडीज़ बहुत सारी होती हैं इस पर। आप कह रहे हैं पंजाबी कल्चर है, बलोची कल्चर है, खैबर पख्तूनख्वा कल्चर है। अब इसमें एथनोग्राफर क्या करता है, जाता है प्रैक्टिकली और डाटा कलेक्ट करता है, वो थ्रू इंटरव्यूज़ भी कर सकता है और थ्रू जो है वो ऑब्जर्वेशन भी। अभी हम बात कर रहे हैं ऑब्जर्वेशन की ना, कली टेक्निक की,
तो ये देखिए, ये जो रिसर्चर है ये क्या कर रहा है, ऑब्जर्वेशन कर रहा है, ये जो कुछ ऑब्जर्व कर रहा है सराउंडिंग से उसको एक डॉक्यूमेंट पे लिखता जा रहा है। और दूसरा ये इनफॉर्मल इंटरव्यूज कर रहा है, जो दो लोग हैं इनके इंटरव्यूज भी कर रहा है और उस पर्टिकुलर कल्चर में जाके और उसको लिखता जा रहा है। और ये जो डॉक्यूमेंट है ये बेसिकली क्या है, फील्ड नोट है। बिकॉज सोशल साइंस में हम रिसर्च लैब्स में नहीं करते, हम फील्ड्स के अंदर जाके करते हैं। सो वी आर द सोशल साइंटिस्ट, मतलब कि उनकी बात कर रहा हूँ, आप में से जो सोशल साइंटिस्ट हैं वो फील्ड्स में जाके रिसर्च करते हैं, लैब्स में जाके नहीं करते। तो जो उनके नोट्स होते हैं उनको भी हम फील्ड नोट्स कहते हैं, लैब नोट्स नहीं कहते। जो वो ऑब्जर्व करते हैं उसको फील्ड नोट्स पे लिखते जाते हैं। अब देखिए फील्ड नोट्स किस किस्म का डॉक्यूमेंट होता है जो ऑब्जर्वेशन वो करते हैं, ये ऐसा जिसके अंदर वो देखें उसने मैप भी बनाया, सिटिंग एरिया कहाँ पर है, लोग कहाँ बैठते हैं, क्या करते हैं, कैसे गपशप लगाते हैं, आप गांव के अंदर जाके ये कल्चरल स्टडी करते हैं तो उसमें डेरे लोगों के कैसे लगते हैं, फैसले कैसे होते हैं, जरगे कैसे लगते हैं, और लोग आपस में अपनी प्रॉब्लम्स के सोल्यूशन के लिए किसके पास जाते हैं, क्या इस तरह की स्टडीज होती हैं, वो पूरे पूरे मैप पूरा स्केच आउट करते हैं, तस्वीर खींचते हैं, आप जो रिसर्चर होता है वो सारी चीज़ें उस पर बनाते हैं। तो ये एक फील्ड नोट्स है, लिखता भी है उसको, इन्फोग्राफिक्स में भी प्रेजेंट करता है, और उसके बाद सारा वो चीज़ों को लिंक अप भी करता है, तो इसको हम फील्ड नोट्स कहते हैं। तो आप ऑब्जर्वेशन में जो डॉक्यूमेंट आउटपुट पे आता है आपके पास उसको हम फील्ड नोट्स कहते हैं। तो ऑब्जर्वेशन की डिफरेंट टाइप्स होती हैं, एक होता है पार्टिसिपेंट्स ऑब्जर्वेशन जिसमें रिसर्चर खुद उस पार्टिकुलर कल्चर में या उस पार्टिकुलर रिसर्च जहाँ पर रिसर्च हो रही होती है उधर जाके उसका पार्ट बनता है, हिस्सा बनता है। और एक होते हैं नॉन पार्टिसिपेंट, नॉन पार्टिसिपेंट में वो थोड़ा डिस्टेंस पे रहता है, यानी कि उस पार्टिकुलर रिसर्च उस पार्टिकुलर एरिया का हिस्सा नहीं बनता, बल्कि ऑब्जर्व करता है थोड़ा सा अनबायस्ड होकर, बाहर रह के उस पार्टिकुलर एरिया से बाहर रह के ऑब्जर्व करता है, तो उसको हम नॉन पार्टी। इसकी बहुत सारी टाइप्स हैं ऑब्जर्वेशंस की, सो आई थिंक दिस पॉइंट इज़ क्लियर टू यू। अगर हम सोशल साइंस की बात करें उसमें भी ऑब्जर्वेशन एक बहुत टेक्निक है, ज़बरदस्त किस्म की टेक्निक है, लोग अप्लाई करते हैं। अगर हम नेचुरल साइंसेस की बात करें तो उसमें तो देखें ना, आप कोई भी एक्सपेरिमेंट करते हैं, आपने जड़ी बूटी भी तोड़ी है बाहर से, उसको स्लाइड्स उसकी बनानी है, माइक्रोस्कोप पे देखनी है, तो आपको डाटा कहाँ से आएगा, आंखों के जरिए ब्रेन में जाएगा, आप उसको ऑब्जर्व करेंगे, जो ऑब्जर्व करेंगे रीडिंग्स निकालेंगे, एक्सपेरिमेंट्स करेंगे, और फिर उसके बाद डाटा उसका एंटर करेंगे, फिर आप वो तजर्बे जो भी करेंगे, आपके पास कंट्रोल ग्रुप है, एक्सपेरिमेंटल ग्रुप है, इंटरवेंशन आप अप्लाई कर रहे हैं, उसके बाद जो भी आपके रिजल्ट्स आते हैं, डिफरेंसेस आते हैं, उसके मुताबिक आपने फिर रिजल्ट जो डाटा जनरेट करेंगे उसको फिर सॉफ्टवेयर में डालेंगे, उस पर टेस्ट लगाएंगे, जिस तरह टी टेस्ट लगता है, नोवा लगता है, एनकोवा लगता है, मैनकोवा लगता है, फ्राइडमैन टेस्ट है, विल्कॉक्सन टेस्ट है, ये सारे डिफरेंशियल हाइपोथेसिस को टेस्ट करने के लिए हम अप्लाई करते हैं कि आया कि डिफरेंस आ रहा है नहीं आ रहा एक्सपेरिमेंट के अंदर। तो नेचुरल साइंसेस के अंदर भी लोग ऑब्जर्वेशंस को यूज़ करते हैं डाटा कलेक्ट करने के लिए, दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट टेक्निक। अब हम चलते हैं नेक्स्ट टेक्निक की तरफ, विच इज़ फोकस ग्रुप डिस्कशन। फोकस ग्रुप डिस्कशन की जब हम बात करें इसका मतलब ये होता है कि लोग सर जोड़ के बैठ जाते हैं एक टेबल पे और उसके बाद आपस में डिस्कशन करते हैं और उससे डाटा जनरेट होता है, उनके डिस्कशन से डाटा आपके पास आता है। दिस इज़ आल्सो द सोर्स ऑफ डाटा कलेक्शन इन क्वालिटेटिव रिसर्च। क्वालिटेटिव रिसर्च जिसमें आप थ्योरी जनरेट करते हैं उसमें भी आप ये टेक्निक ज़रूर लगाते हैं। अच्छा, ज़रूरी नहीं है फोकस ग्रुप डिस्कशन सिर्फ सोशल साइंसेज में किया जाए, बल्कि फिजिक्स के अंदर, केमिस्ट्री के अंदर साइंटिस्ट आपस में बैठ जाएँ और किसी भी पर्टिकुलर केमिकल पे या फिजिक्स किसी न्यूमेरिक पे या किसी प्रॉब्लम पे वो डिस्कशन करें तो वो भी डाटा जनरेट कर सकते हैं। तो नेचुरल साइंसेज में भी आप इसको क्वालिटेटिव रिसर्च के लिए यूज़ कर सकते हैं, उधर भी आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। तो फोकस ग्रुप डिस्कशन एक बहुत इम्पॉर्टेंट और वाइडली जो यूजेबल टेक्निक है, दुनिया के अंदर इसको यूज़ किया जाता है और पर्टिकुलरली क्वालिटेटिव रिसर्च के लिए दिस इज़ वेरी फेमस टेक्निक। मैं एक आपको वीडियो दिखाने जा रहा हूँ फोकस ग्रुप डिस्कशन की, ज़रा देखिएगा, दिस इज़ वेरी वंडरफुल टेक्निक। इसमें ना एक आपके पास मॉडरेटर होता है, मॉडरेटर क्या करता है या करती है, उसका काम होता है प्रॉबिंग करना, उगलवाना इंफॉर्मेशन, प्रॉब करना। प्रॉबिंग का मतलब ये होता है कि कोई ना कोई क्लू देना, या इसका लफ्जी मतलब ये, यानी कि कोनिया मारना, बता के भाई बताओ इंफॉर्मेशन बताओ। तो जब आप एक मॉडरेटर उस सेशन को कंट्रोल करता है या करती है, तो वो क्या करते हैं कि सारे लोगों से वन बाय वन इंफॉर्मेशन निकलवाते हैं। हर बंदा, एवरी वन इज़ कंट्रीब्यूटिंग द डिफरेंट इंफॉर्मेशन। डिफरेंट क्यों होती है कि एक बंदे ने कोई इंफॉर्मेशन बोली है तो दूसरा कहेगा यार आते पहले भी उन्हें बोली है। तो एवरी वन विल ट्राई टू कंट्रीब्यूट समथिंग न्यू। हर बंदा कोई नई बात, नई स्टोरी सुनाने की कोशिश करेगा।
सो द रीज़न इज़ दैट कि जब आप देखें ना, आप खुद भी डिस्कशन में बैठे होते हैं आपस में, जैसा ईद गुजरी या तो फैमिली सिटिंग करते होंगे और उसके बाद सारे लोग गपशप लगाई, मिले, मुलाकात की, अब उस पर लोग बातें करते हैं आपस में, डिबेट करते हैं, डिफरेंट डिस्कशंस करते हैं, तो अब उसमें क्या होता है कि एक बंदा जो कंट्रीब्यूट करता है ना, तो दूसरा बंदा कोई डिफरेंट बात करता है, उसको सेकंड तो करता है लेकिन उस पर एडिशन करता है, वो कहता है मैं आपकी बात सेकंड करता हूँ, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं लेकिन इसको मैं दूसरी एग्जांपल से ये बताता हूँ, और जो कुछ लोग होते हैं सेकंड नहीं करते, वो डिसएग्री करते हैं, तो वो अपना कोई आर्गूमेंट प्रेजेंट करते हैं, अपना क्लेम देते हैं और क्लेम के बाद एविडेंसेस प्रोवाइड करते हैं, आपको कन्विंस करने की कोशिश करते हैं, तो उनके आर्गूमेंट्स डिफरेंट होते हैं, तो इससे क्या होता है कि फोकस ग्रुप डिस्कशन का बड़े बेनिफिट है, एक है वन टू वन इंटरव्यू, कि आप अकेले में किसी का इंटरव्यू करें और डाटा कलेक्ट करें, वो आगे हम डिस्कस करते हैं, तो उस पर भी फोकस ग्रुप डिस्कशन का एडवांटेज ये है कि वन टू वन इंटरव्यू में हर बंदा आपको हो सकता है सेम बातें बताए, रेपिटेशन बहुत ज़्यादा हो, एक का इंटरव्यू किया उसने भी वही बात बताई, दूसरे का इंटरव्यू किया उसने भी वही, क्योंकि पहले बंदे का इंटरव्यू आपने लहदा से किया, दूसरा बंदा वो इंटरव्यू सुन नहीं रहा था, तो इसलिए वो रेपिटेशन बहुत होती है, लेकिन फोकस ग्रुप डिस्कशन में क्या होता है कि हर बंदा कोई नई बात बता, वो कहता यार है तो गल अन्ने भी बोली है, तो आई शुड कंट्रीब्यूट समथिंग न्यू, सो वो हर बंदा नई बात बताता है, तो इस तरह से बहुत सारा डाटा, बहुत सारी इंफॉर्मेशन जनरेट होती है। अब इसमें देखिएगा, मैं एक काम करता हूँ, वो जो टूल है उसके ज़रिए भी थोड़ा सा आपको हाईलाइट करता हूँ कि कौन बोल रहा है पहले, फिर कौन बोल रहा है, तो इस तरह हम चलेंगे, ज़रा देखिएगा, मैं इसको प्ले करता हूँ, आई डोंट नो आपको वीडियो की आवाज़ आ रही है नहीं आ रही, अगर नहीं भी आ रही तो कोई मसला नहीं, आप उनकी लिप्स मूवमेंट देख लीजिएगा, अगर वो बिल्कुल ऐसा ही है तो मैं डिसएग्री करता हूँ, जो टॉक शॉक्स होती है ना वो उसकी आप कह सकते हैं माइनर टाइप तो है फोकस ग्रुप डिस्कशन की, लेकिन एक्चुअल फोकस ग्रुप डिस्कशन नहीं है, क्योंकि उसका पर्पज़ जो होता है वो समटाइम ये नहीं होता कि आपने किसी सोल्यूशन की तरफ जाना है, अब उसका पर्पज़ ये भी होता है कि एक बंदा पार्टी क्या कहती है, दूसरा क्या कहती है, आपस में डिसएग्रीमेंट्स करवाने हैं कि आप बताएं, आप बताएं, आप इस इशू के बारे में क्या कहते हैं, आप क्या कहते हैं, तो अल्टीमेटली उसका जो पर्पज़ होता है वो डिफरेंट होता है जो मीडिया में लोग करते हैं। अच्छा, अब हम चलते हैं नेक्स्ट आगे थर्ड पे, वो है डॉक्यूमेंट रिव्यू। डॉक्यूमेंट रिव्यू का मतलब होता है डॉक्यूमेंट से आपको डाटा मिलता है, किताबों से मिलती है इंफॉर्मेशन, आपको आर्टिकल से, रिसर्च पेपर से इंफॉर्मेशन मिलती है, उसको रिव्यू करते हैं आप, वो भी डाटा कलेक्शन का एक मेथड है, उस पर हम बहुत सारे टेक्निक्स लगाते हैं, एक मेटा एथनोग्राफिकल टेक्निक है वो भी हम यूज़ करते हैं, पार्टिकुलरली लिटरेचर रिव्यू की जो क्वालिटेटिव स्टडीज़ होती हैं उसके लिए, लिटरेचर रिव्यूज़ को सिंथेसाइज करने के लिए एक टेक्निक होती है जिसको हम कहते हैं सिस्टमेटिक लिटरेचर रिव्यू, तो वो भी अप्लाई करते हैं और वो भी इस पर ही अप्लाई की जाती है। तो इसी तरह डिफरेंट टाइप्स के एनालिसिस हैं, मेटा एनालिसिस, वो भी हम आर्टिकल्स पे अप्लाई करते हैं, तो उसका पर्पस भी यही होता है कि रियलिटीज़ जो ऑलरेडी आर्टिकल्स पब्लिश हो चुके हैं उसमें से चीज़ों को निकाला जाए, रियलिटीज़ को निकाला जाए और एक नया आर्गूमेंट प्रेजेंट किया जाए, लोगों को दिखाया जाए कि लिटरेचर इसके बारे में क्या बोलता है। इस तरह डॉक्यूमेंट्स, बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स होते हैं, कुरान पाक जो है वो एक अथेंटिक डॉक्यूमेंट है जो इंसान ने, बल्कि रब्बे कायनात का कलाम है, तो कुरान पाक जो है लोग उस पर रिसर्च करते हैं और उस पर रिसर्च करके बहुत सारे गैर मुस्लिम भी रिसर्च करते हैं, मुसलमान भी रिसर्च करते हैं, कुरान पाक में बहुत सारी रियलिटीज़ हैं, हिडन रियलिटीज़ हैं जो वो तहकीक करके, रिसर्च करके निकालते हैं और अपनी प्रॉब्लम्स के सोल्यूशन के लिए उनको यूज़ करते हैं। तो कुरान पाक में एक वर्ड कितनी दफ़ा आया, मतलब अब सॉफ्टवेयर्स आ गए हैं, डाटा माइनिंग सॉफ्टवेयर्स हैं, टेक्स्ट माइनिंग सॉफ्टवेयर्स हैं, बिजनेस इंटेलिजेंस है, BI जिसको हम कहते हैं, आप मोबाइल कितनी दफ़ा ऑन करते हैं इसका भी रिकॉर्ड बन रहा है आपके मोबाइल के अंदर, एक लॉग क्रिएट हो रहा है, आप किस पेज पे कितनी देर स्टे करते हैं इसका भी एक लॉग क्रिएट होता है, आप किस चीज़ को लाइक करते हैं, किस चीज़ को ओपन करते हैं इसका रिकॉर्ड, इसके रिकॉर्ड के अगेंस्ट ना BI सॉफ्टवेयर लगे हुए हैं, इंटेलिजेंस सॉफ्टवेयर हैं, किस चीज़ को आप लाइक करते हैं वो चीज़ आपको सजेस्ट करता है। अगर आप सोशल मीडिया पे, मतलब मैं प्रोफेसर्स वगैरह से ज़्यादा मेरी इंट्रैक्शन है, फॉरेन प्रोफेसर्स हैं, तो मुझे वो सजेशन भी दे रहा होता है कि इस प्रोफेसर को ऐड कर लो। सो क्यों प्रोफेसर्स भी वो ऐड करने के लिए सजेशन देता है, बिकॉज मेरा पास्ट का बिहेवियर वो देखता है सॉफ्टवेयर। तो इंटेलिजेंस के सॉफ्टवेयर सोशल मीडिया में भी हैं और आपके इंटरनेट पे भी हैं, और वो जब कुकीज़ आपको वो कहता है एक्सेप्ट करें, तो आपकी वो सारी इंफॉर्मेशन उठा लेता है, और इंफॉर्मेशन उठा के आप किसी भी वेबसाइट पर जाएं, अगर उसकी कुकीज़ आप एक्सेप्ट करें तो फिर उस वेबसाइट पे जो बाइंग करने जाते हैं ऑनलाइन, तो आपको उसके मुताबिक वो सजेशन देता है सॉफ्टवेयर खुद ही, कि यार ये बंदे का पास्ट का लाइकिंग डिसलाइकिंग ये है, इस तरह का ये बंदा है, अगर ये चीज़ मैं इसको दूंगा तो ये ख़रीद लेगा। तो सॉफ्टवेयर खुद, इंटेलिजेंस टूल्स लगे हुए हैं,
तो ये सारे सिस्टम्स हैं, ये बेसिकली ये सारा काम जो है डाटा माइनिंग और टेक्स्ट माइनिंग के बेस पे इंटेलिजेंस की तरफ हम मूव करते हैं। तो जो डाटा निकालते हैं छुपा हुआ हिडन डाटा निकालते हैं, टेक्स्ट माइनिंग करते हैं, तो आपके जो व्हाट्सएप मैसेजेस हैं ये सारी चीज़ों का रिकॉर्ड उनके पास है, व्हाट्सएप कंपनी के पास, उस पर एनालिसिस करते हैं। इसी तरह जो आपके मोबाइल फ़ोन कॉल्स हैं या जो भी आपकी एक्टिविटीज़ हैं ये सारी चीज़ों का रिकॉर्ड मेंटेन हो रहा है। अब अगर हम बात करें बुक्स पे इन सॉफ्टवेयर्स को अप्लाई करें और उससे अथेंटिक इन्फॉर्मेशन को निकालें, रियलिटीज़ निकालें, तो आप कुरान पाक पे अगर ये टूल्स अप्लाई करते हैं डाटा एनालिटिकल टूल्स और उसमें रियलिटीज़ छुपी हुई हकीकतें बहुत सारे हकाइक निकालते हैं जो अल्लाह ताला ने इंसानों की भलाई के लिए बेहतरी के लिए जो चीज़ें भी बताई हैं कुरान पाक में, तो उस पर बहुत सारी चीज़ों की फ्रीक्वेंसीज भी आती हैं। जिस तरह वाकीम उसलात वात, नमाज अदा करो, कायम करो और ज़कात अदा करो, तो इसकी रेपिटेशन आती है। नमाज के साथ ज़कात का भी हुक्म आता है, काफ़ी दफ़ा आता है, तो आप उसकी फ्रीक्वेंसीज जनरेट कर सकते हैं। सॉफ्टवेयर्स हैं वो अरबिक लैंग्वेज, कुरान पाक अरबी लैंग्वेज में नाजिल हुआ, तो वो सारी वो चीज़ें वो जो फ्रीक्वेंसी ऑफ वर्ड्स हैं वो निकाल लेते हैं, और स्टैटिस्टिकल बहुत सारे टूल्स हैं, सॉफ्ट टेक्निक्स हैं, आप उस पर वो लगा के तो बहुत सारी रियलिटीज़ निकाल सकते हैं। तो बेसिकली लोग कह रहे हैं, तहकीक कर रहे हैं, कुरान पाक में भी कह रहे हैं और डिफरेंट किताबों पर आप कर सकते हैं। ये सारे जो डॉक्यूमेंट्स हैं, किताबें हैं, इनको हम डॉक्यूमेंट रिव्यू कहते हैं। डॉक्यूमेंट्स निकाल उसमें से कॉन्टेंट एक्सप्लोर करते हैं हम। मेरे पास एक PhD की स्टूडेंट आई, वो इस टाइम गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में, जहाँ एडवर्टाइजमेंट वगैरह ये एड शेड गवर्नमेंट के जाते हैं ना, कॉलेज यूनिवर्सिटीज़ के बाकियों के भी सारे, तो उसको वो डील करती है। तो मुझे वो कहने लगी, सर मैंने ये एनालिसिस करना है, मीडिया मैथ कॉम से मेरा ताल्लुक है। मैंने कहा आपका थीसिस किस पे है? उसने कहा मेरा इस पे है कि ये जो लोग निकलते हैं प्रोटेस्ट करने के लिए, दीन के लिए निकलते हैं लोग ना, कि भाई किसी ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में नाउज़बिल्लाह गुस्ताखी की, तो उसको प्रोटेस्ट करते हैं कि जो एहतजाज करते हैं, तो उनकी तस्वीरें अखबार वाले कहाँ पब्लिश करते हैं? फ्रंट पेज पे करते हैं, अंदर वाले पेज पे करते हैं? अब वो फिर उसका पूरा एनालिसिस था कि भाई अगर फ्रंट पेज पे करते हैं तो उसको कितनी कवरेज मिलती है। अब फोटोज़ को पॉजिटिव एंगल से लिया जाता है या नेगेटिव एंगल से वो कवरेज किया जाता है, और उसकी भी हमने कोडिंग की। फिर उसके ऊपर हमने डिफरेंट टाइप्स के डिफरेंशियल हाइपोथेसिस को टेस्ट करने के लिए टेस्ट लगाए, उन सारी चीज़ों से हमने डाटा जनरेट किया फर्स्ट फेज में। तो इस तरह से ये देखें, जो अखबार है वो भी एक डॉक्यूमेंट है ना, तो हमने डॉक्यूमेंट रिव्यू किया, उसका कॉन्टेंट एनालिसिस किया, उसमें से थीम्स निकाले, चीज़ें निकाली, उसको लेटर ऑन हमने टेस्ट किया। तो इस तरह से लोग किताबों पे और बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स पे रिसर्च करते हैं, दिस इज़ वेरी वेरी कॉमन। सो डॉक्यूमेंट पे रिसर्च भी बहुत कॉमन है। अब हम आगे चलते हैं इंटरव्यूज़ पे। डॉक्यूमेंट पे बात करने के बाद हम आगे बात कर रहे हैं इंटरव्यूज़ पे। इंटरव्यूज़ आल्सो वेरी फेमस टेक्निक ऑफ डाटा कलेक्शन इन क्वालिटेटिव रिसर्च। क्वालिटेटिव रिसर्च में हम बहुत ज़्यादा इंटरव्यूज़ यूज़ करते हैं, पर्टिकुलरली सेमी स्ट्रक्चर्ड या अनस्ट्रक्चर्ड इंटरव्यू बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं। और अगर हम बात करें उसकी क्वांटिटेटिव रिसर्च की, तो उसमें फिर आप स्ट्रक्चर्ड इंटरव्यूज़ करते हैं, स्ट्रक्चर्ड जिसमें ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन ज़्यादा होते हैं। आपका नाम क्या है? वो कहता है मेरा नाम रबनवाज है। आपके वालिद का नाम क्या है? वालिद का नाम बताया। आपकी एज क्या है वो बताई। आपकी इनकम क्या है वो बताई। आप क्या कर आपकी आप कितनी टाइम जो है वो वॉक करते हैं वो टाइम बता दिया। क्वांटिटेटिव फिगर्स आ गए, टू द पॉइंट आंसर आ गए। इसको हम कहते हैं बेसिकली स्ट्रक्चर्ड इंटरव्यूज। सो स्ट्रक्चर्ड इंटरव्यूज नॉर्मली हम क्वांटिटेटिव रिसर्च में करते हैं। क्वालिटेटिव रिसर्च में अनस्ट्रक्चर्ड बातें होती हैं, अनस्ट्रक्चर्ड या सेमी स्ट्रक्चर्ड। अनस्ट्रक्चर्ड का मतलब है कि आपने ये देखना है कि ये बंदा अडिक्ट क्यों है, ये नशे की आदत इसको क्यों पड़ी है। तो उसके पास जाएंगे, उसके पास बैठेंगे, एक सिगरेट जो है खुद लगाएंगे और एक उसको देंगे, एक काश खुद लगाएंगे, एक उसको ऐसी कंडीशन में जाके उस बंदे को आप देखना चाह रहे हैं बेसिकली कि भाई ये बंदा नशे का अडिक्ट क्यों है, तो इसको फाइंड करना चाह रहे हैं। तो अनस्ट्रक्चर्ड बातें करेंगे, उसके साथ गपशप लगाएंगे। आपके इंटरव्यू का कोई प्रोटोकॉल नहीं है, आपने कोई सेट क्वेश्चन डिज़ाइन नहीं किए, ऐसे ही गपशप उसके साथ लगाते जाएंगे, जिधर बात निकल जाएगी उधर आप निकाल देंगे। तो ऐसे इंटरव्यू को कहते हैं अनस्ट्रक्चर्ड इंटरव्यूज़। तो आप इंटरव्यू भी बड़ा फेमस टेक्निक है डाटा कलेक्शन की, क्वालिटेटिव रिसर्च में आप यूज़ करते हैं, इंटरव्यू की रिकॉर्डिंग भी करते हैं। और इस तरह अगर हम बात करें सेमी स्ट्रक्चर्ड इंटरव्यूज़ की, उसमें आपके पास क्वेश्चंस होते हैं, सब्जेक्टिव क्वेश्चंस होते हैं, आप क्वेश्चन करते हैं और उसके बाद वो बंदा आपको आंसर करता है, लेकिन क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव नहीं होते,
सब्जेक्टिव होते हैं, उसके आंसर डिटेल्ड आंसर आते हैं, थीम्स मिलते हैं आपको उनके आंसर्स में से, लंबी लंबी एग्जांपल, लंबी लंबी स्टेटमेंट, लंबी लंबी स्टोरीज वो आपको सुनाता है। एक हमने ना स्टडी की थी वो जेंडर उस पर ट्रांसजेंडर्स पे ना, ये उस पर क्या उसे कहते हैं, बलूचिस्तान में हमने की थी, उसके ऊपर फंडिंग भी थी काफ़ी। तो बलूचिस्तान की गवर्नमेंट को वो जो उसका प्रोजेक्ट था हमने प्रोवाइड किया ट्रांसजेंडर्स के लिए, रिसर्च की और उस पर इंटरव्यूज़ किए ट्रांसजेंडर्स के इंटरव्यू। पहले तो बात है ट्रांसजेंडर इंटरव्यू देने के लिए तैयार ही नहीं होते, भाई बड़ी मुश्किल से उनको मनाया, पैसे दिए, सारा कुछ कार करा के उनसे डाटा कलेक्ट किया। तो फिर उनसे वो बहुत लंबी लेंथी स्टडी थी, उसके अंदर ट्रांसजेंडर्स के इश्यूज़ क्या हैं, लोग उनको किस तरह से तंग करते हैं, कैसे वो सर्वाइव करते हैं, क्या क्या उनकी प्रॉब्लम्स हैं, एजुकेशन प्रॉब्लम्स क्या हैं, किस किस तरह की क्या क्या प्रॉब्लम्स हैं, वो सारी हमने फाइंड की। उसके बाद ना जो रिसर्च की फाइंडिंग्स थी ना, डॉक्टर जैनब हैं इस टाइम इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट साइंस की बलूचिस्तान यूनिवर्सिटी, उन्होंने प्रेजेंट करने थे और प्रेजेंट रिसर्च की फाइंडिंग किसको करनी थी, मिनिस्टर्स को, कि ये देखें हमने ये रिजल्ट निकाले हैं, अब आप रिसर्च की बेस पर डिसीजन मेकिंग करें, इस खत्ते के अंदर स्कूल बनाए ट्रांसजेंडर्स की अलहदा से, उनको एंटिटी दें, ये करें वो करें, इस तरह से हमने काम किया। तो वो सारे जो इंटरव्यूज थे वो सेमी स्ट्रक्चर्ड इंटरव्यूज थे, यानी उसके अंदर जो इंटरव्यू प्रोटोकॉल था, एक क्वेश्चन उनके एजुकेशन से रिलेटेड था, एक क्वेश्चन उनको हरास करने से रिलेटेड था, यानी आप पहले से क्वेश्चन बना लेते हैं, तो ऐसे इंटरव्यू को हम कहते हैं सेमी स्ट्रक्चर्ड इंटरव्यू, जिसके अंदर थोड़ा सा आप स्ट्रक्चर्ड सेमी स्ट्रक्चर्ड सा बना लेते हैं, क्वेश्चन लिख लेते हैं लेकिन ओपन एंडेड होते हैं क्वेश्चन, डिटेल से उसके आंसर आते हैं। और अनस्ट्रक्चर्ड के अंदर मे आई आस्क समथिंग? जी जी प्लीज। डॉक्टर अब्दुल अजीज सब्जेक्ट है क्योंकि हमने ये चीजें अपने रिसर्च मेथोडोलॉजी में पढ़ी हुई हैं, तो इसमें डॉक्टर साहब जो स्ट्रक्चर्ड इंटरव्यूज होते हैं, थोड़ा सा ये ऐड करना चाहूंगा, उसमें क्लोज एंडेड क्वेश्चंस होते हैं, उसमें रिस्पोंडेंट अपनी तरफ से कोई पॉइंट ऐड नहीं कर सकता। Exactly, और sir. जो अनस्ट्रक्चर्ड होगा कलेक्ट करते हैं थ्रू द इंटरव्यू। सो इंटरव्यू मैंने आपको दिखा दिया कि इंटरव्यू से भी डाटा आप कलेक्ट करते हैं और डाटा जनरेट करते हैं, और पार्टिकुलरली ये क्वालिटेटिव रिसर्च के लिए बहुत फेमस टेक्निक है। जब आप इंटरव्यूज करते हैं बहुत सारी इंफॉर्मेशन स्टेटमेंट्स डाटा आपके पास आ जाता है। इसके बाद हम आगे चलते हैं, आगे ब्लॉग्स पे, वेब ब्लॉग्स पे बहुत सारे ब्लॉग राइटर्स होते हैं जो इंटरनेट पे लिखते हैं, किसी इशू के बारे में लिखते हैं, जिस तरह लोग कॉलम लिखते थे अखबारों के अंदर, इस तरह इंटरनेट पे बहुत सारे ब्लॉग्स की वेबसाइट्स हैं, लोग बहुत सारी बातें लिखते हैं किसी इशू के बारे में। आजकल वो जो एक कत्ल हुआ हुआ है नूर का, तो उस पर बहुत सारे लोग डिबेट कर रहे हैं, लिख रहे हैं, सोशल मीडिया पर भी बहुत सारी वीडियोज़ और बहुत सारी बातें, और मतलब कि जुडिशरी के भाई इसको इंसाफ मिले और पाकिस्तान के अंदर, उस पर बहुत सारी डिबेट हो रही है, उस पर बहुत सारे ब्लॉग्स लिखे गए हैं। अब कोई बंदा अगर उस पर डाटा कलेक्ट करता है ब्लॉग्स, वो ब्लॉग्स उसके पास एक सोर्स है क्वालिटेटिव रिसर्च में, कि उधर से इंटरनेट से वो सारी इंफॉर्मेशन उठा लें। अब हम ना नॉर्मली यूज़ करते हैं सॉफ्टवेयर डाटा एनालिसिस के लिए, तो ये सारी इंफॉर्मेशन सॉफ्टवेयर में चली जाती है। एन वीवो सॉफ्टवेयर क्वालिटेटिव डाटा एनालिसिस के एक सॉफ्टवेयर है, किंग डाटा एनालिटिकल सॉफ्टवेयर है, उसमें वो सारी ब्लॉग्स की इंफॉर्मेशन ले जाता है सॉफ्टवेयर। आप उसमें सॉफ्टवेयर में इंपोर्ट कर लें और जो बातें उस ब्लॉग्स में लिखी हुई हैं उस स्टेटमेंट्स को पढ़ें, थीम्स निकालें, हिडन इंफॉर्मेशन निकालें, उसकी कोडिंग करें, फिर उसके बाद पैटर्न निकालें, फिर उसके बाद थीमेटिक एनालिसिस करें या कंटेंट एनालिसिस करें, फ्रीक्वेंसीज जनरेट करें, तो ये सारा काम आप ब्लॉग्स वगैरह पे कर सकते हैं, रिसर्च उस पर भी कर सकते हैं। आगे हम बात करते हैं इमेजेस पे, पिक्चर्स पे। तो इमेजेस और पिक्चर तो मैंने आपको दिखा दी हैं, आपको मैंने पिक्चर दिखाई थी लेकिन वो पिक्चर दिखाई थी फॉर ऑब्जर्वेशनल एक्टिविटी ना, तो एक्चुअल ऑब्जर्वेशन जो होती है वो पिक्चर्स पे नहीं होती, एक्चुअल ऑब्जर्वेशन होती है लाइव एनवायरनमेंट में जहाँ पर आप चीज़ें हो रही होती हैं, ठीक है ना। जिस तरह एक सिक्योरिटी गार्ड जो होता है वो सबसे बेस्ट ऑब्जर्वर होता है एक बिल्डिंग के अंदर, आते जाते सारे लोगों को देख रहा होता है। एक टीचर जो होता है वो भी बेस्ट ऑब्जर्वर होता है, पूरी क्लास को देख रहा होता है कौन क्या कर रहा है। सो ऑब्जर्वेशन जी काइंडली मुझे कंफर्म कीजिएगा, बाकी लोगों का नहीं सर, आपकी आवाज ठीक आ रही है, सर का तो मसला होगा, ठीक आ रही है आवाज, ओके सही आ रही है जी, दैट्स अप, आपका इंटरनेट का मसला होगा जी, चेक कर लीजिएगा। अच्छा हम बात कर रहे थे कि वेरी मच ऑडिबल सर, बड़ी मेहरबानी, जजाक अल्लाह सर। अच्छा हम बात कर रहे थे पिक्चर्स की, इमेजेस की, तो पिक्चर्स को आप यूज़ करते हैं, पिक्चर्स को तस्वीरें। अभी ना मैं एक इम्पैक्ट फैक्टर का गेस्ट एडिटर भी हूँ, उसका 4.20 इम्पैक्ट फैक्टर है, यूके का जर्नल है, जर्नल ऑफ हॉस्पिटैलिटी एंड टूरिज्म टेक्नोलॉजी।
उस पर ना बहुत सारे लोगों ने रिसर्च किया पिक्चर्स पे, जो टूरिस्ट जाते हैं ना तस्वीरें खींचते हैं पार्टिकुलर कल्चर के अंदर, उधर तस्वीरें बनाते हैं। मैं एक जगह पे गया अभी पिछले साल, दो साल पहले की बात है मेरा ख्याल है, तो उसमें सुबात से भी बहुत आगे वो वादी थी उधर हमने स्टे, तो उधर हम तस्वीरें बना रहे तो कुछ लोग ना आ गए हमारे पास, तो बल्कि जो उधर का मकामी था जो हमें भी जानता था उसने कहा यार ये क्या कर रहे हैं आप, इधर पीछे लेडीज़ हैं सारी, और कोई लेडी अगर तस्वीर में आ गई या मतलब के वैसे ही उनको पता लग गया कि आपने उनकी लेडीज़ की तस्वीरें खींची हैं तो आपके लिए बहुत प्रॉब्लम हो सकती है, आप इस इलाके से निकल ही नहीं सकते, आपको कुछ भी वो गन निकाल लें कुछ भी आपके साथ हो जाए तो आप कुछ भी नहीं कर सकते इधर, तो प्रॉब्लम क्या उनका अपना कल्चर है वैल्यूज़ हैं। लेकिन अब देखें ना ये एक पेपर हम अभी पब्लिश करने जा रहे हैं इसी स्पेशल इशू में, इटली से प्रोफेसर है जिन्होंने पेपर सबमिट करवाया, तो उस उनका पेपर बेसिकली इसी पे ही है कि लोकल जो कम्युनिटी है वो कैसे रिएक्ट करती है जब आप जो जाते हैं तस्वीरें खींचते हैं, तो उनकी लोकल कम्युनिटी आया कि आपसे खुश होती है या आपसे नाराज़ होती है इन पिक्चर्स की वजह से। तो बेसिकली तस्वीरों पे एनालिसिस होता है और फिर पिक्चर्स के जो अंदर कॉन्टेंट्स होते हैं, पिक्चर के अंदर बहुत सारी रियलिटीज़ होती हैं। देखिए पिक्चर्स की भी तो डिफरेंट टाइप्स होती है ना, कुछ आपकी फैमिली पिक्चर्स होती हैं, कुछ आपकी जो होती है वो आपकी सेल्फी पिक्चर होती है, कुछ आपकी पिक्चर्स जिसको हम क्या कहें कि सीनरी पिक्चर्स होती हैं, डिफरेंट टाइप्स की पिक्चर्स होती हैं, उसके अंदर बहुत सारी रियलिटीज़ होती हैं। तो सॉफ्टवेयर के ज़रिए भी आप उसमें जो थीम्स हैं वो निकाल सकते हैं और डिफरेंट डिफरेंट रीजन सेलेक्ट कर सकते हैं, और रीजन वाइज आप बहुत सारे थीम्स निकाल सकते हैं, तो पिक्चर्स पर भी एनालिसिस कर सकते हैं। तो ये भी आपके पास डाटा कलेक्शन का एक सोर्स है, मेथड है पिक्चर्स का, तस्वीरों का, और उस पर आप उसमें से भी बहुत सारी रियलिटीज़ निकाल सकते हैं। इसके बाद पिक्चर्स के बाद हम चलते हैं ईमेल्स पे, तो आपका आपके जो ईमेल्स हैं वो सारा डाटा होता है, और ईमेल्स पे भी कंटेंट एनालिसिस होता है, उसका कंटेंट कॉन्टेक्स्ट भी देखते हैं, टाइमिंग ऑफ ईमेल देखते हैं, ईमेल में सीसी किसको किया है, वो सारी चीज़ें बहुत सारी रियलिटीज़ बहुत सारे हिडन मीनिंग बता रही होती हैं। तो ये भी डाटा कलेक्शन का एक सोर्स है। इस तरह डायरीज है, क्वालिटेटिव रिसर्च में ना हम लोगों पर रिसर्च करते हैं, उनकी लाइफ पे किताबें लिखते हैं, बायोग्राफिकल रिसर्च करते हैं, ऑटोबायोग्राफी, बंदा अपनी लाइफ पे खुद किताब लिखता है। इमरान खान की एक किताब है, आप लोग इंजॉय करेंगे उसका ना, इमरान खान का मैंने एक इंटरव्यू सुना, इमरान खान ने कहा कि ना अपनी किताब में मैंने एक ग्राफ दिया है, बेसिकली अपना एक आर्गूमेंट दिया, वो ये दिया है कि जब आपकी शादी होती है ना तो उसमें ना दो चीज़ें होती है, एक तो टाइम, फिर टाइम शादी के बाद आपका गुजरता जाता है, ठीक है, और दूसरा होता है रिलेशनशिप, आपका रिलेशन कितना अच्छा होता है, तो इसको हम रिलेशन को आर ई एल कर देते हैं रिलेशनशिप, और टाइम हमने लिख दिया। तो उसने कहा वाई एक्सिस पे आप कर लें रिलेशनशिप और एक्स एक्सिस पे कर लें आप टाइम। तो उसने कहा कि जब टाइम गुजरता है ना तो आप एक दूसरे को नहीं जानते, हस्बैंड वाइफ एक दूसरे की आदतें नहीं जानते, अच्छी बुरी चीज़ों का नहीं पता होता, तो टाइम के साथ ना टाइम इधर से गुजर रहा है और इधर रिलेशनशिप नीचे आ रहा है, ग्राफ नीचे आ रहा है, टाइम गुजर रहा है और रिलेशनशिप नीचे आ रहा है। फिर एक टाइम आता है कि इधर से ये टर्न करता है और उसके बाद क्या होता है कि टाइम गुजरता है रिलेशनशिप का ग्राफ ऊपर जाता है, उससे क्या होता है रिलेशनशिप आपका अच्छा होता जाता है, आप एक दूसरे को समझ जाते हैं, जिन चीज़ों से लड़ाई झगड़े हुए होते हैं उन चीज़ों को रिपीट नहीं करते ज़िंदगी में, तो टाइम के साथ रिलेशन बेहतर हो जाता है। एक चीज़ वो कहता है अपने आर्गुमेंट में, इमरान खान खुद कहता है होता क्या है कि ये जो टाइम है ना, इस टाइम पे अगर रिलेशनशिप दोबारा ऊपर अच्छा ना हो सके तो ये बिल्कुल प्लेन जिस तरह क्रैश होता है ऊपर से नीचे आते आते तबाह हो जाता है, नीचे आ जाता है, ज़ीरो पे आ जाता है, तो ये ज़ीरो का मतलब है रिलेशन आपका इधर ज़ीरो हो गया, यानी इधर डिवोर्स हो जाती है, ख़त्म हो जाता है ताल्लुक। कहते हैं ये बेसिकली क्रिटिकल पॉइंट है, दिस इज़ द मोस्ट क्रिटिकल पॉइंट इन द लाइफ। अगर इस पॉइंट पे बुज़ुर्गों ने बड़ों ने को अच्छा डिसीजन कर लिया, बच्चों को मिला दिया, या उन्होंने आपस में एक दूसरे के साथ अच्छी अंडरस्टैंडिंग की, दिखाया, कदम उठाया तो मिल गए, और उसके बाद फिर आगे ज़िंदगी उनकी आसान हो जाती है। ये मुश्किल वक्त अगर गुजार लिया तो फिर उसके बाद वो कहता है रिलेशन आपका ऑनवर्ड अच्छा चलता है, ये उसके एक आर्गुमेंट है, ठीक है, उसके पीछे उसके बहुत सारे क्लेम्स भी हैं जो उसने अपनी बुक में लिखे और इंटरव्यू में इंटरनेट पर उसने बताए। बहरहाल उस बंदे ने जो किताब लिखी है, अब उसने एक अपनी डायरी लिखी है, डायरी के अंदर ये रियलिटीज़ और ये एक्सपीरियंस फिलासफी ऑफ लाइफ उसने डॉक्यूमेंट किया, तो ये भी बेसिकली क्या है, डायरीज एक डाटा कलेक्शन का सोर्स है। अगर उस बंदे पे दूसरे लोग किताब लिखेंगे तो उसकी डायरीज पढ़ेंगे,
डाटा कलेक्शन वो कहाँ से करेंगे, किताब उस पर लिखनी है, रिसर्च करनी है, क्वालिटेटिव लोगों पे रिसर्च होती है, बहुत सारी पर्सनालिटीज़ हैं जिनके ऊपर किताबें लिखी गई, लामा इकबाल पे कितने लोगों ने किताबें लिखी हैं, और आप देखें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे सीरत नबी की कितनी किताबें हैं लोगों ने, वो मतलब ये भी कहते हैं कि हमारे कलम टूट जाएँ, स्याहियाँ ख़त्म हो जाएँ, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान जो है उसको हम बयान नहीं कर सकते हैं। इतनी शान है जो अल्लाह ताला ने अल्लाह ताला ने रुतबा मरतबा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिया। तो बात है कि ये इस तरह जो डाटा है वो कहाँ से कलेक्ट होता है, डायरीज से। कुछ लोग तो डायरीज लिखते हैं, कुछ लोग दूसरे लोग उनकी डायरीज लिखते हैं, तो डाटा वो सारा आपके पास आ जाता है। तो ये भी डाटा कलेक्शन की एक सोर्स है। इसके बाद आगे देखें मिनट्स ऑफ द मीटिंग्स है, मीटिंग होती है उसके मिनट, वो भी डाटा कलेक्शन डाटा आपको प्रोवाइड करते हैं। और हिस्टोरिकल एविडेंसेस क्या होते हैं, उनकी तस्वीरें, और आप बहुत पुराने जो आर्कियोलॉजिस्ट होते हैं आप देखें तारीखी मुकामात पर वो जाते हैं और उधर डाटा कलेक्ट करते हैं, लोग कितने सिविलाइज थे, उनकी इकोनॉमिक सिस्टम क्या था, उनका ड्रेनेज सिस्टम क्या था, और उनका जो टाउन प्लानिंग थी वो कैसी थी, तो उस पर वो रिसर्च करते हैं। ये सारे हिस्टोरिकल एविडेंसेस उनको मिलते हैं, तो आर्कियोलॉजिस्ट पर्टिकुलरली उस पर रिसर्च करते हैं। और हिस्टोरिकल एविडेंस ज़रूरी नहीं होता कि उस पर वो, बल्कि कोई प्लेन क्रैश हो गया तो हिस्ट्री वो देखते हैं उस प्लेन की, और तस्वीरें और लोगों के इंटरव्यूज़ करते हैं, वो सारे एविडेंसेस कलेक्ट करते हैं, और तस्वीरों की फॉर्म में भी वो एविडेंसेस आपको मिलते हैं। तो इसको हम कहते हैं, ये भी डाटा कलेक्शन का एक सोर्स है जिसके ज़रिए आपके पास डाटा आ जाता है। आगे वेबसाइट, वेबसाइट भी क्वालिटेटिव डाटा कलेक्शन का एक बहुत बड़ा सोर्स है। मैंने एक ना रिसर्च आर्टिकल करवाया स्टूडेंट को, उसने टूरिज़म की वेबसाइट्स पे रिसर्च की कि पाकिस्तान के अंदर गवर्नमेंट जो है उसने वेबसाइटें बनाई हैं टूरिज़म इंडस्ट्री को प्रमोट करने के लिए। आया कि उन वेबसाइट्स पे तस्वीरें और जो मटेरियल उन्होंने डाला है, स्टेटमेंट्स लिखी हैं, जो फैसिलिटीज़ और जो पाकिस्तान से रिलेटेड बातें लिखी हैं, पाकिस्तान की जो बहुत सारी टूरिज़म टूरिस्ट प्लेसेस हैं उसके बारे में बताया गवर्नमेंट ने, उस पर उसने थीमेटिक एनालिसिस किया, वेबसाइट से इंफॉर्मेशन निकाली, डाटा कलेक्ट किया, एनालिसिस किया, तो वेबसाइट से भी बहुत सारा आपको डाटा मिल जाता है। तो ये क्वालिटेटिव रिसर्च में लोग यूज़ करते हैं, तो ये भी एक मेथड है, सोर्स है। इसके बाद हम चलते हैं सोशल मीडिया से। सोशल मीडिया आजकल बहुत एक्टिव है, लोग बहुत सारी चीज़ें शेयर करते हैं सोशल मीडिया पर, फेसबुक पे, लिंक्डइन पे, ट्विटर पे। जो सॉफ्टवेयर है एंड वीवो सॉफ्टवेयर, वो सारी इन्फॉर्मेशन उठा लेता है सोशल मीडिया की, फेसबुक की, ट्विटर की। आपने कोई चीज़ पोस्ट की, लोगों ने नीचे कमेंट्स लिखे, आपने उसको उठा लिया और उस पर एनालिसिस किया। दिस इज़ वेरी सिंपल, कोई मुश्किल काम इसमें नहीं है, दिस इज़ वेरी वेरी सिंपल डाटा कलेक्शन मेथड। अच्छा, इसके बाद हम चलते हैं अब क्वांटिटेटिव की अगर बात करें, ज़्यादातर सोशल साइंस में भी क्वांटिटेटिव के लिए हम क्वेश्चनेयर यूज़ करते हैं, लोगों से डाटा कलेक्ट करते हैं, स्ट्रक्चर्ड क्वेश्चन यूज़ करते हैं और उनसे वो क्वेश्चन पूछते हैं और वो उसके आंसर येस नो में भी दे देते हैं। वो डिपेंड करता है स्केल आपने कौन सा सेट किया। तो देर आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ स्केल, आपके पास मल्टीपल ऑप्शन का स्केल होता है, आपके पास ग्राफिकल रेटिंग स्केल होता है, आपके पास डाइकोटमस स्केल होता है जिसमें येस नो की ऑप्शन होती है या ब्लैंक चेक्ड की ऑप्शन होती है, दो ऑप्शन होती है, उसको डाइकोटमस कहते हैं। डाई का मतलब होता है दो, एक होता है मल्टीकॉटमस, उसमें बहुत सारे स्केल्स होते हैं, उसमें आपके पास लिकर्ट स्केल भी होता है जिसमें स्ट्रांगली डिसएग्री से लेके स्ट्रांगली एग्री तक रिस्पॉन्सेज होते हैं। आपने उसको क्वेश्चन को पढ़ना होता है और उसके बाद एग्री या स्ट्रांगली एग्री या डिसएग्री या न्यूट्रल पर क्लिक टिक करना होता है। तो ये भी डाटा कलेक्शन के लिए क्वेश्चन हम यूज़ करते हैं। मैंने अर्बन यूनिट वालों के साथ भी काम किया, अर्बन यूनिट वाले क्या करते हैं वो भी, ये काफ़ी टाइम पहले की बात है जब नासिर जवेद साहब थे उसको लीड कर रहे थे, तो मैंने काफ़ी सारा उनके साथ प्रोजेक्ट्स पे काम किया, रेलवे के प्रोजेक्ट्स पे ही काम किया, उन्होंने डाटा बहुत सारा कलेक्ट किया गवर्नमेंट का, ज़मीनें वगैरह वो सारी चीज़ें उन्होंने फिर आगे निकाल के दी, लैंड रेवेन्यू डिपार्टमेंट पे उस प्रोजेक्ट में भी उनके साथ था मैं। एक प्रोजेक्ट पे जो मैंने काम किया, जो इन्फॉर्मेशन उन्होंने बताई मुझे, वो ये डाटा कैसे कलेक्ट करते हैं अर्बन यूनिट वाले भी, अगर इन्होंने हाउस होल्ड सर्वे करना होता है तो ये यूज़ करते हैं टैबलेट्स वगैरह। तो टैबलेट्स कैसे यूज़ करते हैं ये, कि टैबलेट्स के ऊपर ना सारा क्वेश्चनेयर बना होता है, तो ये किसी हाउस होल्ड के पास जाते हैं और उसे इन्फॉर्मेशन पूछते हैं, वो कहता है एग्री, वो कहता है डिसएग्री, वो कहता है येस नो, जो इन्फॉर्मेशन, वो जो बंदा इन्फॉर्मेशन लेने गया होता है वो टैबलेट पर वो सारी इन्फॉर्मेशन उसकी फिल करता है और उसके बाद उसकी फ़ोटो खींचता है, तस्वीर खींचता है, और जो फ़ोटो होती है, तस्वीर होती है, वो जो फॉर्म होता है उसको सबमिट कर देता है। अब उस होकर क्या रहा होता है कि एक ना मैप आ रहा होता है
जो कंट्रोलिंग बॉडी उसको कंट्रोल कर रही होती है, जो पूरे पाकिस्तान का एक मैप है, एक बात है, तो उसमें जिन जिन एरियाज पे डॉट डॉट ज्यादा आ रहे होते हैं, इसका मतलब है उन एरियाज पे डाटा ज्यादा कलेक्ट हुआ, और जिस एरिया में स्कैटर्ड फॉर्म में आ रहे हैं डॉट्स, इसका मतलब है जो, यानी कि वो जो आपके पास वो मैप है उसके जरिए वो ट्रैकिंग कर लेते हैं कि किस एरिया पे मैप पे ये देखें इधर ज़्यादा डाटा कलेक्ट हो गया, इधर नहीं हुआ, तो इस तरह डॉट से वो उसकी मॉनिटरिंग कर रहे होते हैं। और इवन के जो मॉनिटर कर रहा होता है वो उसको क्लिक करता है, डबल क्लिक करता है, उसके बाद वही फॉर्म खुला हुआ नज़र आ रहा होता है, वो उसको चेक एंड बैलेंस भी करता है, क्वेश्चनर बंदों ने गलत तो नहीं फिल करके डाल दिए, खुद से तो नहीं फिल किए, उसकी फ़ोटो भी नज़र आ जाती है और वो सारी चीज़ें आ जाती हैं। तो इस तरह से भी आप क्वेश्चनर जो है डिजिटली लोग यूज़ करते हैं, बल्कि हम एक रिसर्च कर रहे हैं। जी जी प्लीज़। डॉक्टर साहब, ये अर्बन यूनिट वाले इस तरह के सर्वे और डाटा कलेक्शन के लिए कुछ सैंपलिंग टेक्निक यूज करते थे कि किस एरिया से कितना सैंपल साइज लेना है हमने, और उनकी इकोनॉमिक स्टेटस के हवाले? सर डेफिनेटली वो टेक्निक यूज करते हैं। तो मैंने पाकिस्तान की आपको एग्जांपल दिया, वो एक पर्टिकुलर सिटी से अगर वो डाटा कलेक्ट कर रहे हैं, लाहौर से डाटा कलेक्ट कर रहे हैं, तो उन्होंने वो पर्टिकुलर सिटी में स्मॉल सैंपल स्मॉल पार्ट को उन्होंने टारगेट करना कि इस एरिया से हमने सर्वे कर लिया, और इस तरह जो भी टेक्निक है उसके अकॉर्डिंगली वो करते हैं, और उसके बाद फिर वो लोगों को भेज देते हैं। मैं मॉनिटरिंग की बात कर रहा हूँ कि इसमें मॉनिटरिंग बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। अच्छा, आगे देखिएगा कि क्वेश्चनर तो मैंने आपको बता दिया, क्वेश्चनर में एक और चीज़ मैं आपको बताऊँ, एम तुर्क के नाम से ना, मैकेनिकल तुर्क के नाम से एक वेबसाइट है, और ये आप ना मतलब कि उधर आप पैसे डाल दें, उनको दे दें, जिस तरह हम ना सेंट डालते हैं, मतलब हमने $0.25 जो है वो डाल दिया, ये सेंट हमने लगा दिए इसके ऊपर, और एक चार क्वेश्चनर जो है ना $1 के अंदर हम फिल करवा लेते हैं। लेट्स सपोज हमने ये रेट ऊपर रख दिया, और अब क्या होगा कि जो एम तुर्क वेबसाइट पर लोग आएंगे, जिस तरह हमने कस्टमर से डाटा कलेक्ट करना है, तो कस्टमर्स को वो टारगेट करेगा जिस भी कंट्री, जिस तरह अमेरिका से हमने कस्टमर से डाटा कलेक्ट करना, तो पर्टिकुलर वो एम तुर्क वेबसाइट उस कस्टमर को टारगेट करेगी, क्वेश्चनर ऑनलाइन उनके पास चले जाएंगे, और जो एक बंदा उसको फिल करेगा उसको $0.25 उसके अकाउंट में उसको पैसे मिलेंगे। तो इससे क्या होगा, उस बंदे की मोटिवेशन होगी कि अगर इसको मैं फिल कर रहा हूँ, डाटा प्रोवाइड कर रहा हूँ, क्वेश्चनर रिस्पॉन्स कर रहा हूँ, तो इसका मतलब मुझे पैसे मिल रहे हैं, मेरे डॉलर बढ़ते जा रहे हैं। तो ऐसा नहीं होता कि अगर वो फिल जल्दी जल्दी कर दे, क्लिक क्लिक कर दे, तो इसका मतलब है कि जो है वो उसको डॉलर मिल जाए, बल्कि उसके पीछे भी इंटेलिजेंस सिस्टम लगे हुए हैं कि इस बंदे ने क्वेश्चन पढ़ा या नहीं पढ़ा या रिस्पॉन्स कर दिया, वो हो के उसकी लिमिटेशंस हैं, लेकिन फिर भी वो लोग पकड़ लेते हैं उस चीज़ को ना, तो आपके पास डाटा भी सारा ओरिजिनल आ जाता है। मेरे साथ एक स्टूडेंट एम फिल कर रही है, वो इस तरह वर्चुअल रियलिटी AR VR पे काम कर रही है, वो उसने डाटा ऐसे ही मैकेनिकल तुर्क से कलेक्ट करना है, अमेरिका के जो सिटीजन्स हैं, जो कस्टमर्स हैं, उनसे डाटा उसने कलेक्ट करना। तो ये बहुत सारे टूल्स आ गए हैं, टेक्निक्स आ गए हैं, मैकेनिकल तुर्क एम तुर्क इसको आप गूगल कीजिएगा, ये पूरा फुल फ्लैज सिस्टम है। अच्छा, अब आगे हम चलते हैं, ये तो हमने बात कर ली उस पर क्वेश्चनर पे, क्वेश्चनर ना मैं आपको दिखा देता हूँ, इस पर मेरे पास क्वेश्चनर अवेलेबल है कि कैसे आप इंस्ट्रूमेंट को क्वेश्चनर को यूज़ करते हैं। ये देखिए क्वेश्चनर में ना आप पहले क्या लगाते हैं, कवर लेटर लगाते हैं, जिसपे अपनी रिसर्च के बारे में पूरा लिखते हैं कि आपकी रिसर्च किसके बारे में है, कि आप ये रिसर्च करने जा रहे हैं, मेरी रिसर्च इसके बारे में है, मैं ERP सिस्टम की सक्सेस देखना चाह रहा हूँ कॉर्पोरेट सेक्टर में, फिर आप बताते हैं कि स्टडी का पर्पज़ क्या है, फिर बताते हैं कि आपको कितना टाइम लगेगा, आपको सिर्फ 10 से 15 मिनट लगेंगे इस क्वेश्चनर को फिल करने में, फिर आप ये सारी डिटेल बताते हैं, आप ये भी बताते हैं कि किसी टाइम आप इस पे इसको रिटर्न करना चाहते हैं, यू आर अनएबल टू आंसर द क्वेश्चन, तो ये हमें रिटर्न कर दें, अनआंसर्ड क्वेश्चनर वापस कर दें। फिर एक ना इसमें होती है जिसको हम क्या कहते हैं, एथिकल स्टेटमेंट, कि आपका जो डाटा है वो उसकी सिक्रेसी होगी, उसको किसी भी अदर पर्पज़ के लिए यूज़ नहीं किया जाएगा, स्ट्रिक्टली कॉन्फिडेंशियल होगा और सिर्फ रिसर्च के लिए यूज़ किया जाएगा। तो इस तरह से लेटर हेड पे आप निकाल के देते हैं, जो इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजीज़ होती हैं उनकी डेफिनेशंस भी लिख देते हैं, और उसके बाद ये क्वेश्चनर जो आपका होता है जिससे आप डाटा कलेक्ट करते हैं, आप कुछ डेमोग्राफिक इन्फॉर्मेशन भी पूछते हैं स्टार्ट में, जेंडर, एज, आपकी लेवल ऑफ एजुकेशन जो भी है वो आप पूछते हैं, और बाकी फिर आप फर्दर जो है वो उसको डिफरेंट स्केल्स पे ले जाते हैं, जिस तरह लिकर्ट स्केल है, हर क्वेश्चनर का फॉर्मेट डिफरेंट हो सकता है, ठीक है ना, वो स्टडी की रिक्वायरमेंट पर डिपेंड करता है। अब अगर इस वेरिएबल को हमने मेजर करना है ERP सिस्टम क्वालिटी को, तो उसके लिए हमारे पास ये सारे क्वेश्चन हैं जो हमने यूज़ किए, आइटम्स हैं 11 आइटम्स का स्केल है,
जिससे हमने उसको मेजर करना, तो उसके आगे रिस्पॉन्सेज हैं। फाइव का मतलब स्ट्रांगली एग्री है, फोर का मतलब एग्री है, थ्री का मतलब न्यूट्रल है, टू का मतलब डिसएग्री है, वन का मतलब स्ट्रांगली डिसएग्री है। तो एक्सट्रीम वैल्यू जो आपने मिनिमम वैल्यू दी है वो डिसएग्री के लिए दे दी है, और स्ट्रांगली एग्री के लिए आपने मैक्सिमम फाइव वैल्यू दे दी है। इससे एनालिसिस में फ़ायदा होता है, जब आप उस पर कोरिलेशन रिग्रेशन या जो भी टेस्ट लगाते हैं तो उसके रिजल्ट्स आपके उसके अकॉर्डिंगली आते हैं। तो ये क्वेश्चन एयर है और इंस्ट्रूमेंट है, और ये क्वांटिटेटिव डाटा कलेक्शन के लिए आप यूज़ करते हैं, और इसमें जो आपके रिस्पॉन्सेज आ जाते हैं ये फाइव थ्री फोर, ये रिस्पॉन्सेज आप सॉफ्टवेयर में एंटर करते हैं और उस पर फिर आगे डिफरेंट टेस्ट लगाते हैं। तो ये इंस्ट्रूमेंट है, इसको हम इंस्ट्रूमेंट मीन क्वेश्चन एयर है। ये इंस्ट्रूमेंट तो बहुत सारे होते हैं डाटा कलेक्शन के, लेकिन ये क्वेश्चन एयर है, क्वेश्चन एयर इंस्ट्रूमेंट है जिसके जरिए आप क्वान्टिटेटिव डाटा कलेक्ट करते हैं। इसके बाद हम चलते हैं आगे, सर्वे ऑन सेकेंडरी आर्काइवल रिकॉर्ड। सेकेंडरी डाटा होता है जो आप यूज़ करते हैं, सेकेंडरी आर्काइवल रिकॉर्ड्स होते हैं, और सेकेंडरी डाटा होता है टाइम सीरीज का डाटा होता है, बहुत सारा क्रॉस सेक्शनल डाटा होता है, लेकिन होता है सेकेंडरी है, और पुराने पुराने रिकॉर्ड पड़े होते हैं वो भी डाटा आप कलेक्ट करते हैं। मैं आपको ना वेबसाइट पर ले जाता हूँ WDI पे, इसको हम कहते हैं वर्ल्ड डेवलपमेंट इंडिकेटर्स। पूरी दुनिया का डाटा ना इधर पड़ा हुआ है, बहुत सारे इंडिकेटर्स का, आपके पास थाउजेंड्स ऑफ वेरिएबल्स का डाटा आपको मिल जाएगा। पाकिस्तान का डाटा निकालना वो भी निकाल लें, पाकिस्तान में कितनी पॉपुलेशन किस साल में थी वो निकाल लें, कितने बच्चे स्कूल जाते हैं वो डाटा निकाल लें, पाकिस्तान का GDP कितना है किस साल कितना था वो निकाल लें, GDP में कितना इंक्रीज़ आ रहा है, रेट कितना है, GDP पर कैपिटा कितना है वो निकाल लें, हम पाकिस्तान में इंटरनेट की फैसिलिटी कितने लोगों को है वो निकाल लें। ये सारा डाटा वर्ल्ड डेवलपमेंट इंडिकेटर्स पे पड़ा है, सेकेंडरी डाटा आप इसको यूज़ कर सकते हैं। अब इस डाटा के लिए इस पर हम चले जाते हैं वर्ल्ड डेवलपमेंट इंडिकेटर्स पे। कुछ हमें ना क्यूरीज लगानी पड़ेंगी, इधर फिल्टर करना पड़ेगा कि कौन सा डाटा हमें चाहिए, क्योंकि डाटा वो सारा तो नहीं हमें देगा ना। इसको मैं थोड़ा सा मैग्नीफाई करता हूँ ताकि थोड़ा सा ज़्यादा क्लियर नज़र आ रहा है आपको, बड़ा कर देता हूँ। ये देखें, ये हमने वेबसाइट खोल ली डाटा बैंक वर्ल्ड बैंक, जो WDI या वर्ल्ड डेवलपमेंट इंडिकेटर्स हैं, ये हमने निकाल लिया। अब वो कहता है कि जिस कंट्री का डाटा कलेक्ट करना है आपने वो बता दें, हमने कहा हमने पाकिस्तान का करना है, पाकिस्तान जिंदाबाद, देयर इज़ पाकिस्तान, ये ले जी पाकिस्तान, इसको हमने सेलेक्ट कर लिया इधर से, इसको सेलेक्ट किया कंट्री को और आगे टैब का बटन दबाया, ये वो आ गया इधर। वो कहता है तीन चीज़ें आपको कलेक्ट करनी पड़ेगी, सेलेक्ट करनी पड़ेगी, कंट्री, सीरीज, सीरीज का मतलब है कि कौन सा डाटा आपको चाहिए वेरिएबल्स, और तीसरा आपको टाइम कि किस टाइम से किस टाइम का डाटा आपको चाहिए, तीनों चीज़ें आपने सेलेक्ट करनी है। तो कंट्री हमने सेलेक्ट कर लिया, अब हम चलते हैं कंट्री सेलेक्ट करने के बाद सीरीज़ पे, सीरीज़ पे आ गए। तो वो कह रहा है कि कौन सा डाटा आपको चाहिए, वी नीड टू सेलेक्ट दिस सीरीज़। हम कहते हैं हमें सारा ही डाटा चाहिए, इसको टिक लगा दिया, सेलेक्ट ऑल कर लिया सारे। ये देखें, एक्सेस टू की क्लीन फ्यूल एंड टेक्नोलॉजी फॉर कुकिंग उसका डाटा, एक्सेस टू इलेक्ट्रिसिटी रूरल अर्बन परसेंटेजेस है उसका डाटा, कितना डाटा, ये सारे वेरिएबल्स का डाटा आपके पास अवेलेबल, एग्रीकल्चर का, बच्चों का, चाइल्ड इन एम्प्लॉयमेंट वर्कर्स, ये वो सारा, आपकी बिजली का सारा डाटा, आपकी इलेक्ट्रिसिटी का, आपके एक्सपोर्ट्स का, इम्पोर्ट्स का, डिज़ास्टर्स का, यानी जो भी आपकी फील्ड है वो उससे रिलेटेड आपको डाटा इसमें मिल जाता है। अच्छा, यानी मैक्सिमम मिल जाता है, ठीक है। अब इसको ना हमने सेलेक्ट कर लिया सीरीज़ को भी, अब हम चलते हैं टाइम पीरियड को। तो टाइम हमने कहा कि सारे ही सेलेक्ट कर लें, जब से पाकिस्तान बना है और अब 2020 तक का डाटा हमें दे दें, तीनों चीज़ें हमने सेलेक्ट कर लें। अप्लाई चेंजेस पे क्लिक किया, लोडिंग, ठीक है, लोडिंग कर रहा है, यानी थोड़ी देर में ये डाटा आपका लोड हो जाएगा और ये आप इसको डाउनलोड करने के काबिल हो जाएंगे। चूँकि डाटा बहुत बड़ा ज़्यादा है तो एक्सेल की शीट के अंदर वो बता देगा या आपको इधर भी वो शो करा देगा। एक ऑप्शन आ रही है डाउनलोड ऑप्शन, इस पर हम आ जाते हैं, एक्सेल पे क्लिक करते हैं, ये ऊपर ऑप्शन आ रही है डाउनलोड ऑप्शन, इसमें एक्सेल फॉर्मेट पे हम क्लिक करते हैं, हमें इसी में दे दो डाटा, इस पर क्लिक किया और उसमें सीरीज वगैरह सेलेक्ट किया, डाटा सारा ले लिया, और डाटा लेने के बाद उसको एक्सेल पे डाउनलोड कर दिया। सॉफ्टवेयर का नाम है माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल, तो एक्सेल के अंदर ये खुल जाएगा। माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस जो है वर्ड एक्सेल बड़ा फेमस है ये, तो एक्सेल में ये आपके पास डाटा आ गया।
अब एक तरफ डाटा आपके पास नीचे जो रिबन टैब्स हैं एक्सेल के, इधर आ रहा है डाटा और इधर आ रहा है सीरीज मेटा डाटा। तो डाटा पे ये अगर आप आ जाएँ तो ये आपको सीरीज नेम भी दिखा देगा, वेरिएबल नेम। तो ये देखेंगे ए से शुरू हो रहे हैं, अल्फ़ाबेटिकली वो चल रहा है, एक्सेस टू क्लीन फ्यूल, आगे इलेक्ट्रिसिटी, एक्सेस टू इलेक्ट्रिसिटी, कितनी पॉपुलेशन को बिजली की फ्राहमी है, ये आप देख सकते हैं। बहुत सारा डाटा, ये 1960 से लेके ऑनवर्ड ईयरली डाटा आपके पास, ये आपको सारा डाटा उसने निकाल के दे दिया। अब ये वैल्यूज सारी ना अभी ब्लैंक है क्योंकि शुरू वाला डाटा अवेलेबल नहीं है। कुछ डाटा वर्ल्ड बैंक के पास भी अवेलेबल, जितना हम अगर इस पे बात करें इलेक्ट्रिसिटी पे, एक्सेस टू इलेक्ट्रिसिटी, इसको आगे करते जाते हैं तो हम देखते हैं ये वेरिएबल का कहाँ से डाटा अवेलेबल हो रहा है। यहाँ से हो रहा है, 1998 से हो रहा है, 1998 से ये डाटा आ रहा है। इतने लोगों को यानी कि ना इलेक्ट्रिसिटी की फ्राहमी है, मिलियंस के अंदर डाटा होगा ये। अगर उस पर देखें हम यूनिट ऑफ मेजर उसने क्या यूज़ किया हुआ, मिलियन बिलियन जो भी किया हुआ उस पर मिलियन के अंदर ये उसने निकाल दिया। 2019 तक का डाटा। अच्छा, इसी तरह आगे देखें, जो भी वेरिएबल है आप नीचे तक इसको मूव करते जाएं, ठीक है ना, ये सारा डाटा, आपकी सेविंग का डाटा, आपकी अर्बन प्लानिंग, आपकी एनर्जी डिप्लेशन का डाटा, एजुकेशन एक्सपेंडिचर का डाटा, ये सारा डाटा वर्ल्ड बैंक पे हर कंट्री का पड़ा हुआ, ठीक है ना। ये फर्टिलिटी रेट का डाटा, इस तरह ये अडल्ट्स का डाटा, कितने बच्चे कम हैं इतनी एज से, कितने बच्चे न्यूली इन्फेक्टेड विद एचआईवी का डाटा, ठीक है ना, एज डिपेंडेंसी रेशो, ये रेशोज़ भी निकाली हुई हैं इन्होंने, एग्रीकल्चर लैंड कितना है पाकिस्तान के पास उसका डाटा, ये सारा डाटा आपके पास, सेविंग, इनकम, एक्सपोर्ट, इम्पोर्ट, ये चाइल्ड इन एम्प्लॉयमेंट, ये चाइल्ड आउट ऑफ स्कूल, प्राइमरी कितने हैं, फीमेल कितने हैं, ये सारा डाटा आपके पास, सेकेंडरी डाटा, ये सब सेकेंडरी आर्काइवल रिकॉर्ड्स पे मिल जाता है आपको। तो ये थाउजेंड्स ऑफ वेरिएबल्स हैं, ये इतना ज़्यादा डाटा, एजुकेशन का लहदा, सर्विस सेक्टर का लहदा, एक्सपोर्ट्स का ये देखें शुरू हो गया, एक्सटर्नल डेट्स जो कर्जे उठाए हुए हैं बाइट से, वो कितने कर्जे हैं पाकिस्तान के ऊपर, हेल्थ का डाटा ये सारा आ गया, हाउस होल्ड कंजम्पशन का डाटा आ गया। तो ये सारा डाटा आप सेकेंडरी डाटा यूज़ कर सकते हैं और इस पर आप डिफरेंट टाइप्स के टेस्ट लगा सकते हैं, कोरिलेशन लगा सकते हैं, रिग्रेशन लगा सकते हैं, आप कॉजल रिलेशन टेस्ट कर सकते हैं, कॉज एंड इफेक्ट रिलेशन, डिफरेंट इंडिपेंडेंट वेरिएबल्स का डिपेंडेंट पे क्या इफेक्ट आ रहा है, आप वो वेरिएबल्स आप इधर से चूज करें और रिग्रेशन लगाएं और टाइम सीरीज डाटा आप अप्लाई डिफरेंट टेक्निक्स करके उस पर टेस्ट वगैरह लगा सकते हैं। तो ये सारा आपके पास डाटा, सेकेंडरी डाटा था जो हमने डिस्कस किया, आप सेकेंडरी आर्काइवल रिकॉर्ड्स पर भी रिसर्च करते हैं और डाटा कलेक्ट करते हैं। सो क्वेश्चनेयर हमने डिस्कस कर लिए, वो मैंने दिखा दिए, और जो सेकेंडरी आर्काइवल रिकॉर्ड है डिफरेंट टाइप्स का डाटा वो भी मैंने आपको दिखा दिया वर्ल्ड डेवलपमेंट इंडिकेटर्स की वेबसाइट पे जाके। सो यही सारी मेन डिस्कशन थी जो हमने करनी थी सेशन में। सो ऑडियंस, इफ़ यू हैव एनी क्वेश्चन, सो यू कैन अनम्यूट योर माइक एंड यू कैन आस्क द क्वेश्चन। थैंक यू सो मच, दिस इज ऑल अबाउट, दिस इज ऑल फ्रॉम माय। जी जी प्लीज सर। अस्सलाम वालेकुम सर, डॉक्टर मोहम्मद शहजाद गवर्नमेंट कॉलेज शेखपुरा से। सर वो आपका ये जो बड़ा इंफॉर्मेटिव लेक्चर था, आई रियली अप्रिशिएट यू सर। तो मैं यही कमेंट से, तो हाँ जी आपने वो तमाम देखें, सबसे पहले तो हम बात थ्योरी की बात करते हैं। थ्योरी किसे कहते हैं? थ्योरी प्रिंसिपल्स को कहते हैं, असूलों को कहते हैं। जिस तरह आप इलेक्ट्रिकल के असूल देखें कि गर्म तार और ठंडी तार को हाथ लगाएं तो करंट पड़ता है, ये असूल है, थ्योरी है, ऐसे ही है ना। तो थ्योरी जब हर जगह पे उसके वही रिजल्ट आए तो वो लॉ भी बन जाता है। तो थ्योरी जो होती है वो चैलेंजेबल होती है, जगह जगह पे उसके रिजल्ट अजम्पशंस डिफरेंट होती हैं, मफरूजे होते हैं, उसकी बेस पे चेंज भी हो जाते हैं। जब हम थ्योरी बिल्ड करते हैं ना, थ्योरी नई डेवलप करते हैं, तो वो हम थ्रू क्वालिटेटिव रिसर्च थ्योरी डिस्कवर करते हैं, थ्योरी डेवलप करते हैं। क्वालिटेटिव रिसर्च नए प्रिंसिपल्स को, नए असूलों को डिस्कवर करने के लिए की जाती है। नए असूल कोई भी डिसिप्लिन हो, आप मैनेजमेंट, जिस तरह हमारा बिजनेस के असूल होते हैं, बिजनेस मैनेजमेंट, अकाउंटिंग के असूल हैं, आप देखें ना कोई भी किताब पकड़े हैं तो उसके ऊपर प्रिंसिपल्स लिखा होता है। जिस तरह प्रिंसिपल्स ऑफ बैंकिंग, प्रिंसिपल्स ऑफ अकाउंटिंग, प्रिंसिपल्स ऑफ इकोनॉमिक्स, प्रिंसिपल्स ऑफ सोशियोलॉजी, कोई भी डिसिप्लिन है उसके असूल होते हैं। वो असूलों का मतलब तो थ्योरीज होती हैं। वो तो उसके अंदर वो थ्योरीज या तो बनती हैं या टेस्ट होती हैं, या अगर वो थ्योरीज आप बनाने जाएं तो आप क्वालिटेटिव रिसर्च करते हैं, और अगर थ्योरी टेस्ट करने जाएं
तो आप क्वांटिटेटिव रिसर्च करते हैं. क्वांटिटेटिव रिसर्च का पर्पज ये होता है कि जो थ्योरीज ऑलरेडी एग्जिस्ट करती हैं उन थ्योरीज की बेस पे हाइपोथेसिस डेवलप करते हैं हम, और हाइपोथेसिस बेस करता है पास्ट के थ्योरेटिकल एविडेंसेस पे. थ्योरीज के एविडेंसेस लेके पार्टिकुलर कॉन्टेक्स्ट में, अगर वो थ्योरी अमेरिका में कहीं किसी जगह पे टेस्ट हुई या डेवलप हुई, आप कहते हैं वो थ्योरी मैं पाकिस्तान में टेस्ट करना चाहता हूँ, हम देखते हैं कि इधर कैसे रिजल्ट इसके आते हैं. तो आप उसको जब टेस्ट करते हैं वो थ्योरी को लेके, तो आप क्वांटिटेटिव रिसर्च करते हैं, हाइपोथेसिस टेस्ट करते हैं, रिजल्ट चेक करते हैं कि रिजल्ट आपके उस थ्योरी के मुताबिक आ रहे हैं या उससे डिफरेंट आ रहे हैं. तो ये क्वांटिटेटिव रिसर्च में आप थ्योरी को टेस्ट करते हैं. क्वालिटेटिव रिसर्च में आप थ्योरीज को बिल्ड करते हैं, नई चीज़ें डिस्कवर करते हैं, इन डेप्थ स्टडी करते हैं. आपकी ऑन्टोलॉजिकल एपिस्टेमोलॉजिकल एग्जम्पशंस ही डिफरेंट होती हैं. जब आप थ्योरी डेवलप करने जाते हैं, आप क्वालिटेटिव रिसर्च करते हैं, तो थ्योरी डेवलप करते हैं, इन डेप्थ स्टडी करते हैं. आप सिर्फ क्वेश्चनर पे बेस नहीं करते, आप सेकेंडरी डाटा पे, वर्ल्ड बैंक की जो वेबसाइट है उस पे जो डाटा दे दिया, आंखें बंद करके उस डाटा पे यकीन नहीं करते. आप क्वांटिटेटिव चीज़ों पे यकीन नहीं करते, आप क्वालिटेटिव इन डेप्थ करते हैं. आप लोगों से जाके मिलते हैं, आप इंटरव्यूज करते हैं, आप ऑब्जर्वेशन करते हैं, आप यानी कि आप एग्जिस्टिंग थ्योरीज को चैलेंज करते हैं. तो ये बेसिकली मेन डिफरेंस है. सर प्लीज मैं अगर समझाऊं तो इसका मतलब है कि क्वांटिटेटिव रिसर्च के थ्रू हम क्वालिटेटिव रिसर्च तक पहुंचते हैं, ये am I right? देखिए वो अगर एग्जांपल लोग कहते हैं ना, पहले मुर्गी आई थी या अंडा आया था, इस तरह की बात वो करते हैं. तो देखिए दोनों की अपनी जगह इंपॉर्टेंस है, क्वालिटेटिव क्वांटिटेटिव. समटाइम हम क्वांटिटेटिव रिसर्च पहले करते हैं, थ्योरीज एग्जिस्ट कर रही होती हैं और फिर कोई नई फाइंडिंग आ जाती है कि जो पहले एग्जिस्ट नहीं करती थ्योरी में, फिर आप उस फर्दर उसको डिग आउट करने के लिए क्वालिटेटिव रिसर्च करते हैं. तो इसके लिए मिक्स्ड मेथड रिसर्च डिज़ाइन यूज़ करते हैं. जॉन डब्ल्यू क्रिसवेल बेसिकली इसका बहुत माना ताना गुरु है, जिसको हम कहते हैं अप्लाइड मेथडोलॉजिस्ट है, यूनिवर्सिटी ऑफ नेब्रास्का का प्रोफेसर है, और इसने बहुत काम किया है मिक्स्ड मेथड रिसर्च पर. वो ये कहता है कि दोनों पॉसिबिलिटीज़ हैं, पहले आप क्वान्टिटेटिव रिसर्च कर लें और फिर बाद में क्वालिटेटिव कर लें, जिसको हम कहते हैं एक्सप्लेनेटरी सिक्वेंशियल रिसर्च डिज़ाइन. या दूसरी पॉसिबिलिटी होती है, पहले क्वालिटेटिव रिसर्च कर लें, पहले थ्योरी बिल्ड कर लें, बाद में उसको जनरलाइज कर लें, कि जिसकी जनरलाइजबिलिटी चेक कर लें कि आया कि उसकी थ्योरी की वैलिडिटी है, जनरलाइजबिलिटी एक्सटर्नल वैलिडिटी एग्जिस्ट करती या नहीं करती. तो उसको हम कहते हैं एक्सप्लोरेटरी सिक्वेंशियल रिसर्च डिज़ाइन. इसको आप गूगल कीजिएगा मिक्स्ड मेथड रिसर्च डिज़ाइन, कि पहले क्वांटिटेटिव करें या क्वालिटेटिव करें, डिपेंड करता है नेचर ऑफ स्टडी पे, आप क्या एक्सप्लोर करने जा रहे हैं. जी सर, मैं इसमें एक पॉइंट ऐड करना चाहता हूं, थोड़ा सा जरा क्लेरिफाई कर दें कि मेरा जो अंडरस्टैंडिंग है उसमें डाटा न्यूमेरिकल फॉर्म में होगा हमेशा, क्वांटिटेटिव डाटा. जी जी, वन बाय वन. और जो क्वालिटेटिव रिसर्च होगी उसका जो डाटा की नेचर है वो क्वालिटेटिव होगा, एक्सप्रेशंस एंड वर्ड्स की शक्ल में होगा, न्यूमेरिकल फॉर्म में नहीं. बिल्कुल ठीक है, ठीक है, आपकी बात पर मैं एग्री करता हूं. एट दिस लेवल ये ठीक है, आपका जो बात है बिल्कुल सही है. डॉक्टर साहब जी, डॉक्टर साहब मैं जितना तक थोड़ी सी कंफ्यूजन है जरा दूर कर दें. मेरा ख्याल है कि क्वालिटेटिव में हम एक्सटेंट ऑफ वेरिएशन को आइडेंटिफाई करने की कोशिश करते हैं और क्वांटिटेटिव में मैग्नीट्यूड ऑफ वेरिएशन को आइडेंटिफाई करने की कोशिश करते हैं. जी सर एग्जैक्टली, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, ये जो आपने स्टेटमेंट बोली है बिल्कुल ठीक है. मेरा सवाल ये है कि जो डेटा वेरिफिकेशन है उसके लिए जो स्टेटिस्टिकल टेस्ट हैं वो कौन कौन से हैं और उनमें कौन सा सबसे बेहतर है, तो पहले तो हमें उन टेस्ट हम वगैरह बता दें, फिर ये बताएं कि उनमें कौन सा बेस्ट है. मिसाल के तौर पर एज ए ले मैन मुझे मालूम है कोई काई टेस्ट भी होता है, तो आप बेहतर बताएं. हाँ जी बिल्कुल ठीक है, आप सही कह रहे हैं. देखिए उसके लिए ना एक सेपरेट सेशन है डाटा एनालिसिस वाला ना, तो आज जो सेशन था डाटा कलेक्शन वाला था. डाटा एनालिसिस सेशन में अगर मैंने किया तो फिर मैं उस पर बात करूँगा, अदरवाइज जो भी रिसोर्स पर्सन आएंगे वो डिफरेंट टेस्ट की बात करेंगे कि कौन सा टेस्ट किस टाइप पे किस टाइम पर लगाया जाता है. अच्छा पीछे कुछ साहब बोलना चाह रहे थे कोई प्रोफेसर साहब. अच्छा सर, काइंडली आप अपना ई मेल आई डी चैट बॉक्स में शेयर कर दें. जी सर, मैंने ये सबसे पहले स्लाइड पे ना अपना ईमेल एड्रेस और अपना मोबाइल नंबर लिख दिया था, आप इसकी जी मैंने शो कर दिया, स्नैपशॉट ले लें या आप इसकी लिख लें, नोट कर लें, ये नीचे ये मेरी इंफॉर्मेशन है, इस पर लास्ट पे
व्हाट्सएप नंबर भी है और साथ जो है ईमेल एड्रेस भी है जी जी. एनी अदर थिंग यू वुड लाइक टू आस्क और यू वुड जी जी प्लीज. अस्सलाम वालेकुम सर. वालेकुम सलाम सर. मोहम्मद इजहाज फ्रॉम एमएओ कॉलेज सर. सर एक तो छोटी सी डेफिनेशन जरा क्लियर कर दें. आपने यूज किया मेटा एनालिसिस का वर्ड और मेटा डेटा, इनमें सर डिफरेंस क्या है? एक तो ये हमें पता चल जाए सर, ज़रा क्लियर हो जाए. और दूसरा सर, आप माशाल्लाह सर्टिफाइड ट्रेनर हैं इसमें और माशाल्लाह हाईली क्वालिफाइड हैं, तो इस पर कोई सेशन नहीं हो सकता? हमें भी कुछ गाइडलाइन मिल जाए सॉफ्टवेयर के हवाले से, एनालिसिस के हवाले से सर. ये सर दो जी. जी सर, थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया आपका. अच्छा, मेटा एनालिसिस हम करते हैं लिटरेचर रिव्यू का. लिटरेचर से लिटरेचर के अंदर छुपी हुई रियलिटीज़ जो होती है ना, उसको हम फाइंड करते हैं. जिस तरह एक टॉपिक पे बहुत ज़्यादा रिसर्च हुई आजकल, COVID-19 पे बहुत ज़्यादा रिसर्च हो रही, COVID-19 है एंड एजुकेशन पे. तो अगर आप COVID-19 और एजुकेशन पे लिखे हुए जितने पेपर्स हैं उनको डाउनलोड कर लें, रिसर्च पेपर, उनके अंदर जो सिमिलैरिटी आ रही है, डिफ्रेंसेज आ रहे हैं, उनको आप निकालें और पर्टिकुलर एक कुछ वेरिएबल्स पे आप टारगेट करके उन पे जो है वो आप रिसर्च करें, एनालिसिस करें, तो उसको हम कहते हैं मेटा एनालिसिस, यानी मेटा एनालिसिस करते हैं हम. ठीक है ना? तो जी. अच्छा, दूसरी जो बात है, आपने कहा कि कोई ट्रेनिंग सेशंस वगैरह करें, अगर मुझे आप सर्च करें ना रबनवाज लोधी, तो वीडियोस पे चले जाएं, तो बहुत सारी मेरी ट्रेनिंग सेशन जो है ना क्वालिटेटिव रिसर्च पे भी, मैंने जो सर्टिफाइड ट्रेनर हूँ ना एन वीवो का, उस पर भी ये सेशन मेरे पड़े हुए हैं ऑनलाइन. ऑनलाइन अवेलेबल है ये भी, लेटेस्ट ट्रेनिंग भी है, क्वालिटेटिव रिसर्च पे है, इसके डिज़ाइन पे भी है, और इंटरव्यूज़ कैसे करने हैं उस पर भी एक सेशन है, और मतलब के इस पर एथनोग्राफी पे भी एक सेशन है. एक्सेलेंट सर, वेरी गुड सर, बहुत अच्छा आपने तो इसको देख लीजिएगा. रिसर्च पीस के नाम से भी एक चैनल है, ये डॉक्टर फैजान अली है, यूनिवर्सिटी ऑफ साउथ फ्लोरिडा में एसोसिएट प्रोफेसर है, ये चला रहे हैं, पाकिस्तानी हैं लेकिन ये अमेरिका में पढ़ाते हैं, ये काफ़ी सेशन करते रहते हैं. इस वेबसाइट पे आपको बहुत सारी चीज़ें मिल जाएंगी रिसर्च से रिलेटेड, क्वान्टिटेटिव और क्वालिटेटिव रिसर्च से रिलेटेड काफ़ी चीज़ें मिल जाएंगी रिसर्च पीस के नाम से. ये थैंक यू सर, वेलकम. एक सवाल थोड़ा सा है कि टर्म यूज होती है एक्शन रिसर्च, काइंडली इसको भी बताइए एक्शन रिसर्च क्या होता है. बिल्कुल ठीक है सर, एक्शन रिसर्च ही होती है कि रिसर्च फॉर द एक्शन फॉर द इम्प्रूवमेंट, ऐसी रिसर्च जो एक्शन के लिए की जाए और वो एक्शन लिया जाए इम्प्रूवमेंट के लिए. तो कोई भी एग्जिस्टिंग, जिस तरह प्रोडक्शन होती है ना, बोतलें बनती है, कैचअप करती है, फैक्ट्री की प्रोडक्शन हो रही है, आप उस पर रिसर्च करें कि इस प्रोडक्शन प्रोसेस को आप आसान ईज कैसे कर सकते हैं, इसमें टाइम सेव कैसे कर सकते हैं, रिसोर्स सेव कैसे कर सकते हैं, एनर्जी सेव कैसे कर सकते हैं. तो आप उस पर रिसर्च करें और उसको इम्प्लीमेंट करें. इम्प्लीमेंट करेंगे, एक्शन लेंगे, क्या होगा, प्रोडक्शन आपकी बड़ी फास्ट हो जाएगी. तो एक्शन रिसर्च का पर्पज़ ये होता है कि ऐसी रिसर्च जो अप्लाइड नेचर की होती है और एक्शंस के लिए की जाती है. जिस तरह आजकल COVID-19 है, उसके लिए बड़ी एक एग्जाम्पल है कि COVID-19 से लोगों को कैसे बचाया जाए कोविड से. तो उस पर थोड़ी तौर पे गवर्नमेंट कहती है कि रिसर्चर एक्शन रिसर्च करें और उसकी फाइंडिंग गवर्नमेंट को या अदारों को प्रोवाइड की जाए और वो अदारे एक्शन ले ताकि इम्प्रूवमेंट की जाए और कोविड को कंट्रोल किया जाए, इसको एक्शन रिसर्च कहते हैं. जी सर. थैंक यू सर. वेलकम जी. बिलाल साहब, कैन यू हेयर माई वॉइस? आसिफ साहब, बिलाल साहब फ्रॉम पंजाब एजेंसी सर हियर. जी जी सर, आपने कंक्लूड कर लिया सर? जी सर, मैंने कंक्लूड कर लिया. इट्स वो लिंक नहीं आया इसके लिए, लिंक नहीं आया अटेंडेंस के लिए सर. सर द लिंक हैज ऑलरेडी बीन पोस्टेड इन द चैट बॉक्स सर. आप स्क्रॉल अप करें, आपको बिलाल साहब ने लिंक दो मर्तबा किया है, मैं भी दोबारा उसको कर देता हूं, लेकिन लिंक आपका पोस्ट कर दिया गया है. मैं बिलाल साहब से मजीद कहता हूँ कि एक मरतबा फिर कर दें, लेकिन मैं भी देख रहा हूँ यहाँ 3:41 पे इन्होंने पेस्ट किया हुआ है. क्या था सर, वो मेरा डिस्कनेक्ट हो गया था, फिर मैंने ज्वाइन किया था इस वजह से, आई थिंक शायद. नसरुल्ला कहोट साहब ने भी इसको दोबारा से पोस्ट किया हुआ है, ज़रा इसको चेक कर लें, मैं दोबारा से इसको पोस्ट कर देता हूं. सर काइंडली दोबारा कर दें सर. जी मैं आई एम अनेबल टू एक्सेस द चैट बॉक्स सर, इफ एनीबॉडी कैन हेल्प मी
और वहां से ये फजल अब्बास साहब ने ना कर दिया, मैंने इसको ना सर हाईलाइट भी कर दिया इसमें, अगर स्क्रीन मैंने शेयर की हुई है और फजल अब्बास साहब ने ये किया लिंक शेयर, तो मैंने उसको वो सर्कल कर दिया जी। आप चैट बॉक्स में जाकर देखिए, ठीक हो गया सर, हो गया। एमडी यानी कि मोहम्मद बिलाल दिलावर साहब ने ये लिंक दिया हुआ है, इसे क्लिक करें तो वो अटेंड करें जी। शायद साहब बहुत शुक्रिया डॉक्टर डॉक्टर लोधी, थैंक यू सो वेरी मच, दिस इज आसिफ मुनीर, आपका बहुत शुक्रिया। वालेकुम सलाम, थैंक यू सो मच आसिफ साहब, थैंक यू सो मच फॉर इनवाइटिंग मी, अल्लाह हाफिज़ सर, थैंक यू सर।